بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله العزه ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ عزیز اس مختصر سے وقت میں میں آپ تمام کے سامنے ایک بہت ہی اہم موضوع عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا، اور آج جس ٹاپک پر جس موضوع پر میں آپ کے سامنے روشنی ڈالوں گا وہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس کے لیے ہم عام زبان میں کہتے ہیں کہ انسان اس کے لیے مرتا ہے، اور آج کا میرا عنوان ہوں گا کہ دنیا اور آخرت میں عزت مگر کیسے۔ مطلب ہم یہ قول یہ چیز بار بار لوگوں سے سنتے ہیں یا عام چلن اور فہم میں بات کی جاتی ہے کہ انسان دنیا میں جو کچھ کرتا عزت کے لیے کرتا ہے، ایک عام بات ہے نا۔ تو اگر آپ کسی کو عزت دوں گے تو وہ بھی آپ کو عزت دیں گا، آپ عزت سے بات کرو گے تو اس کو اچھا لگے گا۔ ایک آدمی عزت کی زندگی جینے کے لیے بیچارہ فلاں کام کر رہا ہے، ایک آدمی عزت کے ساتھ رہنے کے لیے فلاں کیا، ایک آدمی نے عزت بچانے کے لیے یہ دو پہ لگا دیا، اس آدمی کی عزت چلی گئی، اس کا فلاں ہو گیا۔ تو گویا دنیا کے اندر ایک عام زبان میں کہیں تو لوگ عزت کے لیے جیتے ہیں یا عزت کے لیے مرتے ہیں۔ اب شرعی اعتبار سے کتنا صحیح کتنا غلط ایک دوسرا موضوع ہے، لیکن جیتے ہیں تو ان کے نزدیک جو بھی وہ جینے کا طریقہ وہ عزت کے ساتھ جینا چاہتے ہیں، اور کچھ لوگ مر بھی جاتے ہیں عزت حاصل کرنے یا عزت کو بچانے یا عزت کی خاطر۔ تو گویا دنیا کے اندر جو ایک عام فہم بات کی جاتی ہے کہ انسان جو کچھ کرتا ہے، جو بزنس کرتا ہے، جو کاروبار کرتا ہے، جہاں جاتا ہے، جن لوگوں سے ملاقاتیں کرتا ہے، جیسے کام کرتا ہے، وہ سب عزت کے لیے کرتا ہے، عزت رسپیکٹ کے لیے کرتا ہے، سیلف ڈگنیٹی کے لیے کرتا ہے۔ ویسے اردو یا انگلش میں اس کے کئی معنی ہو سکتے ہیں، لیکن عزت میں سمجھتا ہوں یہ بہت کامن لفظ ہے اور اردو بولنے والے ہندی بولنے والے اس کا معنی سمجھتے ہیں۔ ٹھیک، انگلش میں اس کو ہو بہ ہو ترجمہ کرنا مشکل ہوگا۔ رسپیکٹ بول سکتے ہیں، سیلف ڈگنیٹی بول سکتے ہیں، سیلف کانفیڈنس بول سکتے ہیں، سیلف رسپیکٹ بول سکتے ہیں، یا جو رسپیکٹ سماج اور سوسائٹی ایک انسان ایک فرد ایک انڈیویجول کو دیتی ہے، ساری چیزیں اس میں انکلوڈ ہو سکتی ہے۔ بہرحال لیکن عزت ایک بہت کامن ورڈ ہے جو اردو زبان کے اندر بہت کامنلی استعمال کیا جاتا ہے اور لوگ میں سمجھتا ہوں اس کے معنی سمجھتے ہیں۔ تو عزت، تو دنیا اور آخرت میں عزت مگر کیسے، مطلب ہم عزت حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں، عزت کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ تو یاد رکھیے عزت حاصل کرنے کا پہلا فارمولا جو کتاب اور سنت نے ہمیں بتایا، اس لیے میں نے شروع میں کہہ دیا دنیا کے اپنے فارمولے ہیں، لیکن اسلام نے ایک اپنا فارمولا دیا، ایک طریقہ دیا عزت حاصل کرنے کا۔ اور عزت یاد رکھیے کس کے لیے ہے، وہ چیز واضح کی، اس کو اعلان کیا، اس کو قرآن نے اور سنت نے بتایا۔ میں چند باتیں آپ کے سامنے انہی میں سے آج رکھوں گا۔ تو پہلی چیز یاد رکھیے، اگر عزت چاہیے یا عزت ہونا ہے تو اللہ رب العزت نے اس تعلق سے جو فارمولا دیا وہ یہ ہے جو سورہ منافقون میں اللہ نے فرمایا رکھا، وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون، کہ اللہ فرماتا کہتا ہے عزت تو صرف اور صرف اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے اور پھر مومنوں کے لیے، اور منافق یہ بات کو نہیں جانتے۔ ٹھیک، اس لیے کہ منافقین نے عزت کے اپنے پیمانے نکالے، ان میں سے کچھ لوگ اپنے خاندان قریش کی فلاں قبیلے سے ہیں تو وہ عزت سمجھتے، کیونکہ کچھ صحابہ غریب تھے، غلام خاندان سے تھے تو وہ سمجھتے تھے یہ بے عزت ہے، ہم عزت والے ہے نا۔
कुछ लोगों ने ये समझा कि ईमान जो लाए वो बेइज्जत लोग हैं, जो ईमान नहीं लाए पुराने आबा अजदाद के दिन पर वो इज्जत वाले। इसीलिए मुनाफिकों के सरदार ने एक मरतबा ये जुमला कह दिया था कि इस शहर में जो इज्जत वाले हैं वो जो बेइज्जत थे या जलील है उनको बाहर निकाल देंगे। बेइज्जत और जलील से मुराद नऊज़ बिल्लाह सहाबा थे, इज्जत वालों से मुराद ये मुनाफिक खुद और ये अपने आप के या इनके पैरोकार इनके चेले चपाटे या मुशरिकीन को समझते थे। इसने कह दिया कि इज्जत वाले जिल्लत वालों को इस बस्ती से निकाल देंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बात नाजिल कर दी और बयान कर दिया, वलिल्लाहिल इज्जत, इज्जत तो सिर्फ अल्लाह के लिए, वली रसूलिही और उसके रसूल के लिए, वलिल मोमिनीन और मोमिनों के लिए। उसके बाद वलकिन्नल मुनाफिकीन ला यअलमून, लेकिन मुनाफिकों को इसका इल्म नहीं है। मुनाफिक खानदान में इज्जत समझ रहे, मुनाफिक शहर और बस्ती में रहना इज्जत समझ रहे, मुनाफिक मालदारी को इज्जत समझ रहे, मुनाफिक कुफ्र को इज्जत समझ रहे, मुनाफिक जो है दुनिया हासिल करने को इज्जत समझ रहे कि इसके पास बेटे ज्यादा है, इसके पास माल ज्यादा है, इसके जमीन ज्यादा है। सहाबा गरीब है, भूखे हैं और परेशान हाल है, तंगदस्त है, बेघर है, तो हम इज्जत वाले ये बेइज्जत। तो मुनाफिकीन ने दुनिया के मुख्तलिफ पैमानों को इज्जत का जरिया समझा और फिर वो हंसने लगे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जवाब दे दिया कि हकीकत में इज्जत तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए, उसके बाद अगर किसी के लिए तो उसके रसूल के लिए, और उसके बाद अगर किसी के लिए तो मोमिनों के लिए। लेकिन मुनाफिक जो है वो जाहिल है, उनको इसका इल्म नहीं है, वो दुनिया की चीज़ों में इज्जत तलाश कर रहे हैं। सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो उसूल बता दिया, ये उसूल दर्स के मैंने शुरू में ही आपके सामने रख दिया कि अब आप जान ले इज्जत का तरीका, इज्जत का सरचश्मा, इज्जत कहाँ से हासिल होती है और इज्जत किसके लिए दुनिया के अंदर। जो अल्लाह ने इज्जत कह दिया अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए और मोमिनों के लिए, तो फिर ऐसा क्यों है कि मोमिन आज जलील है? ये मोमिन अपने करतूतों के नतीजे में आज जलील है, मुसलमान अपने करतूतों के नतीजे में जलील है। अल्लाह और उसके रसूल ने ये बात का ऐलान कर दिया, ये बात कुरान ने में अल्लाह ने ऐलान कर दी, कई अहदीस के अंदर इस चीज़ का ऐलान है। याद रखे, तो इज्जत तो मोमिनों के लिए है दुनिया के अंदर, अल्लाह के लिए इज्जत है, यकीनन वही ज़ात उसके लायक है। उसके बाद उसने अगर इज्जत अता फरमाई तो अपने अम्बियाओं को और बिलखसूस आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और उसके बाद किसी को इज्जत है तो उनके पैरोकार जो अम्बियाओं पर ईमान लाते वो है सहाबा ताबईन, उसके बाद की नस्ल मुसलमान। तो ये इज्जत वाले लोग है, याद रखिए। और इज्जत का सचश्मा अल्लाह की ज़ात है, वो जिसको चाहता है इज्जत देता है, जिसको चाहता है जिल्लत देता है। तो उसने अम्बियाओं को इज्जत दी, उनके मानने वालों को इज्जत दी, ईमान वालों को इज्जत दी, मुसलमानों को इज्जत दी। याद, इसके अलावा इज्जत वाला या इज्जत हासिल करने का, इसके अलावा इज्जत हासिल करने का दूसरा कोई जरिया नहीं है, याद रखिए। लेकिन ये बड़ी अफसोस की बात है, मुसलमान ना जाने कहाँ कहाँ इज्जत को तलाश करते हैं। ये हो रहा है नहीं हो रहा है? लोग मालदारी में इज्जत तलाश कर रहे हैं कि अगर माल आ जाए तो शायद मैं इज्जत हो जाऊंगा। मालदारी में अगर इज्जत होती तो अक्सर सहाबा तो गरीब है, अक्सर अम्बिया गरीब, यकीन उनमें मालदार भी था लेकिन अक्सर गरीब। तो मालदारी इज्जत का पैमाना नहीं, चूंकि अल्लाह ने तो ऐलान कर दिया इज्जत अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए और मोमिनों के लिए। जाहिर सी बात है मालदारी में इज्जत नहीं है, हाँ टेम्पररी इज्जत का जरिया बन सकता है। या ईमान के साथ मालदारी हो इंशाल्लाह, फिर तो जाहिर सी बात है मोमिन होने के नाते इज्जत माल होगा, और मोमिन के पास माल होगा तो अल्लाह के राह में खर्च करेगा और इज्जत हासिल करेगा। अल्लाह के नज़दीक भी इज्जत की खर्च करके आया, दुनिया वालों के नज़दीक भी इज्जत की, उसने दुनिया के लिए कुछ किया। तो याद रखिए इज्जत, याद रखिए उसके पैमाने हम ढूंढते। कोई मालदारी में इज्जत समझ रहा है, कोई हसब नसब में इज्जत समझता है कि मैं ये खानदान से हो तो इज्जत वाला हूँ, काश मैं वो खानदान से हो तो इज्जत वाला हो जाता, काश मेरा रिश्ता ये खानदान में इज्जत वाला हो जाओ, काश हमारी बच्ची वो खानदान में चल जाए हम इज्जत वाले हो जाएंगे। सुभान अल्लाह, कहाँ इज्जत ढूंढ रहे हो? कोई माल में ढूंढ रहा है, कोई हसब नसब में ढूंढ रहा है, कोई ताकत में इज्जत ढूंढ रहा है कि मैं अगर ताकतवर हो जाऊँ तो इज्जत वाला हूँ, है ना? तो खूब ताकत को बनाता है, ताकत से मुराद जिस्मानी ताकत ही नहीं, वो हर किस्म की ताकत, दोस्त अहबाब ग्रुप पार्टी जमात जमी मतलब इस तरह से ग्रोह बनाता है और जमीन पे ताकत हासिल करता है, और ताकत हासिल करके समझता है इसमें इज्जत है। फिरौन ने ये किया, नमरूद ने ये किया, माल दौलत जाह जलाल और ताकत जमा की उन्होंने, तो वो समझ रहे इज्जत वाले हैं, ताकत होंगी चली जाएंगी। कितना भी ताकतवर इंसान हो कभी ना कभी कमजोर हो जाता है, कितनी ताकत टुकड़ी और जमात और ग्रोह या आर्मी जिसको बोलते हो एक ना एक दिन कमजोर पड़ जाती है, दुनिया से निस्तो नाबूद हो जाता है। माल औलाद आज है कल चला जाए, हसब नसब क्या लेके बैठेंगे? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसके अमल ने पीछे कर दिया उसको हसब नसब आगे तो नहीं ले जाएंगे। ऐसा कहीं सुना आपने कि जिसके अमल कमजोर भी हो तो हसब नसब का एक पॉइंट मिल जाएगा, ननिया लिए था तो एक पॉइंट, ददिया लिए था तो एक पॉइंट और, है ऐसा नहीं है। तो कोई माल में ढूंढ रहा है, कोई हसब नसब में ढूंढ रहा है, कोई ताकत में ढूंढ रहा है, और न जाने क्या क्या चीजों को हमने इज्जत का जरिया बना दिया और उसमें हम इज्जतें तलाश कर रहे हैं। कोई समझता है किसी की बाजू खड़ा हो जाना इज्जत है, किसी के साथ आज के जमाने में तो सेल्फी खिंचा लेना इज्जत है, मुकाम है मर्तबा है, कुछ जगहों पे जाकर घूमना इज्जत और मुकाम का मर्तबा, और मुझे जो है फुला चीज मिल जाएंगी। औरतों को ये नजर आ रहा है कि अगर वो खूबसूरत हो जाए और खूबसूरती के अपने जो मन माने पैमाने हैं उन पैमानों के मुताबिक अगर हो जाए तो वो इज्जत वाली हो जाएंगी, है ना?
हो रहा है ना, पूरी दुनिया इसमें लगी हुई, इज्जत हासिल करने के लिए खूबसूरती फिगर और पता नहीं क्या क्या मेंटेन किया, इज्जत का जरिया। नौजवानों को अगर देख ले तो अपने जिस्म को तैयार करने, अगर अल्लाह के लिए, उसकी इबादत के लिए और मुसलमानों की मदद के लिए और इंसानों के लिए कुर्बानी के जज्बे के साथ बना रहे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये भी इज्जत हासिल करने के लिए, ये सब तमाम झूठी इज्जत है। समझ रहा है बात, तुमको खूबसूरती समझ रहा है, कोई समझ रहा है कि लड़कों की पैदाइश इज्जत है, जिसको सिर्फ लड़कियां हैं वो जलील है दुनिया में, जिसको लड़के वो बड़ा इज्जत वाला है, है ना। ये आइए आइए जनाब, इनको 10 लड़के, ओ सब बढ़ जाओ टीम है इनके पास, तो आइए बेचारे इनको दुआ कीजिए इनके लिए, इनको पूरी लड़कियां हैं परेशान हाल है बेचारे, इनके लिए दुआ कीजिए, और ये बेचारे इनको कुछ भी नहीं। तो वो औलाद का होना, उसमें लड़कों का होना इज्जत समझा जा रहा है, औलाद में अगर लड़कियां और खूबसूरत है तो इज्जत है, वरना अगर रंग कम है तो अरे बेचारे इज्जत वाले नहीं है बेचारे दलील लोग। तो वो इज्जत कहाँ कहाँ कैसे कैसे पता नहीं हम ढूंढ रहे हैं, लेकिन आप जानते हैं हकीकी इज्जत को अगर आप देखेंगे कभी तो उन लोगों को हासिल होती है जिनको कभी आप जमीन पे बैठा हुआ देखते हैं, समझ टाट बिछा के रह रहे हैं, रहने के लिए उनके पास घर भी नहीं, आपको नजर नहीं आएंगे, कभी औलाद होंगी कभी औलाद नहीं भी होंगी, हसब नसब पता नहीं, आप जानते नहीं जानते, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत के नज़दीक उनका वो इज्जत और वो मुकाम होता है उनकी उस गुर्बत और उनकी तंगदस्ती, उनकी बीमारियां, उनकी औलाद होना या ना होने के बावजूद, हसब नसब मालूम हो या ना हो उसके बावजूद, उनका वो मुकाम होता है कि जब अल्लाह के हुजूर वो अपने हाथों को उठा लेते हैं तो अल्लाह ताला उनके हाथों को खाली नहीं जाने देता। ये इज्जत, रियल इज्जत, समझे कि अल्लाह के हुजूर को हाथ उठा ले और अल्लाह उसको जो वो मांगे दे दे, ये इज्जत है। तो ऐसे कई लोग हैं दुनिया में जिनको ना माल दिखेंगे, ना पैसा दिखेंगे, ना औलाद दिखेंगी, ना जायदाद दिखेंगी, ना वो किसी के बाजू कभी खड़े होते हैं, ना उनका कोई हसब और नसब है, लेकिन जब अपने रब से वो दुआ करते हैं रातों में उठकर या दिन में या जब भी उनका रब उनकी दुआएं कबूल करता है, उनको बगैर दुआ कबूल करके नहीं लौटाता, उनके हाथ वापस नहीं लौटते, ये रिस्पेक्ट, ये इज्जत। और वो उनको कैसे हासिल होती मालूम, वो हासिल होते ईमान और उसके बुनियाद पर किए गए अमल सालेह के नतीजे, वो अकीदा पाक और साफ लेकर आते हैं, जिस अकीदे की बुनियाद पर रब्बुल इज्जत आमाल को भी कबूल करता है। तो याद रखिए, इज्जत इधर उधर मत ढूंढिए, इज्जत अल्लाह और उसके रसूल की इताअत में याद रखिए। तो अल्लाह ने फरमा दिया वलिल्लाहिल इज्जतु वली रसूलिही वलिल मोमिनीन, इज्जत तो अल्लाह उसके रसूल और मोमिनीन की है, ये मुनाफिक इसके बारे में नहीं जानते। सूरह फातिर की आयत 10 में फरमाया कहा मन काना युरीदुल इज्जता फलिल्लाहिल इज्जतु जमीअ, अल्लाह फरमाता और कहता है जो शख्स इज्जत हासिल करना चाहता है तो इज्जत तो सारी की सारी अल्लाह के लिए, जो शख्स इज्जत हासिल करना चाहता है इज्जत तो सारी की सारी अल्लाह के लिए। तो खानदान में इज्जत मत ढूंढिए, रंग में इज्जत मत ढूंढिए, औलाद में इज्जत मत ढूंढिए, किसी मोहल्ले और सोसाइटी में रहने से इज्जत मत तलाश कीजिए, किसी के बाजू खड़े होने और किसी के साथ खाने और किसी की मजलिसों में बुलाए जाते हो या वो आपके मजलिसों में आते, ये इज्जत का और मुकाम का जरिया नहीं है। ताकत और कुव्वत, माल और दौलत इज्जत का जरिया नहीं, याद रखे इज्जत का जरिया क्या है, इज्जत सारी की सारी अल्लाह रब्बुल इज्जत के ताबे है, वही जिसको चाहता है जितना चाहता है अपने पास से उस खजाने में से जिसमें इज्जत होती है उसमें से अता करता है, याद रखिए। तो इज्जत हासिल करने का वाहिद जरिया ये है, याद रखिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से इज्जत तलब की जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक बंदा नेक इंसान बने, उस पर ईमान ला जैसा उसका हक है, उसके रसूल की इताअत करे और खूब आमाल करे, यही एक वाहिद जरिया इज्जत हासिल करने का, जिसको मैं कहूँगा अल्लाह पर ईमान ला जैसा उसका हक है, अकीदे की अपने दुरुस्त रखे और आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करे, ये इज्जत का जरिया इस दुनिया में और इंशाअल्लाह ये इज्जत का जरिया होंगे आखिरत। वो टेम्पररीली दुनिया को ऐसा दिखे कि इज्जत वाला आदमी नहीं हो सकता है टेम्पररीली। क्यों टेम्पररीली कह रहा हूँ, समझ लीजिए कि इंसान पैदाइश से लेकर मौत तक जो दुनिया इज्जत समझती है उसको नहीं मिली, कोई बड़े आदमी ने उसको कभी नहीं कहा आइए मेरे पास, किसी मजलिस में वो गया तो कोई रुका नहीं उसके लिए कि ये आए तो हम खाना खाएंगे, किसी जगह वो गया तो कोई खड़ा नहीं हुआ उसके लिए, तो आप समझ रहे हैं तो बेचारा गरीब जिंदगी जी रहा है, लेकिन ये टेम्पररी लाइफ है, इसके बाद वो मरेगा, आप भी मरेंगे मैं भी मरूंगा और उसके बाद फिर हम दोबारा उठा जाएंगे और एक ऐसी जिंदगी जियेंगे जिसकी सिर्फ इब्तदाई अगर मरहले के ताल्लुक से लिया जाए तो उसके हिसाब व किताब का एक एक दिन 50,000 साल का, सिंगल डे 50,000 ईयर्स का है, तो आप अंदाजा लगाइए 60 ईयर्स दुनिया भी पैमानों पे इज्जतमंद नहीं रहा, वो अल्लाह के पास तो था हाथ उठाया तो अल्लाह ने कबूल की उसकी दुआएं, दुनिया में रह के आखिरत बना के चला गया, दुनिया में आपको लगा थोड़ी देर के लिए कि उसको इज्जत नहीं मिली, लेकिन मैं कह रहा हूँ वो वहां जब जाएंगा दुनिया के बाद तो एक एक दिन जो 50,000 साल का है ऐसे अब मतलब हमेशा हमेशा की ऐसी जिंदगी जिएगा जिसके इतने लंबे लंबे दिन है,
और वहां इज्जत वाला। और ऐसे लोग जो ईमान लाते अल्लाह पर और उसके आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और नेक आमाल करते हैं जैसे कि बताया गया, और तो उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत कैसी इज्जत अता फरमाता है, ऐसी इज्जत अता फरमाता है, मैं आपको क्या बताऊं, वो ऐसी इज्जत हासिल करते हैं दुनिया में कि अल्लाह उनकी दुआओं को कबूल करता है, उनके कामों को बना देता है, उनके आमाल को कबूल करता है, उनके आने वाली नस्लों को सुधार देता है, बीमारियों से उनको बचा लेता है। और उसके बाद जब आंख बंद करते हैं तो जो फरिश्ते उनको लेने आते हैं वो ऑलरेडी उनको पहचानते हैं, वो उनको अच्छे अच्छे नामों से पुकार के वेलकम करते हैं। जब वहां से निकाल कर उन्हें अच्छे कफन में खुशबूदार आसमान की तरफ ले जाते हैं तो पहले आसमान के फरिश्ते पहले से महसूस कर लेते हैं कोई अल्लाह का नेक बंदा आ रहा है, क्या इज्जत है, देखो नेक बंदा आ रहा है। और आने से पहले उसका इस्तकबाल होता है, उसको सलाम करते हैं, कहते हैं ऐ नेक रूह खुशामदीद, खुशामदीद वेलकम, तुम्हारे लिए दरवाजे खुले। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां आसमान तक चला जाता है। अल्लाह कहता है इनको मैंने मिट्टी से बनाया था, दोबारा इसी से उठाऊंगा, इसे ले जाकर आराम से सुला दो। उसे रिस्पेक्टफुली लाया जाता है, आराम से सुला दिया, आहा हा क्या इज्जत, ये फरिश्ते पहचानते उस आदमी, दरवाजे खोले जा रहे हैं उसके लिए, उसके रिस्पेक्ट के लिए कि एक आदमी आ रहा है। ये इज्जत थी ना जिसके लिए दुनिया में तरस रहे थे, ये मोमिनों को मिलती है, ये मोमिनों को मिलती है। वो दुनिया में कुछ टेम्पररी लाइफ दिख जाए कि नॉन रिस्पेक्टफुल लोग है, ऐसा होता है ना कभी, बट वाकई में ये इज्जत है, ये वाकई में इज्जत जो रब्बुल इज्जत की दुनिया में चाहते हैं। जब मरते हैं तो फरिश्ते उनका इस्तकबाल करते हैं, आसमानों में उनका इस्तकबाल होता है, उसके जमीन पे इज्जत से लाए जाते हैं, इज्जत के साथ खबरों में डाल जाते हैं, सवाल और जवाब इज्जत के साथ देने किए जा रहे हैं। उसके बाद ये एक नई नवेले दुल्हन कैसे सुला दिए जाते हैं, ज्ञान का मामला। और जब इंसान जलील होता है तो पता नहीं दुनिया में जाह जलाल माल दौलत ताकत कुव्वत औलाद कलर सब कुछ था जो दुनिया जिससे इज्जत के पैमाने, इज्जत को टेंजेबल चीज नहीं, मापने वाली चीज नहीं, इसको मापा नहीं जा सकता, बट मापने की कोशिश करते हैं, वो सारे पैमाने उसके पास थे लेकिन उसने अल्लाह पर ईमान नहीं लाया, जो अकीदा इस्लाम था नहीं माना, आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान दुरुस्त नहीं था और वैसे आमाल नहीं किया जो शरीयत चाहती है, नतीजतन फरिश्तों की फटकार के साथ उसकी रूह निकाली जाती जो निकलना नहीं जाती, नतीजतन पहले आसमान पर ले जाया जाता है, फरिश्ते कहते हैं ये मकज़ूब रूह है, जलील रूह है, इसे दरवाजे नहीं खोले जाएंगे, पहले आसमान से जो फरिश्ते ले जाते हैं वहीं से उसको छोड़ देते हैं, वहां से आता है और अपनी खबरें पटका जाता है। कितनी जलालत, कितनी जिल्लत है। और ये आंख बंद होते ही जो ईमान वाले नहीं है चीज को महसूस कर ले, आंख बंद होती है, समझ रहे बात, आंख बंद होते ही महसूस कर लेते हैं चीज। बहुत से लोग तो अल्लाह पर ईमान ही नहीं लाते, वो कहते हैं अल्लाह है नहीं है, किसने किसको पता, मैं ये कहता हूं कि अल्लाह है नहीं है, अगर आप कह रहे नहीं है नाउज़ बिल्ला, ठीक है नहीं है तो मानने में कोई हर्ज नहीं, मरने के बाद तुमको नुकसान तो होने वाला ही नहीं, लेकिन अगर है और यकीनन है तो मरने के बाद बड़ा नुकसान उठाने वाले हैं, आग बंद होते, ये बात भी याद रख। बहरियान तो इज्जत और जिल्लत अल्लाह की तरफ से है, सबसे पहले हमें अल्लाह पर ईमान लाना जैसा उसका हक है, अकीदे जैसा अकीदा होना चाहिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी की इताअत फरमाबरदारी हमको करना है, नतीजतन हमको रियल इज्जत मिलेंगी, हम मुअज़्ज़ज़ इस दुनिया में कहलाएंगे, हम मोहतरम कहलाएंगे, आला और अफजल शख्सियत वो इंसान हो जाता है जो अल्लाह उसके रसूल पर हकीकी मानों में ईमान लाता है, जो अल्लाह उसके रसूल पर ईमान नहीं लाता और जो बुरे आमाल करता है, ईमान लाने का दावा तो करता है लेकिन आमाल से बुरा होता है, यकीनन ये आदमी जलील है अल्लाह की नज़रों में, ये जलील होता है दुनिया की नज़रों में, वो थोड़ी देर के लिए आपको ऐसा लगे कि बहुत पॉपुलर है बहुत मशहूर है लेकिन ये जलील होता है अल्लाह और उसके रसूल की नज़रों में, याद रखिए। लिहाजा हमें चाहिए हम इज्जत दुनिया से ना ढूंढें बल्कि इज्जत हकीकी पैमानों की तरफ जाए, अल्लाह उसके रसूल की इताअत में हकीकी इज्जत है, इस्लामी अकीदा हकीकी हमें इज्जत देता है, ये इज्जत इस्लामी तरबियत और अकीदे के रासिख होने के नतीजे में हमें हासिल होती है, याद रखिए। तो लिहाजा इस्लामी अकीदे को मजबूत करे, ये हमारे इज्जत का सरचश्मा और जरिया इस दुनिया में है और इंशाल्लाह इस मरने के बाद भी इसी वजह से हम इज्जत माप इज्जत वाले एहतराम वाले लोग कहलाएंगे, याद रखिए इस चीज़ को हम वो करें। अब हुसूल इज्जत का, इज्जत हासिल करने का तरीका क्या है वो भी हम देख लेते हैं, इज्जत हासिल करने का तरीका क्या है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बात को कुरान के अंदर यूं बयान किया, सूरह फातिर की आयत नंबर 10 से अल्लाह फरमाता है मन काना युरीदुल इज्जत फलिल्लाहिल इज्जतु जमीअ, अल्लाह फरमाता है जो शख्स इज्जत हासिल करना चाहता है तो अल्लाह ताला ही की सारी इज्जत है, तमाम सुतरे अच्छे कलेमात इसी की तरफ चढ़ते हैं और नेक अमल इनको बुलंद करता है, नेक अमल इनको बुलंद करता है, अच्छे कलेमात जो इंसान कहता है
वो अल्लाह की तरफ ही जाते हैं। तो इज्जत का एक जरिया यहाँ पता चला। इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह इस आयत की तफसीर में, तफसीर इब्ने कसीर में लिखते हुए फरमाते हैं, जो शख्स दुनिया और आखिरत में इज्जत पाना चाहता है इसे चाहिए कि वो अल्लाह की इताअत और फरमानबरदारी करे। इस आयत की तशरीह में क्या लिखते हैं, जो शख्स इज्जत पाना चाहता है दुनिया में और आखिरत में इसे चाहिए कि वो अल्लाह की इताअत और फरमानबरदारी करे। ऐसा करने से इसका मकसूद और मतलूब हासिल हो जाएगा। ऐसा करने से मकसूद और मतलूब जो चाहता है और जो होना चाहिए वो हासिल हो जाएगा, उसे दुनिया और आखिरत की इज्जत मिल जाएगी, क्योंकि अल्लाह ही दुनिया और आखिरत का मालिक है और तमाम इज्जत इसी के लिए। तो अगर दुनिया और आखिरत में इज्जत चाहते हो, ईमान लाओ, उसके मुताबिक अमल करो, मतलूब और मकसूद तुम्हारा हासिल हो जाए। समझ रहा? तो इज्जत पाने का जरिया हमने देख लिया। दूसरे मुकाम पे सूरह आले इमरान आयत नंबर 26 में अल्लाह फरमाता है, कहता है, कुलिल्लाहुम्मा मालिकुल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशाउ व तंजिउल मुल्क मिम्मन तशाउ व तुइज्जु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशाउ बियदिकल खैरु इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर। क्या फरमाता अल्लाह सुब्हानहु व तआला, गौर से सुनिए, कुलिल्लाहुम्मा मालिकुल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा। अल्लाह फरमाता कहता है, आप कह दीजिए, ए अल्लाह, ए तमाम जहानों के मालिक, तो जिसे चाहता है बादशाही अता फरमाता है और जिसे चाहता है, जिससे चाहता है सल्तनत छीन लेता है, बादशाही छीन लेता है। तो जिसे चाहता इज्जत देता है और जिसे चाहता है जिल्लत देता है। तेरे ही हाथ में सब भलाइयां हैं, बियदिकल खैर, और बेशक तू हर चीज पर कादिर है। अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। तो मुल्क अल्लाह के पास है, सल्तनत अल्लाह के पास है। जिसे चाहता है देता है, जिससे चाहता है छीन लेता है। मुल्क और सल्तनत अल्लाह जिसे चाहता है देता है और जिसे चाहता है छीन लेता है। इज्जत जिसे चाहता है देता है, जिल्लत जिसे चाहता है देता है। उसी के पास तमाम खैर है, याद रखिए, और वो हर चीज पर कादिर है। तो खैर का जरिया, इज्जत का जरिया दुनिया में मत तलाश करो। लोगों से इज्जत मत वो करो। लोग तो यहाँ इज्जत करवा के लेने में अकीदा रखते हैं। लोग तो दुनिया में आज इज्जत करवा के लेने में अकीदा रखते हैं। इज्जत करवा के लेने से नहीं मिलती इज्जत। वो एक अमल, वो एक चीज है जो अल्लाह उसके रसूल की इताअत जब इंसान करता है, जितना इसमें बढ़ता जाता है उतना ज्यादा इज्जत माफ होता जाता है। वो दुनिया के पैमानों में वो कहीं भी फिट ना हो सके। ये भी होता है कि दुनिया के पैमानों में फिट भी हो जाए। सहाबा की जिंदगी आप देखिए, जहां वो ईमानी पैमानों पर सबसे हाईएस्ट लेवल पर जाते हैं, दुनिया के पैमानों पर भी वो कोई नीचे नहीं। बट हो सकता है ऐसे कुछ लोग हो जो दुनिया के पैमानों पर उतरते नजर ना आए पूरे इज्जत के मामले में, जो हमने बना लिए। अब मैं क्या बताऊं हमारे पास के पैमाने, कैसे समझाऊं इन चीज़ के ताल्लुक से, क्या क्या पैमाने और क्या क्या घटिया तरीके हमारे अपने, है ना। तो आदमी एक लग्जरियस कार से उतरा, इज्जत वाला है नहीं, लग्जरियस कार नहीं, सादे सीडान से, हैचबैक से उतर गया, कम इज्जत वाला नहीं, फिर भी कार है तो इज्जत वाला तो है अपने आप। पुरानी गाड़ी से उतरा, फिर भी इज्जत वाला, अपनी गाड़ी लेकर आया। गाड़ी में भी डिफरेंट मॉडल्स स्पेसिफाई करेंगे कि आपका इज्जत का पैमाना और कितनी इज्जत दी जाए और कितनी बोटियां आपके खाने में डाली जाए उस गाड़ी के हिसाब से, वो भी तय। किराए की गाड़ी में आ गया लेकिन कार में आया, इज्जत का पैमाना फिर भी ऊंचा ही रहता है उसका। पक्की गाड़ी नहीं इसका मतलब, या फिर दूसरे शहर से आया, बल्कि किराए की गाड़ी से आया और रिक्शे में आ गया, ऑटो रिक्शा जिसको बोलते हैं, तो इज्जत का पैमाना थोड़ा उसका कम है बेचारा। ऑटो रिक्शा वाला आया तो छोटी गाड़ी, मतलब किराया कम होता है। बेचारा लोकल ट्रेन से आ गया तो उसकी हालत क्या है आप समझ सकते हैं। बस से आ गया, ओह बेचारा, फिर तो है ना। गाड़ियों में भी मुख्तलिफ किस्म की गाड़ियां डिफाइन करेंगी, आप इज्जत वाले है या इज्जत वाले नहीं। बाइक ला लिया, बाइक में थोड़ी महंगी वाली लाया तो इज्जत वाला, बाइक में सादी सीधी एवरेज वाली लाया तो ठीक है, सो सो है, चलता, समाज में रिस्पेक्ट तो देना चाहिए, गाड़ी खुद की रखता है ना। किसी गाड़ी में बैठ कर आया, समझ रहा, गाड़ी ही नहीं बेचारे के पास, तो बेचारा मुस्तहक है कि इसको इज्जत दी जाए। हमारे पास तो इज्जत की पैमान है नहीं। कौन से हॉल में शादी हुई थी, कौन से हैंडसेट यूज करते हो, कौन से आप आईपीस यूज करते हो, तो थ्री पीस वाला है, फुल फ्रेम है, फ्रेम का टाइप क्या है, हाँ उस पर लिखावा क्या है, उसके अंदर इतना बारीक फिर भी पढ़ लेते पढ़ने वाले, हाँ हाँ ये बहुत वो दिख रहा टाइटेनियम फ्रेम है, समझ रहा, ये हमारे पैमाने इज्जतों के। तो सारी हमारी इज्जत के तरीके, मैं कह रहा हूँ सारे पैमानों को छोड़ दो, इज्जत का सिर्फ एक पैमाना, इज्जत का सिर्फ एक पैमाना अल्लाह उसके रसूल की बात मानना, उनकी इताअत करना, जैसा उसका हक है। ले लो दुनिया और आखिरत की मुकम्मल इज्जत, मुकम्मल, कम्प्लीटली रिस्पेक्टफुल बन जाऊंगा,
लेकिन जब ये छोड़ दोगे और दुनिया में इज्जत तलाश करोगे, मुख्तलिफ किस्म की ताकतें, मैं ये हो जाऊं, जिस्मानी ताकतवर हो जाऊं, पॉलिटिकल ताकतवर हो जाऊं, समाज में ताकतवर हो जाऊं, ग्रुप में ताकतवर हो जाऊं, ट्राइबल पावर मेरे पास आ जाए, फुला हो जाए तो मैं ताकतवर, कोई भी इज्जत का जरिया नहीं है। लोगों को मजबूर कर दूं, सोने के तख्तों पर बैठूं, रेड कार्पेट्स पे घूमूं, फला गाड़ियों में घूमूं, ये इज्जत का तरीका नहीं है। ये इज्जत हासिल करना मुसलमान छोड़ दो, ये इज्जत के चक्कर में जाके तुमने अपना ईमान भी बेच दिया है, क्योंकि तुमको लगता है इसी से रिस्क आएगा और यही इज्जत का तरीका है। तो तुमने ये जाहो जलाल दुनिया की चमक और दमक में ऐसे पड़ गए कि इसी को हासिल करने के चक्कर में पूरा अपनी जिंदगी बर्बाद कर रहे हो और दुनिया में तुम बेइज्जत जी रहे हो, और आखिरत के अंदर तो ऐसे लोगों की अल्लाह के पास कोई इज्जत नहीं है जो दुनिया को अहमियत देकर आए और दीन को छोड़कर आए। और इसी दुनियावी बनाए पैमानों के चक्कर में न जाने कितने लोगों के दिल तोड़ते हैं, कितने लोगों को जलील और हकीर समझते हैं, कितने अल्लाह के नेक लोगों को और उनके नेक बंदों को, नेक अमल करने वालों को हम जलील और रुसवा करते हैं, पागल और ऑर्थोडॉक्स और पता नहीं दखियानूस और बिछड़े हुए और बैकवर्ड पता नहीं क्या क्या कह देते हैं। याद रखिए पैमाना उसूल बिल्कुल वाजे है, अभी आपकी मर्जी मानते हैं मानो, इसलिए कि अल्लाह ने ऐलान कर दिया, वो जिसको चाहता है मिल्कियत फरमा, जिसको चाहता है सल्तनत छीन लेता है, जिसको चाहता है इज्जत देता है, जिसको चाहता है जलील करता है। बेदिक्र खैर, तमाम खैर उसके हाथ में है और वो हर चीज पर खाते हैं, हर चीज पर खाते। तो रियल रिस्पेक्ट तलाश करो लोगों, और ये मांगने से नहीं आती, आ जाती जब इन बंदा अल्लाह उसके रसूल की बातों पे अमल करता है। इससे ये बात हमारे इल्म में आती है, याद रखिए कि हकीकी इज्जत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह उसके रसूल की इताअत में है। अल्लाह इब्ने कसीर रहमतुल्लाह की तफसीर में लिखते और फरमाते हैं, तफसीर इब्ने कसीर में, तू ही देने वाला है, तू ही रोकने वाला है, और तेरी ही जात है कि जो चाहे हो जाए और जो ना चाहे वो ना हो पाए। मतलब वो कह रहे हैं इस आयत से माना ही होता है तू ही देने वाला है और तू ही रोकने वाला, अल्लाह ही देता अल्लाह ही रोक सकता है, और फरमाते हैं और उसी की जात है जो चाहे वो हो जाए और जो चाहे वो ना हो। तो सब कुछ अल्लाह की तरफ से, तो इज्जत भी अल्लाह की तरफ से, याद रखिए ये बात हमें मालूम होना चाहिए। और इंसान जब मासियत और गुनाह करता है, बदकारी की और बुराई की जिंदगी जीता है, जब गुनाह के अंदर अपनी जिंदगी को गुजारता है, गुनाहों की लज्जतों को जो टेम्पररी होती है हासिल करने की कोशिश करता है, नेकी की लज्जत परमानेंट होती है, याद रखिए गुनाहों की लज्जत टेम्पररी होती है और बाद में इंसान कभी भी उसमें मुतमईन नहीं होता, समझ रहा, कभी भी नहीं हो पाता। एक जानी इंसान और एक शादीशुदा इंसान, इसका जिंदगी का फर्क है, वो जिना करके मुतमईन कभी नहीं हो सकता, और ये इंसान वही अमल करता है लेकिन निकाह के बाद करता है, ये अपनी जिंदगी मुतमईन गुजार। गुनाहों में याद रखिए लज्जत है लेकिन टेम्पररी, इसे तो इंसान की तरफ लपकता है लेकिन परमानेंट नहीं, परमानेंट नहीं। तो इंसान जो गुनाहों की लज्जतों को हासिल करने में उसका टेस्ट गेन करता है, समझता यही सब कुछ, समझ रहा, वो लोग गौर करें, गुनाहों में लज्जत नहीं है, गुनाहों में इज्जत नहीं है, गुनाहों में दायमीपन नहीं, याद रखिए वो खत्म होने वाले, टेस्ट खत्म हो जाएगा। जिना करते करते कब तक करेंगे, 60-70 साल के बाद जिस्म खुद साथ छोड़ देगा, बर्बाद है ना। ताकत कब तक रहेंगी, 50-55 साल के बाद कोई भी एक नौजवान आके एक थप्पड़ लगाएंगा गिर जाएगा, वो जो किसी जमाने में बहुत बड़े बन के बैठे थे किसी एरिया की माफिया, सिर्फ एक लगाए और मर गए, बोले कहाँ है तुम्हारी ताकत, चली गई। तो ये बहुत टेम्पररी लज्जतें हैं, लेकिन रियल लाइफ, रियल लज्जतें, रियल फायदे वो आखिरत का, याद रखिए। तो लिहाजा गुनाहों में लज्जत नहीं है, गुनाहों में इज्जत नहीं है, सबसे पहली बात याद रखिए। और आज उम्मत मुस्लिमा अल्लाह माफ करे गुनाहों में इज्जत तलाश कर रही है, चोरी चकारी करके एक नंबर दो नंबर में, कोई तमीज नहीं, हराम हलाल की कोई तमीज नहीं, सही गलत की कोई तमीज नहीं, वो इसको इज्जत समझ, किताब व सुन्नत के खिलाफ जा रहे हैं उसको इज्जत समझ, शादी हो तो ऐसी होने तो लोग क्या बोलेंगे, उसको इज्जत समझ। तो बहरियाल इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं गुनहगार लोगों के ताल्लुक से कि उन्हें इज्जत नहीं मिलती, वो फरमाते हैं, उनका कौल सुनिए, गौर से सुनिए वो क्या फरमाते हैं। वो फरमाते हैं और कहते हैं कि इनके नीचे, इमाम हसन बसरी फरमाते हैं, इनके नीचे अगर तुर्की घोड़े आवाज निकाल रहे हो, कोई आदमी जो गुनाह और मासियत में डूबा हो, अगर वो जिस सवारी पे चल रहा हो और तुर्की घोड़े उनके नीचे आवाज लगा रहे हो, क्योंकि बहुत कीमती घोड़े हुआ करते थे, समझ रहे, और खास तौर से जंगों में इनका बड़ा मुकाम था, तुर्क नस्ल के घोड़े जंगों में बड़ा मुकाम रखते थे, ठीक। तो अगर इनके नीचे, मतलब जिन पर बैठे हैं, तुर्की घोड़े आवाज निकाल रहे हो और वो फरमाते या खच्चरों पर सवार हो, ठीक है, फिर भी गुनाह की लज्जत इन पर छाई होती है, ठीक है, इन पर गुनाह की लज्जत छाई होती है, और अल्लाह ने गुनाहगारों को जलील करने का अहद कर दिया है, वादा कर दिया है, फिर वो कुरान की आयत तिलावत करते, जो सूरह हज आयत नंबर जो 18 है, तिलावत करके फरमाते हैं
وَمَنْ يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُمْ مِنْ مُكْرِمٍ, یہ آیت پڑھتے اور کہتے ہیں اور جسے اللہ ذلیل کر دے اسے کوئی عزت دینے والا نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں ذلیل لوگ جو دنیا کے گناہوں کے اندر عزت, مطلب دنیا میں گناہ کر کے لذت حاصل کرتے ہیں, یہ چاہے ترکی گھوڑوں پر بیٹھ جائے یا خچروں پہ سوار ہو, یہ اللہ کے نزدیک ذلیل اور ذلیل ہی رہیں گے. سمجھ رہا, کیونکہ سواری ڈیفائن کرتی ہے کبھی کبھار سوار کو. آج کی دنیا میں تو میں کہوں گا سواری ہی ڈیفائن کرتی ہے سوار کو. تو تمہارے پیمانے یہ ہے کسی کے مال دولت عزت جاہ جلال اور اس کی پہچان کے, ہے نا. کون سی گاڑی پہ آیا, ارے گاڑی آیا تو اس کے حساب سے ویلکم کرو دکان میں. سمجھ رہے آپ, بہرحال تو یہاں وہ چاہے ترکی گھوڑوں پر سوار ہو, خچروں پہ سوار ہو, لیکن گناہوں کی لذت ان پہ حاوی ہوتی ہے. اور ایسے لوگوں کو اللہ نے ذلیل کرنے کا وعدہ کر رکھا ہے, وہ عزت یاب کبھی نہیں ہو سکتے, کیونکہ اللہ نے قرآن فرما دیا اور آیت پڑھ کے کہتے ہیں اور جسے اللہ ذلیل کر دے اسے کوئی عزت دینے والا نہیں ہے. تو گناہگار دنیا اور آخرت میں ذلیل ہوتا ہے, یہ بات کو ہم یاد رکھیں. یقیناً وہ کیسے ذلیل ہوتا ہے میں ابھی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا, وقت بھی نہیں, ہم تو عزت والے لوگوں کی بات کریں, دنیا اور آخرت میں عزت حاصل کرنے کا طریقہ سیکھ رہے ہیں. ٹھیک, لیکن اللہ فرماتا ہے ان لوگوں کے تعلق سے جو آخرت میں ذلیل ہوں گے, فرماتا ہے اور کہتا سورہ طہ کی آیت میں 124 میں اللہ نے فرمایا فَمَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, اللہ فرماتا اور کہتا ہے اور ہاں جو میرے ذکر سے اعراض کریں گا, رو گردانی کریں گا, مجھے یاد کرنے سے پیچھے ہٹا رہیں گا, دین اور شریعت پہ نہیں چلیں گا, اللہ کی یاد کرنے میں تلاوت قرآن, اللہ کی یاد کرنے میں نماز, اللہ کی یاد کرنے میں ذکر اذکار, اللہ کی یاد کرنے میں دعائیں, اللہ کی یاد کرنے میں تمام اچھے کلمات جو اللہ نے اپنی کتاب اور اس کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں سکھائے ہیں, اور تمام اچھی چیزیں یاد رکھیں اس میں شامل ہیں. تو جو اللہ کے ذکر سے اعراض کریں گا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, اللہ فرماتا ہے اللہ اس کی معیشت کو, اس کی دنیا کی زندگی کو برباد کر دیں گا. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى, اور روز قیامت اس کو جب اٹھائیں گا تو اندھا اٹھیں گا. آگے کی آیت نے فرمایا وہ کہیں گا اللہ مجھے تو نے اندھا کیوں اٹھایا جبکہ میں دنیا میں دیکھتا تھا, مجھے نظریں تھی. اللہ کہیں گا تو دنیا میں ہمیں بلا دیا, آج ہم نے تجھے بلا دیا. سمجھ رہے, تو یہاں ذلیل ہونے والے لوگ جو عزت نہیں ہوں گی, جو دنیا میں ذکر سے اعراض کریں گے اللہ کے, وہ آخرت میں ذلیل ہوں گے, اندھے اٹھائے جائیں گے. کتنی بڑی ضلالت ہے کہ دنیا میں دیکھتا تھا آخرت میں نظر نہیں, نہ وہ جنت دیکھ سک رہا ہے, نہ کوئی نعمت دیکھ سک رہا ہے, نہ دوسروں کو دیکھ پائیں گا, اندھا اٹھیں گا. اللہ عالم اس کے ساتھ بعد میں بھی کیا ہونے والا. تو ایمان اور نیک اعمال یہ دنیا اور آخرت میں عزت کا ذریعہ ہے, اور ایمان کو چھوڑنا یا پھر ایمان لانے کا دعویٰ تو کرنا, نیک اعمال چھوڑنا یہ ذلت لانے کا دنیا میں جو ہے اور آخرت میں ذریعہ ہے. یاد رکھیے ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے وہ کرے حقیقی عزت کی طرف جائے, اور وہ ملتی ہے جب ہم اعمال کرتے ہیں. اسی طرح دنیا کے چکر میں آ کر یا دنیا داری والی عزت ڈھونڈنے کی کوشش نہ کریں, نہ ہم کریں نہ اپنے آل اولاد کو ایسا سکھائے, ہے نا. ہوتا ہے آل اولاد کو بھی ایسے سکھاتے ہیں, ایسے رہے تو ایسا کرنا, ایسے انکل آئے تو ایسا کرنا, فلاں کو ایسا کرنا, ان کو ایسا کرنا. غور سے سنیں, آئیے ایک واقعہ سناتا ہوں. ہارون اپنے مال و دولت کا نمونہ دکھاتے ہوئے اپنے شہر میں نکلا, لوگ کھڑے ہو گئے جو علم نہیں رکھتے تھے, اور دیکھ کر کہنے لگے کاش کاش ہم بھی ہارون جیسے ہوتے. اور ہارون کیا تھا, یہ بنی اسرائیل سے تھا, ٹھیک ہے, اور اس کو اللہ تعالیٰ نے بہت دولت نوازی تھی, ٹھیک ہے. جب موسیٰ علیہ السلام گئے اور کہا کہ احسان کر جیسا اللہ نے تجھ پہ احسان کیا, تو اس کو تکبر آ گیا, اس نے کہا یہ تو میری کمائی ہوئی ہے, میری محنت کرتی جائے مال و دولت, میں کیوں زکات اور صدقات دوں اس کے اوپر. اس نے نہیں دیا. اللہ نے قرآن فرمایا ایک بڑی جماعت, بڑی جماعت اس کی صرف چابیاں لے کر چلتی تھی, ایک بڑی جماعت انسانوں کی اس کی چابیاں لے کر چلتی تھی, کیز جو اس کے خزانوں کے تالے تھے, چابیاں لے کر چلتی تھی, ہے نا. پہلے زمانے میں آپ چابیاں بڑی ہوتی تھی, ہوتا تھا ایک دو آدمی کھڑے ہوتے تھے, پھر ایک ڈنڈا ہوتا تھا اس میں چابیاں لٹکائے جاتی تھی, بس نہیں ہوتی. تو ایک بڑی جماعت صرف اس کی چابیاں لے کے چلتی تھی. ایسا ہے کوئی ہم میں سے آج جو میری بات کو سن رہا ہے, کہ جو یہ کہے کہ میرے صرف خزانوں کی چابی کی مینٹین کرنے کو ایک آدمی رکھا ہوا ہے. ایک آدھ آدمی کے پاس چھوٹا موٹا بینک کا لاکر رہتا, زیادہ سے زیادہ, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں, ایک چابی. گھر کو دو چار تالے تو دو چابی, اب وہ خود ہی ڈال لے پورے تالے بھر دے گھر پہ تو ایک الگ بات, تو بھی کیا ہوں گا, ایک گچھا جو ایک آدمی, ایک بڑی جماعت اس کی چابیاں اٹھاتی تھی, تکبر آ گیا اس کو. وہ ایک دن نکلا اپنی مال دولت شان شوکت, نکلتے نا ایسے مالدار لوگ, تو لوگ دیکھتے ہیں ارے گاڑی آ رہی ان کی, تو پتا چل گیا انہوں آ رہے, اس کی سائلنسر کی آواز, لوگ ہٹ جا رہے ہیں. یہ بھی نکلا ایک بار اپنے اس میں, تو جاہل لوگ دیکھ کے کہنے کاش ہم بھی قارون جیسے ہوتے. سورہ قصص میں اللہ نے اس واقعے کو دہرایا. ان میں جو اہل علم تھے, ویل رکھتے تھے, ان میں سے ایک اہل علم نے یہ کہا جو قرآن نے اس کو ذکر کیا, فرمایا وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِّمَنْ آمَنَ عَمِلَ صَالِحًا
वला युलक्काहा इल्ला सबिरून, जो इल्म रखता था। दुनिया के लोग जब देखने लगे, जो इल्म नहीं रखते थे दीन का, वो कहना था काश मैं भी खारून जैसा होता। तो जब इल्म रखने वालों में से एक शख्स ने कहा और फरमाया वैलकुम, तुम पे वैल है, तुम पे हलाकत है, क्या है, क्या पैमाने बना दिए तुमने, क्या बोल रहे हो तुम लोग। उसने कहा वैलकुम तवाबुल्लाह खैरुल लिमन आमन व अमिल सालिहन। तो उसने फरमाया कहा तुम पर अफसोस है, बेहतरीन चीज तो वो है जो बतौर सवाब इन्हें मिलेंगी। असल चीज सवाब है जो तुम्हें आखिरत में मिलेगा, तुम पे वैल है, लानत है तुम पे, क्या चीज के चक्कर में पड़ के तुम तारीफें कर रहे हो, क्या होने की तुम चाहते कर रहे हो, कारून जैसा। हाँ, किसी मालदार को देखकर अभी ख्वाहिश कर सकते काश मैं ऐसा होता। लेकिन कौन सा मालदार जो अल्लाह के राह में खर्च करता हो, कारून जैसा नहीं जो जकात भी नहीं देता था। तो कहा तुम पे अफसोस है, तुम किस चीज को देख रहे हो। तो वो कहते बेहतर चीज तो वो है जो बतौर सवाब इन्हें मिलेंगी, जो अल्लाह पर ईमान लाए और नेक अमल करे उन्हीं के चूंकि अमाल कबूल होंगे। तो कह रहे बेहतरीन चीज तो वो है जो सवाब की शक्ल में मिलेंगी, जो अल्लाह पर ईमान लाए और नेक अमल करे, और सब्र करने वालों के सिवा और कोई इसे नहीं पाएगा। ईमान और नेक अमल के साथ सब्र करने वाला, तो ईमान और नेक अमल सब्र मांगते हैं, पेशेंस लगता है, सब्र। देखिए एक हारून, हारून को देख के लोग समझ रहे हो क्या ही पन पॉम, और क्या मतलब क्या बोलते हो शान और शौकत, और लोग देख रहे हैं तारीफ हो रही है, हारून जा रहा है, बेवकूफ लोग कह रहे हैं जो दुनिया जिसकी जहन में थी, या जो लोग कम इल्म थे कह रहे हैं अरे या काफिर है जो ईमान ही नहीं ला, अरे ये होना चाहिए ऐसा रहना जिंदगी। तो एक इल्म वाला कह रहा नहीं तुम पे अफसोस है, और जो आखिरत में अजर मिलता है वो असल है जो ईमान लाने वाले नेक अमल करने वाले और सब्र करने वालों को। ठीक है, तो ये इज्जत है, यहाँ से इज्जत मिलती, याद रखिए। अब आरजी टेम्पररी इज्जत है तो बहुत है ना, जैसा मिसाल के तौर पर किसी को बदनी कुव्वत अल्लाह ने दे दी, आरजी इज्जत ये चली जाती होता है ना। आजकल तो बहुत बड़ा पैमाना है, बहुत बड़ा पैमाना है आरजी, स्पेशली जिस्मानी कुव्वत, अच्छा गठा हुआ जिस्म, इसको बड़ा रिस्पेक्ट समझते हैं और इसके लिए सब कुछ किया जा रहा है, हलाल हराम की तमीज भी नहीं रखी जा रही। हो रहा है नहीं हो रहा, किया जा रहा, किया जा रहा, और ये सब क्यों किया जा रहा है मालूम आपको, खैर कई वजूहात है, लेकिन जो दुनिया दिखाने के लिए कर रहे हैं वो सिर्फ एक कपड़े में अपने आप को फिट करने के लिए इतना कुछ कर रहे हैं, समझ रहे हैं? ये सारी चीजें ये किसी को दिखाने के लिए कर रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए। तो जिस्मानी कुव्वत है, एक बीमारी आ जाएंगी पूरी इज्जत निकल जाती, एक बीमारी आई आदमी को लिटा दिया 30-40 दिन सब निकल गया, ये इज्जत आरजी इज्जत है, टेम्पररी रिस्पेक्ट। किसी को अल्लाह ताला ने हसब व नसब दे दिया, ठीक, लेकिन हसब व नसब आमाल के एतबार से आगे तो नहीं ले जा सकते आप, ये बात तो है। हदीस में आता जिसके नाम है आमाल ने उसको पीछे छोड़ दिया, उसका हसब नसब उसको आगे नहीं ले जा सकता, है नहीं? ठीक, इसी तरह कुछ लोग हैं जिनको इल्म और मारिफत, इल्म है, चीजों को समझते हैं, वो इज्जत का मुकाम समझे, दीन ही समझ लीजिए, दुनिया भी समझ लीजिए, दुनिया में बहुत चतुर चालाक पढ़ा लिखा अच्छा, या फिर दीन के मामले में खूब पढ़ा लिखा है, लेकिन जब अपने इल्म से इनहराफ करता और अमल नहीं करता है तो इसी इल्म के वजह से ही जलील हो जाता है दुनिया। एक आदमी दीन का इल्म हासिल किया लेकिन अमल नहीं किया, जलील हो गया। दुनिया का इल्म हासिल किया, तकब्बुर का अलामत समझा, बड़ा इज्जत की अलामत समझा, अमल नहीं किया, जलील, समझ रहे हैं बात। इसी तरह आगे आइए, हम देखते हैं लोग जो है जाह और मनसब, पोजीशन, मैं फुला हूं, मैं कंपनी में ये हूँ, कंपनी का ओनर हूँ, मैनेजर हूँ, डायरेक्टर हूँ, ये हूँ, इज्जत का जरिया समझते हैं। कभी कभार एक झटके में आप आते हैं, प्राइवेट कंपनीज में हो तो लोग जानते हैं इस बात को, वो गवाही भी देंगे, मैनेजर साहब वाइस प्रेसिडेंट लेवल तक मैंने ये सुना हूँ और प्रैक्टिकली मुझे बताया गया ये हुआ है, आकर बायोमेट्रिक पे उंगली रखते हैं, वो बोलता है रिजेक्टेड, 1, 2, 3, अरे मैं तो VP हूँ कंपनी का, अंदर से आके लेटर दे दिया जाता है कि आप टर्मिनेट कर दिए गए कल। इवन इंटर होने की भी इजाजत नहीं मिलती मालूम है आपको प्राइवेट कंपनी से, VP पोजीशन के आदमी को भी निकाला जाता है ऐसे, कल रात आपका टर्मिनेशन हो चुका है, लेटर मिलता है सिर्फ बाहर, अंदर वो बायोमेट्रिक वाल के अंदर भी नहीं आ सकता। तो मनसब आया, मनसब चला जाता है, मनसब मिला, मनसब खोया जा सकता है, याद रखिए। इसी तरह कुछ लोग अपनी कौमी पहचान पर उनको लगता है बड़े इज्जत वाले, कोई कौम अल्लाह के नजदीक इज्जत वाली और जलील नहीं है सिवाय उसके जो ईमान लाई वो इज्जत वाली है, और जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया वो जिल्लत वाले। जो लोग ईमान लाए इज्जत वाले हैं, फिर किसी कौम, किसी नस्ल, किसी रंग, किसी तबके, किसी जिसको कहेंगे जो है जिन्स से हो, मुजक्कर हो या मोनस हो, मेल हो या फीमेल हो, मर्द हो या औरत, अल्लाह के नजदीक को मुकाम ले जाते हैं।
समझा, तो किसी कौम से है, किसी रंग के है, तो आप समझ रहे मैं इज्जत वाला हूँ। ये टेम्पररी इज्जतें हैं जो लोग तलाश कर रहे हैं ना, मेरा रंग ये है, आई एम दिस मिल्की वाइट, स्नो वाइट, फलां वाइट, ये वाइट, फलां तुम ब्राउन, तुम ब्लैक्स, ठीक। और ये बहुत डिफरेंस है दुनिया के अंदर, वाइट ब्राउन एंड ब्लैक, ठीक। ब्राउन बोले तो एशियंस, वाइट बोले तो यूरोपियन अमेरिकन ऑस्ट्रेलियंस, और ब्लैक बोले तो हमारे अफ्रीकी भाई। ये तमीज़ किसने सिखाई आप? अल्लाह और उसके रसूल ने तो डिफ्रेंशिएट नहीं किया। यहाँ बिलाल है, इतनी इज्जत वाले, इतने मुकाम वाले, अजान का हुक्म आ रहा है, काबे पे चढ़ के अजान दे रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाया जा रहा है कि आप जन्नत की सैर कराई जा रही है, आप जन्नत में जो है बिलाल की चप्पल की आवाज़ आगे सुन रहे हैं, आके पूछते हैं बिलाल क्या करते हो, मैंने जन्नत में तुम्हारी चप्पल की, खड़ाओं की चप्पल की आवाज़ सुनी। हर किसी के एक चप्पल का स्टाइल होता है, तो जमाने में चप्पलों को खाली उंगली से पकड़ते तो अलग अलग चप्पलें खड़ा आवाज़ अलग अलग करते, मैंने आवाज़ सुनी तुम्हारी चप्पलों की, क्या मन करते हो? कहा कुछ ज़्यादा तो नहीं, बस नमाज से पहले वजू करता हूँ, मस्जिद में आता तहियतुल मस्जिद पढ़ लेता हूँ, उसके अलावा तो मुझे अमल याद नहीं आता। जन्नत जा रहे हैं, यहीं अल्लाह के रसूल के चचा है अबू लहब, जहन्नुम में जाएंगे, अल्लाह ने ऐलान कर दिया कुरान सूरह लहब, जहन्नुम में जाएंगे, जलेगा, समझ रहे हैं। हालांकि अबू लहब बहुत गोरा चिट्टा था, उसका कोई बेटे का नाम लहब नहीं था, लहब कहते हैं आँख के अंगारे को, जैसा लावा होता ना लाल, ठीक, इतना गोरा था जब हंसता तो लाल हो जाता, तो कहा लहब, उसका कोई बेटा लहब नहीं, इतना खूबसूरत। तो खूबसूरती पैमाना नहीं ना, यहाँ बिलाल काबे में चढ़ के अजान दे रहे हैं, जिसके अंदर गुलाम और छोटे लोग दाखिल ना हो बोल के उन्होंने दरवाजे को ऊपर कर दिया था अहले कुरैश ने, मालूम काबे का दरवाजा ऊंचा क्यों किया था, ये आम लोग दाखिल नहीं होना बोलकर। आज भी ऊंचा ही है, चूंकि अल्लाह के रसूल ने उसको वैसे ही बाकी रहने दिया, बाद के दौर में वैसे ही रहा, वरना एक जमाने में था उसके दरवाजे नीचे था, एक सामने था एक पीछे से था, इधर से दाखिल होकर लोग उधर से निकलते भी थे उसके अंदर। बिलाल काबे पे चढ़ गए, अल्लाह के रसूल का जाओ अजान दो, ये मुकाम हासिल हो गया एक ब्लैक स्लेव को, आजाद करदा गुलाम। अभी इसी दिन हबशी थे, अरब भी नहीं देखे नस्ल, नस्ल कुछ फर्क नहीं डालती, रंग कुछ फर्क नहीं डालता, याद रखिए। इसी तरह जो है नस्ब कोई फर्क नहीं डालती, माल दौलत को फर्क नहीं डालता, इज्जत का पैमाना अल्लाह और उसके रसूल की इताअत फरमानबरदारी, इस बात को आप ज़हन नशीन ज़हन में ठोक ठोक कर रखें। किसी का घर, किसी की रेसिडेंशियल एरिया, किसी की गाड़ी, किसी के कपड़े डिफाइन नहीं करते रिस्पेक्ट एंड डिसरिस्पेक्ट। हाँ, एक मोमिन होने के नाते हम सबको इज्जत देते हैं, लेकिन हम हकीकी इज्जत की बात करें जो अल्लाह से रसूल की इताअत से मिलती है दुनिया में और आखिरत में। मैं ये नहीं कह रहा हूँ जो नहीं कर रहा अल्लाह रसूल की इताअत तो आप उसको जलील समझे, नहीं, वो जलील अल्लाह करेगा उसको, आपको नहीं करना है, समझ रहा। तो बहरहाल कोई अपने आप की इज्जत वाला ना समझे, इज्जत तलाश ना करे, इज्जत लोगों से लेना, बहुत से लोग इज्जत लेते हैं लोगों, मैं आए तो खड़े होना, मैं आए तो फुलां करना, मेरे को तुम सलाम करना। अरे यहाँ तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलामों को सलाम करते थे, तो तू कौन सा बड़ा इससे ज्यादा, तो तेरे को हम सलाम कर, तुमने पहले देखा तुम कर दो, हमने पहले देखा हम कर देंगे, जो जिसको पहले देखे वो कर दे बस खत्म। तो आप इज्जत नहीं बोले, वो सलाम जो करता पहले वो हकीर रहता, इज्जत वाला वो है जिसको सलाम किया जाता है, जिसको सलाम किया तो नहीं जाता मगर ठोका जाता है, वो चूंकि मजबूर है ना। एक वाकया कोई सुनाया करता था कि एक साहब थे, वो एक शहर में रहते थे, तो बहुत गरीब थे, अल्लाह ने बाद में आखिर उम्र में जिंदगी में दौलत दे दी, तो उधर अच्छी शेरवानी वगैरह पहन के निकलते थे फिर आखिर वक्त में, तो लोग क्या करते थे एकदम वो तहजीब में झुक के सलाम करने का तरीका था, तो लोग झुक झुक के सलाम करते थे, तो बोलते थे पहुंचा दूंगा पहुंचा दूंगा। एक बार किसी की सड़क गई, उसने पूछा यार हजरत तुमको सलाम करते हो, तुम बोलते पहुंचा दूंगा ये क्या है? बोले देखो यही गली से मैं गुजरता था पहले गरीब जब था, और तुम ही लोग मेरे सामने रहते थे, जब तुम में से किसी ने मेरे को सलाम नहीं किया, अब जब अल्लाह ने माल और दौलत दी है तो तुम मेरे को क्या करते हो सलाम करते हो, तो मैं कहता हूँ पहुंचा दूंगा, क्योंकि मेरी माल और दौलत मेरे साथ नहीं रहती ना, तो मैं घर जाके उसको पहुंचा दूंगा तुम्हारा सलाम। अगर इंसान होने के नाते मेरी इज्जत थी तो जब मैं गरीब था जब भी सलाम होना चाहिए, तो आज अमीर हूं तब भी सलाम होना चाहिए। तुमने मेरे को गुर्बत में सलाम नहीं किया, मालदारी में कर रहे हो, तो मैं कह रहा हूँ पहुंचा दूंगा, मतलब जिसको सलाम कर रहे हो उस तक पहुंचा दूंगा, मुझे सलाम नहीं मेरे माल और दौलत को है ना, तो घर पे है तो मैं जाके वहां पहुंचा दूंगा पहुंचा दूंगा पहुंचा दूंगा, मेरे को थोड़ी ये सलाम। यही आज है हमारा मामला, यही आज है, याद रखिए। क्या मर्द और क्या दायमी इज्जत, वो टेम्पररी थी आरजी, दायमी इज्जत परमानेंट रिस्पेक्ट याद रखिए कैसी मिलती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसका मयार बता दिया सूरह मुनाफिकून, मैंने जो आयत आपके सामने पहले ही पढ़ी फिर रख रहा हूँ। अल्लाह फरमाता है वलिल्लाहिल इज्जत वलिरसूलिही वलिलमुमिनीन वलकिन्नल मुनाफिकीन ला यअलमून। अल्लाह और उसके रसूल और मोमिनों की हकीकी इज्जत है, और मुनाफिक इस बात को
नहीं जानते याद रखें। तो अब आप ये ना समझे किसी के पास बैठना, किसी के साथ उठना, किसी जमात में रहना, किसी ग्रोह के साथ रहना, किसी सोहबत में रहना, कुछ लोगों में रहना, तो ये इज्जत का मेरे लिए मुकाम है। इज्जत ये नहीं, इज्जत ये याद रखिए। आइए उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु का एक वाक़ा आपको सुनाता हूँ। वाक़ा इस तरह से है कि जब ये यरूशलम जाने लगे, मस्जिद अक्सा और जो यरूशलम था, याद रखिए इसकी बड़ी खूनरेज़ तारीख, ये दुनिया का वो खित्ता है मस्जिद अक्सा जिस शहर में था, अल-क़ुद्स, यरूशलम उसका जो डिस्ट्रिक्ट है, अल-क़ुद्स वो सिटी है और फलस्तीन उसका कंट्री है। तो यरूशलम जाने लगे, ये बड़ी खूनी इसकी तारीख है, दुनिया का सबसे ज़्यादा जंग जिस खत्ते में हुए हुआ, याद रखिए ये दुनिया का वो खत्ता है जिसकी अगर तारीख पढ़े तो सब वो जंग इस खत्ते के लिए और सबसे ज़्यादा जाने इसके लिए गई, समझ रहे हैं। तो बहरहाल इसकी पूरी खूनरेज़ तारीख में एक बाब ऐसा भी, एक चैप्टर ऐसा भी है जिस बाब के अंदर ये शहर बगैर जंग के किसी को सौंप दिया गया। और किसको सौंपा गया बगैर जंग के? ये उस शख्स को सौंपा गया नौजबिल्ला जिसके ताल्लुक से दुनिया करी जालिम था, जाबिर था, खतरनाक था, बहुत ये था, बहुत वो था, नॉन मुस्लिम मुस्लिम एक साथ, उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु। जब ये खलीफा बने तो जब मुसलमान जाहिर सी बात है इसके अतराफ की जमीनों पर पहुंच चुके थे, ईसाई समझ गए, लेकिन ईसाइयों के टेक्स्ट में ये लिखा था एक जमाने में कुछ लोग आएंगे और वो जो सिफतें उनमें थी उमर इब्ने खत्ताब में, वो सारी सिफतें थी, उनको ये हुक्म था कि तब वो चाबियों को उसके हवाले कर दे, वो लोग सही उसके मुहाफिज होंगे। उन्होंने कहा कि हम ये चाबी बगैर जंग के तुम मुसलमानों को देते हैं, बस करो ये कि अपने खलीफा को यहाँ बुलाओ, चूंकि हमारे रिवायतों में जो कदीम चली आ रही है उसमें है कि वो शख्स आएंगे और उसको अपने हाथों से चाबी सौंपेंगे, तो तुम्हारे खलीफा को हम दावत देते कि वो यहाँ आए और चाबी अपने हाथों से ले। खलीफतुल मुस्लिमीन उमर इब्ने खत्ताब सफर करके निकलते हैं, करीब पहुँच रहे हैं, पूरा वाक़ा आप सब जानते हैं क्या हुआ था। गुलाम से बारी तय हो गई, सफर के लिए सवारी नहीं थी, गुलाम से बारी तय होगी, इक्वल इक्वल दोनों बैठ के चलाएंगे। अब जब करीब आए बस्ती से तो गुलाम का नंबर है ऊपर बैठने का, खलीफा का नंबर है नीचे लेके चलने का। गुलाम कह रहा है अमीर मोमिनीन लोग मेरे को खलीफा समझेंगे, मैं नीचे आया था, कहा जो बारी तय हुई थी वो तय हुई थी, वरना कोड़ा रहेंगे। अब तय क्या हुआ था, वन बाय वन, तो अब तुम्हारी बारी, अब चाहे जेरूसलम आ गया, फलस्तीन आ गया, उससे मुझे क्या मतलब, बारी तुम्हारी, अब तुम ही बैठोगे। तो वो घबरा रहा है, तो कहा अगर नीचे होते तो कोड़े से ही दूंगा, तुमको ऊपर ही बैठना है। ऊंट लेकर चल रहे हैं खुद अपना, ठीक, और थोड़ी जमीन ऐसी है जिसपे कीचड़ था, ऐसी जमीन आ गई जिसमें कीचड़ था। जूते पुराने जमाने आपको पता है ना, सिर्फ लेदर होता था और पैरों पर बांध के उसको बंद बांध दिया जाते थे, अब साफ करना मुश्किल होता था, आज कैसे नहीं उतारे झटके। तो उमर इब्ने खत्ताब ने जूते दोनों उतार दिए, उतार के दोनों के लेस एक दूसरे से बांध दिए और कंधे पे डाल दिए, खराब हो जाएंगे लेदर के शूज़ है और वो कीचड़ चिपक जाएगा तो चल भी नहीं सकता आदमी, और वहाँ कीचड़ था। गुलाम ऊपर बैठा है ऊँट के ऊपर, खुद ऊँट को चला रहे हैं, और इसी दौरान जो है वहाँ अबू उबैदा इब्ने जर्राह रजी अल्लाह अन्हु आते हैं और कहते हैं अमीर मोमिनीन क्या कर रहे हैं, जूतों को अपने कंधों पर आपने डाल लिया, ठीक नहीं दिख रहा है, शहर के लोग सही नहीं मानेंगे, एक तो ऊपर नहीं बैठे हैं, दूसरा नीचे जूते डाल लिया आपने ऐसा, ठीक है, और आप आ रहे हैं और शहर के लोग थोड़ा सा मतलब इनका जो मिजाज है अपने बादशाहों को सलातीन को वेलकम करने का वो अलग है, तो थोड़ा वो जूता ठीक नहीं दिख रहा, कम से कम जूता तो निकाल लीजिए, समझ, आप देख रहे हैं एक आदमी को ऊँट लेके चल रहा है और जूते डाला हुआ कंधे पे दोनों अपने, आप बन मान के दोनों जूतों को समझे डाल के ऐसा कर लिए या लटका दिए ऐसा गर्दन पे, कैसे दिख रहे हैं। तो अमीर मोमिनीन उमर इब्ने खत्ताब ने जब ये सुना, क्या कहा, सुनिए, खबरदार अबू उबैदा, अगर ये बात तेरे अलावा किसी और ने कही होती तो ऐसी सजा देता कि उम्मत मोहम्मदिया के लिए इबरत बना देता। खबरदार अबू उबैदा, तुमने अभी जो बात कही, अगर ये बात तुम्हारे अलावा कोई कहता तो ऐसी सजा देता कि उम्मत मोहम्मदिया के लिए इबरत बना के छोड़ देता, लेकिन तुम मुकाम रखते हो इसलिए छोड़ दे रहा हूँ तुम। फिर फरमाया, इबरत बना देता, हम जलील कौम थे, इस्लाम से पहले हम क्या थे, कुछ भी नहीं, हम जलील कौम थे, अल्लाह ने इस्लाम की बदौलत हमें इज्जत अता फरमाई है, हम जलील थे पहले, कुछ भी नहीं था, नो रिस्पेक्ट थी हमारी, इस्लाम के बदौलत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इज्जत फरमाई है, इज्जत दी है, इज्जत बख्शी है, ठीक है, और हमें इज्जत फरमाई है, हम अल्लाह की दी हुई दौलत इस्लाम के सिवा किसी चीज से अगर इज्जत तलब करेंगे तो अल्लाह हमें जिल्लत ही देगा। अबू उबैदा, हम एक जलील कौम थे, अल्लाह ने हमें इस्लाम की वजह से इज्जत दी, अगर इस्लाम के अलावा तुम कहीं इज्जत तलाश करोगे तो अल्लाह हमें इसके जरिए सिर्फ और सिर्फ जिल्लत देगा।
एक मरतब आप ही का वाकया है, किसी नाके का अमीर मोमिन, कितनी बड़ी आपकी हुकूमत है, कितनी बड़ी वाकई में कितनी बड़ी हुकूमत थी, 30-32 कंट्रीज, छोटा मोटा काउंसिलर बन जा कॉर्पोरेटर तो उसका दिमाग कहाँ से कहाँ निकल जाता, एमएलए तो सोचो ही मत हाथ को ही नहीं आता, एमपी बोले और उसमें मिनिस्टर लेवल हो जाए तो फिर तो ख्वाबो ख्याल मत सोचो, रिश्ते भी खत्म कर देता हूँ। ये 30-32 मुल्कों का मालिक है, एक दिन बैठे थे अचानक उठे मिंबर पे चढ़ गए और कहा लोगो उमर जलील था, अल्लाह ने उसको इज्जत दी इस्लाम की वजह से, तो हमें अल्लाह ने इज्जत इस्लाम की वजह से दी और हम जलील इसी की वजह से होंगे, मतलब इसको जब छोड़ेंगे तो जलील हो जाएंगे। लोगों ने कहा अमीर मोमिनीन अचानक बैठे हुए थे, खड़े हो गए मिंबर पे चढ़ गए और ये कह दिया, अरे क्यों? तो कहा मैं बैठा था तो मेरे दिल में ख्याल आया कि उमर तो नहीं बड़ी सल्तनत का हुक्मरान है, तो मैंने अपने नफ्स को जलील करने ही अमल किया, दिल में ख्याल आ रहा था ना, तो अपने आप को जलील करने मैंने ये अमल किया, खड़े के बोला कि उमर को इज्जत अल्लाह ने इस्लाम के दी और ये जलील भी इस्लाम के, तो मेरा कोई खसूसियत नहीं है, मैं कुछ भी नहीं हूँ, ये तो अल्लाह की दी हुई इज्जत इस्लाम की वजह से। ये सहाबा का पैमाना था, याद रखिए दायमी इज्जत का जरिया इस्लाम है, इस्लाम की वजह से हम जो है दुनिया में इज्जत पाएंगे और जलील भी इसको छोड़ने की वजह से होंगे। ये रिवायत जो है मुस्तदरक अला सहीहैन की रिवायत थी। आइए आगे बढ़ते हैं। अबू सुफियान का एक वाकया जो अभी ईमान नहीं लाए थे, जंगे ओहद का वाकया है। जंगे ओहद के बाद ये मुस्तद अहमद की रिवायत, जंगे ओहद के बाद हुआ यह कि अबू सुफियान आया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर सिद्दीक, उमर इब्ने खत्ताब तीनों खड़े, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेमा पहाड़ पे था, साथ में दो और थे अबू बकर सिद्दीक और उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु। और अब जानते हैं ना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ये वो शख्सियत है जो मुसलमानों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे ज्यादा इल्म अगर किसी शख्सियत को था तो वो यही था। और आपको पता है ये सिर्फ इल्म में आगे नहीं थे, सबसे ज्यादा हिम्मत सलाहियत और तमाम चीजें रखते थे। जंगे ओहद की बात, जब लोगों में ऐलान किया गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में कौन खड़ा रहेगा, अच्छे अच्छे सहाबा ने हाथ उठा दिया, बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमसे नहीं, अबू बकर सिद्दीक ने कहा मैं खड़ा रहा हूँ। तो आप बहुत हिम्मत वाले थे और बहुत इल्म वाले थे। बहरहाल तो तीन शख्सियत खड़ी है, ठीक। और पूरा वाकया आप जानते हैं, जलजला आ गया, हल्का सा जलजला आ गया तो अल्लाह के रसूल ने कहा पहाड़ रुक जाओ क्योंकि तुम पे एक नबी और एक सिद्दीक और एक शहीद खड़ा हुआ है, तो क्या पहले से बशारत हज़रत उमर को मिल गई थी तुम शहीद होने वाले हो। बहरहाल अब वहां क्या हुआ, अबू सुफियान आया और कहा जंग जो होती है, उसने कहा जंग एक मुकाबला है और आज का मुकाबला हमारा रहा और ये बदर का बदला था तुमसे मोहम्मद, ठीक है। और उसके बाद उसने अपने माबूद का नाम लिया और कहा उसका फुला माबूद जिंदाबाद, तो नाम नहीं ले रहा हूं, और कहकर जाने लगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उमर उसको तुम जवाब दो। उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह ने देखिए क्या जवाब दिया, फरमाया और कहा आला वो अजल तो अल्लाह ताला की ही जात है। उसने कहा ना हमारे माबूद जिंदा हो, तो पहले अकीदे का रद्द देखिए उमर का, हालांकि उसने बाद में कहा था अबू सुफियान अभी ईमान नहीं लाए थे, हाँ उमर उसको पहला रद्द कर रहे हैं। कहा आला सबसे आला और अजल हमेशा वाली जात अल्लाह ताला की जात है, पहले अकीदे का रद्द कर दिया जो उसने ऐलान किया था कि फुला जिंदाबाद उसका माबूद वो अल्लाह की है, इसके सिवा मुकाम किसी को हासिल नहीं, इसके अलावा ऐसा मुकाम किसी को भी हासिल नहीं है, हमारे शहदा जन्नत में हैं और तुम्हारे शहदा जहन्नुम में हैं। कैसा जवाब दिया, बिल्कुल उसके लायक जवाब। अबू सुफियान क्या कह रहा है, जंग फैसला है, आज का फैसला हमारे हक में, हम जीते तुम्हारे, ये बदला हुआ बदर का। उमर इब्ने खत्ताब कहते हैं आला जात और उसने अपने माबूद के नाम से जिंदाबाद का, आला और सबसे अजल हमेशा वाली जात सिर्फ अल्लाह की और किसी को हासिल नहीं है। और अबू सुफियान इस बात को याद रखो, अगर ये जंग हारे भी तुम मानते हो तो हमारे शहदा जन्नत में है और तुम्हारे शहदा जहन्नुम में। अबू सुफियान तलमला गया बिल्कुल, ऐसा जवाब था ना जबरदस्त जवाब, ठीक। अल्लाह ताला ने मोमिनों को इज्जत दी थी, याद रखी, वो ना ही सिर्फ ताकत के एतबार से हावी थे, वो जबान के एतबार से हावी थे, हर एतबार से उनको अल्लाह ने रिस्पेक्ट दिया था। कैसे प्यारे जुमले और कैसा जबरदस्त रिप्लाई है, याद रखी। किसी को कोई समझ रहा है कि आखिर में ही बोल के चले जाऊंगा कि बदला था बदर का और वो खुश हो जाएंगे उसकी कौम, एक जवाब ने ढेर कर दिया उसको कि ठीक है तुम जीते होंगे लेकिन हमारे शहदा जन्नत में और तुम्हारे शहदा जहन्नुम में। कितना खतरनाक है ना, आखिर डेस्टिनेशन में तुम नाकाम हो और हम कामयाब, हार के भी हम जीत पे। और मोमिन का मामला यही, अगर जीतता है तभी नहीं हुकूमत मिलती है, हारता है तो शहीद हो जाता है, वहां भी जाता है, उसके लिए हार नहीं आता। बहरहाल इसी तरह एक वाकया और लिखे हम जो है वो है तबकात अल कुबरा का वाकया है।
मैं कह रहा हूँ इज्जत इस्लाम में, ये बताना चाह रहा हूँ, दुनिया मत ढूंढिए। मुशरिक बाप को बिस्तर पे नहीं बैठने दिया एक खातून ने। वाकया है अबू सुफियान का, अभी ईमान नहीं लाए थे, जब इनसे मुआहिदा टूटा जो है सुलह हुदैबिया के बाद, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा किया कि मक्के पे चढ़ाई करेंगे, अबू सुफियान दौड़ा दौड़ा आया ताकि आके मुआहिदा करे, मुआहिदे को एक्सटेंड करे, माफ़ी मांगे, गलती हुई कहे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी घर नहीं थे, जब मक्का आया तो सोचा अपनी बेटी से मिल लूं, चूंकि इनकी बेटी उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा, ये ईमान वाली थी और अल्लाह के रसूल की बीवी। जब घर आए तो बिस्तर पे बैठने के लिए इरादा किया बेटी से मिले, तो बेटी ने कहा एक मिनट अब्बा बिस्तर को मोड़ दो। अबू सुफियान ने कहा क्या ये बिस्तर मेरे लायक नहीं है या मैं बिस्तर के लायक नहीं हूँ? तो कहा क्या मेरे वालिद, तुम इस बिस्तर के लायक नहीं हो, चूंकि नबी का बिस्तर है, पाकीज़ा बिस्तर है, और मुशरिक नजस होता है, लिहाजा तुम इस लायक नहीं हो, ये बिस्तर तुम्हारे लायक नहीं, तुम इस लायक नहीं हो। अबू सुफियान घबरा गया, अब क्या बोले, कुछ जुमले नहीं सोचे, तो कहा तुम बहुत बदल गई हो बेटा यहाँ आने के बाद, ठीक है ना, एकदम खारी हो गई, तो आदमी कुछ नहीं कर सकता, कुछ तो बोल के निकल जाना। तो वैसा अबू सुफियान, तुम बहुत बदल गई आने के बाद, कुछ नहीं बोल सकता, हवाएं उड़ गई होंगी कि मक्का का सरदार बैठ नहीं सकता एक नबी के बिस्तर, क्योंकि उनके नजदीक तो यही इज्जत थी ना, सरदार होना, मनसब होना, मुकाम होना, दौलत होना, यहाँ नहीं चलता, यहाँ इज्जत अल्लाह की, उसके रसूल की और मोमिनीन की, यहाँ नहीं चलती पैमाने, ठीक। इसी तरह जो है रबिया बिन आमिर रजी अल्लाह का बड़ा मशहूर वाक़या, रुस्तम के पास जब आप गए, जब साद बिन वक़ास के ज़माने में उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को हम हमारे पास भेजो, हम बातचीत करेंगे। साद बिन वक़ास रजी अल्लाह ने पहले तो जो है काफ़ी लंबा वाक़या, मैं उसका शॉर्ट शॉर्ट रख देता हूँ आपके सामने। साद बिन वक़ास रजी अल्लाह ने पहले तो एक सहाबी दूसरे सहाबी को किसी को भेजा, वो गए, शायद मुग़ीरा बिन शोबा रजी अल्लाह ने उनको भेजा, वो गए बात करके आए, उन्होंने उसने कहा और एक किसी को भेजो। जब दूसरे टाइम भेजे तो इन्होंने जो है तय किया कि जो है रबी बिन आमिर रजी अल्लाह यहाँ जो है जाएंगे। अब रबी बिन आमिर रजी अल्लाह वहाँ पहुँचते हैं और खासियत के तौर पर गए, ठीक है, हाथ में एक तलवार है, कोई ख़ास तलवार भी नहीं, एक ढाल है बिल्कुल सीधी सादी, कपड़े एकदम फटे पुराने पहने हुए हैं, घोड़ा भी कोई ख़ास नस्ल का नहीं, गिद्दा छोटा सा घोड़ा है, ठीक है। वो लेकर पहुँचते हैं और सीधा अंदर महल में आ जाते हैं। महल में आने के बाद वो घोड़े को सीधा रेड कारपेट या जो भी कारपेट होगा बिछा, उस पर लेकर जाते हैं, लोग परेशान, और जाके सीधा उसके तख्त के पास जाकर उसके गद्दे से या उसके पैर से बांध देते घोड़े को। मतलब सहाबाओं को ये सब नहीं मालूम था, ये तख्त और बादशाहत और उसके खालीन और उसके सजावट है, ये सब उनको नहीं समझता था, सीधा गए तख्त तक। अच्छा, किसी ने रोकने की कोशिश की तो कहा तुम मुझे रोक नहीं सकते, कहा हथियार तो रोक दो, कहा हथियार भी नहीं रखूंगा, कहा तुमने हमें बुलाया, हम खुद से तुम्हारे पास नहीं आए, लिहाजा हमारी कंडीशन में हम आएंगे अंदर, तो कहा ठीक है आने दो। अब जब वो चलने लगे, जब उतरे वहां से तो नेजा था हाथ में, डिफेंस के लिए रखते थे, उनको ये नहीं पता कि नीचे कारपेट है, मिट्टी पे चलने वाले सादे लोग थे, सहाबा अरब की जमीन से निकले, वो कारपेट पे नेजा लग गया तो उसमें कई सुराख पड़ गए, तो चल रहे उस पर रख के, जमीन पे रख के चलता है वो खराब हो रहा है, क्योंकि वो जाहिर सी बात है एक ऐसी जिंदगी के आदी थे जो बिल्कुल सादा सीधा थी और अपने नबी से ही सीखा था उन्होंने। इससे जो लोग बहुत पुरतकल्लुफ जिंदगी जीते ना, ठीक है अल्लाह ने मालो दौलत दिया आप कीजिए, लेकिन उसमें किसी ने कुछ गिरा दिया, अरे कारपेट था ना इतना महंगा, पानी गिरा दिया तो घर को बिछा, फिर कारपेट फेंक दो उसको निकाल, जो कारपेट से इंसान की इज्जत जाती है तो कारपेट नहीं रहना अच्छा है ना, आप उसको डांट रहे सिर्फ पानी गिर गया बोल, एक कारपेट ज्यादा अहम है पानी गिरना, एक इंसान की रिस्पेक्ट, सेल्फ डिग्निटी, उसकी इज्जत बताओ क्या ज्यादा अहम है, क्यों बिछा फिर ऐसा कारपेट जिसके तुम लोगों को नहीं गिनता, बिछाओ अगर अल्लाह ने दिया है तो, लेकिन कोई आदमी है जिसको नहीं समझता हो, उसने कुछ गिरा दिया, पानी गिरा दिया, फाड़ दिया, कुछ मत बोलो उसको, कहो कि कोई बात नहीं लेकिन ये कारपेट है थोड़ा सा एहतियात करना, लेकिन आप उसको डांट नहीं सकते। सहाबा वगैरह ऐसे लोग, इतनी सादी जिंदगी है, इतनी सादी की इस्लाम की सादगी याद रखिए, ये हर जमाने में, हर जमीन में, हर शख्स के लिए, हर नस्ल के लिए, हर कौम के लिए सूटेबल, हर हाल में सूटेबल। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी फातिमा घर में देखा कि उन्होंने क्या चढ़ा है, मानो आपको घर के अंदर पर्दे लगाए, कहा तुम जन्नती खातून हो, ये सूटेबल नहीं तुम्हारे लिए कि दुनिया की आयशों में, जो आरायशों के अंदर तुम रहो, आप नापसंद करके चले गए, और कहा मैं दुनिया में इसलिए नहीं भेजेगा कि दीवारों को कपड़े पहनाऊं, वहाँ पहनने को सहाबा कपड़े नहीं हुआ करते थे, तुम कपड़े अपने दीवार को पहना रहे हो, पर्दे लगा, आपने पसंद नहीं किया, तुम जन्नती खातून हो, तकवे का ये वो है कि तुम एहतियात करो, ये हलाल चीज़ है लेकिन एहतियात करो। हदीस में आता नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी जो है प्लेट में खाना नहीं खाया, मालूम आप हाथों में लेके खाना खाते, इतनी सादी जिंदगी थी आपके पास, पीने के लिए एक गिलास पानी का हुआ करता था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिलास टूटा हुआ था जिसको आपने बांध के एक तार से बांध के रखा था, गिलास पीसेस थे, पीसेस को आपने चिपका के तार से बांधा था, ये उन लोगों के लिए जो बोलते फूटे हुए गिलास से पानी नहीं पीना, फूटे हुए आईने में नहीं देखना, नहुसत आती, सुनो
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिलास टूटा हुआ था, आपने उसको बांध के तार बांधा था, ये जिंदगी गुजार दी, हाथों में खाना खाया, ये पुरतकल्लुफ जिंदगी जो हमने बना दी ना, जिसको इज्जत समझते हैं, मुकाम समझते हैं। अगर हमारे दस्तर पे आके कोई हाथ में लेके खाना खाए रोटी, तो हम समझते हैं बेइज्जत इंसान है, इसको अदब और अखलाक नहीं मालूम, क्यों बेइज्जत इंसान है। ये तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की जिंदगी हमने देखा कि उल्टे हाथों में रोटी रख के सीधे हाथ से खाना खाया उन्होंने, या जमीन पे रोटी रख के उन्होंने सीधा खाया, जो कि सूखी रोटियां होती थी, जमीन पे रखने से धूल वगैरह से कोई प्रॉब्लम नहीं होता, अरब में धूल के मुकाबले में रेत होती है, रेत रेत उतनी जल्दी चीजों को नहीं लगती, जमीन पर रखा, रिवायतों में आता जमीन पर रोटी रखते थे और उसके ऊपर कोई चीज डाल के तोड़ के, या हाथों में रखते थे और उसके ऊपर घी पनीर या जो भी उसमें सालन वगैरह जो क्वांटिटी होता था उससे तोड़ के डुबा के खाते थे। ये उनकी जिंदगी, सादा जिंदगी, सबके लिए सुटेबल, अल्लाह ने माल दौलत दिया इस्तेमाल करो, पुरतकल्लुफ जिंदगी मत जियो कि अपने पर्दों के लिए अपने बच्चों की जिंदगी खराब कर दो, अपने दीवारों के कलर के लिए आने वालों की इज्जतें उतार दो। हाँ, आप बोल सकते हैं कि कलर महंगा है, हाथ मत लगाइए, बट हो सकता है खराब कर दे कोई, लेकिन उससे उसकी इज्जत मत, समझ रहे आप क्या नहीं हो रहा है, यही सब फालतू चीज है। बहरहाल नेजा लेके चल रहा है, मालूम नहीं कि नीचे कारपेट है, सामने मिट्टी जैसा रहती है, कारपेट फटते जा रहा है नेजे की वजह से। जो वहां गए लोगों ने कहा असला आप तो रख दो, तो कहा नहीं तुमने बुलाया हो तो असला तो नहीं रख सकता, क्या बात करना है करो। लोगों ने कहा कि अपना असला नीचे रख दो, इन्होंने कहा कि नहीं तुम्हारे पास अपनी मर्जी से नहीं आया हूँ, तुम लोगों ने बुलाया है, बुलाने पर आया हूँ, अगर मुझे इसी तरह रहने दोगे तो ठीक, वरना मैं यहाँ से वापस लौट जाऊंगा। रुस्तम ने ये बात जब सुनी तो कहा आने दो, ठीक है। वो अपने नेजे पर टेक लगाकर आगे बढ़े, हत्ता कि इन्होंने इनके खालिनों को उस नेजे से उसके फट गई। इन्होंने हजरत रबी रजी अल्लाह से कहा तुम लोग क्यों आए हो, इन्होंने कहा हजरत रबी रजी ने कहा कि हमें अल्लाह ने भेजा है ताकि हम जैसे वो चाहे इसे बंदों की बंदगी से निकाल कर, मतलब हमारे जरिए अल्लाह बंदों को बंदों की बंदगी से निकाल कर एक अल्लाह की बंदगी करने वाला बनाए, जिसे पसंद फरमाए, इसे दुनिया की तंगी और तरशी से निकाल कर आसाइश और कशाइश मुहैया करे, और मुख्तलिफ अदियान के जुल्म और जूर से नजात दिलाकर इसे इस्लाम की अदल और इंसाफ तक लाए, इसने हमें अपने दीन हक के साथ भेजा है ताकि हम लोगों को इसकी तरफ दावत दें। ये उन्होंने डट कर वहां कहा। फिर रुस्तम ने कहा अल्लाह का वादा क्या है तुमसे, तो रबी रजी अल्लाह फरमाया कहा कि जो मुनकरीन से लड़ते हुए शहीद हो जाएंगे इनके लिए जन्नत, और जो जिंदा बच जाएंगे ये गाजी और कामयाब कहलाएंगे। ये अल्लाह का वादा है हमसे, और अलविदा व नहाय के अंदर ये वाकया है। तो यहाँ वो गरीब सहाबी परेशान नहीं हुए, वहाँ जहा जलाल शान शौकत और उसका सोने का तख्ता रिवायत में आता है, उससे बड़े बड़े हीरे जड़े हुए थे, वो जो लाल किस्म की ये कपड़ा पहना हुआ था उसके अंदर जमरूद लगे हुए थे, बहुत कीमती पत्थर, और उसका ताज जो हुआ करता था मालूम आपको 50 kg का, इसका जो बादशाह था वहाँ, हाँ बोलिए 50 kg का सर पे कैसा पहनते, तो पहनते नहीं थे, ताज ऊपर से लटकावा रहता था, ये अंदर सर डाल के बैठते थे जाके, 50 kg का ताज तो सर पे नहीं पहन सकते ना, ताज लटका हुआ होता था छत से, और बादशाह जब जाता तो अपना सर अंदर डाल के बैठता था, समझिया ये हालत। और ये एक सहाबी, समझिया ये अल्लाह के चाहने वाले, अल्लाह के नजदीक इनका बड़ा मुकाम, समझ रहे बात। बहरहाल आज इस बात की जरूरत कि हम जो है ये जो नफसानी बीमारियों से बाहर निकले, ये जो हमको लग गई है ना इज्जत तलाश करने वाली, और लोगों को मुख्तलिफ उनके हालात के मुताबिक इज्जत देने वाली, लोगों को इज्जत दीजिए उनके दीन और ईमान और इस्लाम की वजह से, और अगर आप नहीं जानते तो उसने जन रखिए और इज्जत दीजिए कि अच्छा नहीं, समझ रहे आप। ये बड़ी अहम चीज़ है, याद रखिए, और ये फिक्र का लम्हा है कि अल्लाह की हकीकी उबूदियत इबादत करो तो इज्जत पाओगे, अल्लाह की हकीकी इबादत नहीं करोगे तो दुनिया में जलील होंगे। इस बात को मेरी लिख लीजिए आप, और हमें इज्जत तलाश करना है तो यहाँ तलाश करना है। अब इज्जत का माना और मफहूम में ये चीज़ भी शामिल है, इज्जत के माने और मफहूम में ये चीज़ भी शामिल है, याद रखिए। क्या पहली चीज़ कि जब हम इज्जत की बात कह रहे हैं तो मुसलमान भाइयों के साथ रहम दिल और जो है अच्छे मिजाज के साथ रहना, फख्र और तकबर नहीं करना, ये भी इज्जत की अलामत है कि लोग आपके साथ और आप लोगों के साथ फख्र और तकबर ना करें, अच्छे से रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान में फरमाता है सूरह फतह सूरह नंबर 48 आयत नंबर 29 में अल्लाह ने फरमा कहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फारी रुहमाउ बैनहुम। अल्लाह फरमाता है कहता है मोहम्मद अल्लाह के रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वल्लज़ीना मअहु और जो इनके साथ लोग हैं वो कैसे अशिद्दाउ अलल कुफ्फारी, ये काफिरों पर सख्त है, और रुहमाउ बैनहुम और आपस में बड़े रहमदिल। तो ये भी इज्जत है कि हम एक दूसरे को रहमदिली के साथ रहें,
किसी को रिस्पेक्ट दे, तकब्बुर ना करे, उसके सामने अपने आप को बड़ा ना समझे, याद रखे। ठीक है, इसी तरह जो है अल्लाह फरमाता है और कहता है इज्जत में ये भी शामिल है जो सूरह आल इमरान की आयत नंबर 139 में अल्लाह ने फरमाया 39 में वला तहिनू वला तहजनू व अंतुमुल आलऊना इन कुंतुम मोमिनीन। अल्लाह ने फरमाया ना तुम सुस्ती करो ना गमगीन हो, यकीनन तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम ईमान वाले हो। तो दुनिया में गलबा भी इज्जत है, तो उसके तरीका भी बता दिया, सुस्ती मत करो, गम मत खाओ, तुम ही सर बुलंद रहोगे, शर्त है तुम ईमान वाले हो जाओ। ये तो हमको दुनिया में गलबा चाहिए, इज्जत चाहिए, ईमान लाना होगा, एक दूसरे पर रहम करना होगा, तकब्बुर और फख्र नहीं करना होगा, अल्लाह इज्जत छीन लेता, जो तकब्बुर करता अल्लाह उसकी इज्जत छीन लेता। आइए, ये भी इज्जत में शामिल है, क्या चीज, कि आदमी जो है, जो आदमी का दिल गनी हो मालदार हो, दुनियावी इज्जत में ये भी शामिल है कि आदमी का दिल गनी हो, दिल मालदार हो। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खूब फरमाया हदीस के अंदर और इस सही बुखारी की रिवायत फरमाए, लैसल गिना अन कसरतिल अर्ज, ये मालदारी नहीं कि इंसान के पास जमीन की बहुत सारी चीजें हो या जमीन हो बहुत सारी, वलाकिन्नल गिना गिना नफ्स, अल्लाह फरमाते हैं और हकीकत में गिना नफ्स का गिना है। तो गिना माल दुनिया की कसरत नहीं है, दुनिया बहुत होना ये मालदारी नहीं है, मालदारी असल दिल की मालदारी। और कितनी सही बात है, अल्लाह ने आपको करोड़पति बनाया है लेकिन एक आदमी वॉलेट निकाल रहा है तो उसके 2 रुपए के सिक्के को देख रहा है, हाँ ये भी उसके पास है, मतलब आप दिल से गरीब है। और दिल से मालदार इंसान किसी को देख कर वो नहीं होता, कहता बारक अल्लाह फी अल्लाह बरकत, निकल जाता। तो दिल से मालदार बनिए, ये इज्जत है। सिर्फ दुनियावी माल मत देखिए, इज्जत के अंदर ये चीज भी शामिल है, याद रखिए कि हम इस चीज को मान लें कि रिस्क का देने वाला, ठीक है, और इज्जत का देने वाला कौन है, अल्लाह, याद रखिए। वरना हम जब रिस्क दूसरे देने वाले सोचते हैं तो फिर उनके जैसा होना चाहते हैं ताकि वो खुश होकर हमको दें। आज बहुत सारे लोग जॉब्स पे जाते हैं, अपने दीन और इस्लाम को छुपाना चाहते हैं, इसलिए कि बॉस पसंद नहीं करता तो हम छुपा देंगे तो शायद नौकरी मिल जाएंगी, तनख्वाह मिल जाएंगी, इंक्रीमेंट मिल जाएगा, ये चक्कर है मत जाओ। इज्जत अल्लाह देने, रिस्क अल्लाह देने वाला है। अल्लाह ताला सूरह मुल्क में फरमाता है आयत नंबर 20 और 21 में अल्लाह फरमाता है सिवाय अल्लाह के तुम्हारा वो कौन सा लश्कर है जो तुम्हारी मदद कर सके, काफिर तो सरासर धोखे में ही है, अगर अल्लाह ताला अपनी रोजी रोक ले तो बताओ कौन है जो तुम्हें तुम्हारी रोजी अता कर सके, बल्कि काफिर तो सरकशी और बिदकने पर अड़ गए हैं। अल्लाह समझ रहा, तो रिस्क अल्लाह देता है, अल्लाह के अलावा रिस्क और कोई नहीं देता, याद रखिए। तो लिहाजा दूसरों के चक्कर में उन जैसा मत हुई ताकि कुछ मिल जाए, उससे कुछ नहीं होता, याद रखिए। आइए आगे बढ़ते हैं, ये चीज भी इज्जत के अंदर शामिल है कि मोमिन जो है कि इज्जत का ये भी पहलू है कि लालची के लिए जो है वो तरनी वाला ना बने और इसी तरह हर हमलावर के लिए वो निशाना ना बने। एक मोमिन की इज्जत ये भी कि हर लालची के लिए वो तरनी वाला ना हो कि कोई भी आया उसको खा लिया, मतलब वो दानिश्वर होशियार अकलमंद सूझबूझ सलाहित वाला होता है, किसी का भी निवाला नहीं बनता आसानी से और कोई भी इसको आसानी से निशाना नहीं बना सकता अपना, क्योंकि बड़ा चौकन्ना होता है, समझ रहे। ये भी एक इज्जत में शामिल है कि एक इंसान बड़ा इज्जत वाला और कोई भी आके अपना निवाला बना लेता है उसको आसानी से उल्लू बना के निकल जाता है, समझ रहे। तो मोमिन ऐसा नहीं, इज्जत में ये भी शामिल, इज्जत में ये भी शामिल है कि अगर मुसलमान औरत हो तो अपने हिजाब अपने पर्दे को और गैर महरम से अपने आप को दूर रखने के लिए और अपनी इज्जत और इफ्फत और पाकदामनी को बचाने के लिए कोशिश करती है, याद रखिए हर बार कोशा रहती है, ये भी एक इज्जत वाले होने की अलामत है एक औरत के लिए। इसी तरह इज्जत और नफ्स के अंदर ये भी शामिल है कि इंसान किसी के पीछे आंख बंद करके ना चला, अंधी तकलीद ना करे, बल्कि आंख खुला रख कर फैसले ले, ये भी इज्जत वाली जिंदगी के अंदर शामिल है। वरना किसी के पीछे लग गए आंख बंद करके, ले गए आपको कहीं और, मोमिन चौकन्ना है, आंख खोल के रखता है, दलील के साथ चीजों को वेरीफाई करके करता है ताकि कोई उसको आसानी से धोखा दुनिया की जिंदगी में ना दे दे, ये भी इज्जत के अंदर शामिल है। आखिरी बात मैं आपके सामने जो रखूंगा तो बहुत अहम बात है, याद रखिए कि इज्जत कैसे दुनिया में मिलती है, उस ताल्लुक से एक बड़ी मशहूर रिवायत, रिवायत ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला, इज्जत कैसी मिलती है दुनिया में आप फरमाते, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करने लगता है तो वो अपने मुखर्रफ फरिश्तों को बुलाकर कहता है फरिश्तों मैं इससे मोहब्बत करता हूँ लिहाजा तुम इससे मोहब्बत करो, उसमें जिब्राइल इस्लाम भी, जिब्राइल इस्लाम जाके दूसरे फरिश्तों से कहते हैं फरिश्तों चूंकि अल्लाह इससे मोहब्बत करता है लिहाजा तुम लोग भी इससे मोहब्बत करो, और फिर वो फरिश्ते उससे मोहब्बत करने लगते हैं और फिर वो आके लोगों के दिलों में उसकी मोहब्बत को आम कर देते हैं। तो मोहब्बत अल्लाह की तरफ से आती है, इज्जत जिससे इंसान मोहब्बत करता है उसकी इज्जत करता है, तो अल्लाह की तरफ से आती है, याद रखिए इज्जत। अल्लाह जब किसी को पसंद करता है तो फरिश्तों को बोलता है, फिर जिब्राइल इस्लाम जाके आम फरिश्तों को बोलते हैं और आम फरिश्ते इंसानों के दिल में मोहब्बत डालते हैं। फिर अल्लाह जब किसी पे गजबनाक होता है, नफरत करता है, बेइज्जत करना चाहता है, तो वो फरिश्तों जिब्राइल इस्लाम को बुला कहता मैं
इससे नफरत करता हूं, तुम भी नफरत करो। वो जाके सारे फरिश्तों में ऐलान करते कि अल्लाह इससे नफरत करता है और मैं इससे नफरत करता हूं, तुम इससे नफरत करो, और वो फरिश्ते आके दुनिया में उसकी बेइज्जती, उसकी नफरत लोगों के दिलों में फैला देते। समझा बात? समझे? अल्लाह की तरफ से आती इज्जत, जिल्लत, मोहब्बत, हाँ समझे? तो दुनिया में मत तलाश करो इसको। आखिरी बात हम कहेंगे, घर, स्कूल, मस्जिद, माशा, हम लोगों को चाहिए कि हमारे घरों में, हमारे स्कूल्स में, हमारे माशरे में, हमारे मस्जिदों में ये चीज़ वाज़े हो कि हकीकी इज्जत कहाँ से मिलती है। दुनिया की इज्जत के चक्कर में, ढूंढने के चक्कर में हमारी नस्लें ना जाए। ये मुकामात पे तो इंसान रहता है ना, घर में रहता है, या तो माशरे में रहता है, या तो स्कूल जाता है, ठीक है, या फिर मस्जिद में रहता है। ये चार मुकामात असरअंदाज होते हैं। यहाँ ये कूट कूट कर हमारे बच्चों और हमारे नस्लों में डाल दिया जाए कि दुनिया की इज्जत हासिल करने के चक्कर में ना जाए, ये छोटी छोटी चीज़ों के पीछे ना पड़े, और हम ये ना समझे कि छोटी छोटी चीज़ों की वजह से हम बाइज्जत होंगे अल्लाह की नज़रों में। ये क्यों कह रहा हूँ मैं? आज जो ब्रांड कॉन्शियस दुनिया है ना, इस ब्रांड कॉन्शियस दुनिया में बहुत बुरा हाल है, बहुत बुरा हाल है। कुछ लोगों को फ़ायदा होता है, कुछ लोगों को नुकसान हो जाता है। इतने ब्रांड कॉन्शियस है कि आप देखिए, आपने कुछ लिया, कहाँ से लिया, कितने में लिया, कौन से ब्रांड का है? आप देखें, दुआ दे अपने भाई को, माशाल्लाह, बारकल्लाह, अल्लाह बरकत दे, बड़ी खुशी हुई आपको ये पहनते हुए। कौन सा? अरे ये लिए क्या? लेकिन आप जानते हैं उसकी पॉकेट उसको उतनी इजाजत देता है। बहुत सारे लोग इस वजह से कुछ लेते नहीं, इसलिए कि फिर बोलेंगे लोग क्या बोलेंगे, फिर बताना। ये ब्रांड कॉन्शियस दुनिया का मसला ही है, बड़ा अजीब मसला, समझ रहा? कभी लोगों के हिसाब से ब्रांड चुन लेते और कभी ब्रांड के हिसाब से लोगों को चुनते रहते। बहुत जमाना पहले मैंने एक हैंडसेट ले लिया था, हैंडसेट वाइट कलर का था, एक सादा चाइनीज ब्रांड था। लेकिन हर कोई मुझे पूछता था, क्योंकि लोग कॉन्शियस है ना, तो मैं हूं तो ब्रांडेड ही यूज करता हूँ, हर चीज ब्रांड बन जा रही है। देख रहे आप, ब्रांड कॉन्शियस लोगों का हाल ये, और कुछ लोगों को ब्रांड से वो मापते हैं और कुछ लोगों से ब्रांड मापते हैं, हालत ये लोग। ये सब चीजें नहीं होना चाहिए। किसी ने क्या पहना, हाँ उससे ये तो आप पता कर सकते हैं, माशाल्लाह एक अच्छे घर से लगता है माली एतबार, लेकिन क्या पता उधार लाया होगा, वो भी हम नहीं जानते, बहर अल्लाह वाले नहीं, अच्छा गुमान तो रख सकते। क्योंकि आज ये ब्रांड के चक्कर में उधार सुधार सब चल रहा है, नकली के, डुप्लीकेट, हाथ से लिखा हुआ, पता नहीं क्या क्या हो रहा है, समझ रहा? अल्लाह ने दिया है तो आप ब्रांड्स पहनिए, मना नहीं, लेकिन ये इज्जत का जरिया नहीं है। इसके जरिए लोगों को इज्जत मत दो, ठीक है? क्या पहन, ये पहन क्या है, अरे बहुत इज्जत वाला है, बुलाओ बुलाओ उसको, फिर से बुलाओ, फिर से एक बार सलाम करके उसको बिठाएंगे, क्योंकि पहली बार सिर्फ चाय पिलाते हैं, कॉफी और ठंडा ऑफर करेंगे, मत करो। एक इंसान को इज्जत क्यों करो कि वो वलकद करमना बनी आदम, अल्लाह ने आदम की औलाद को इकराम दिया, वो आदम की औलाद है, वो इंसान है ना। और इस बात को मैं बार बार समझाता हूँ, अगर एक 2000 का नोट बिल्कुल सीधा कंपनी से निकला हो, एकदम बिल्कुल सीधा रहे, उसकी वैल्यू कितनी है बाजार में एक्सचेंज करने जाऊंगे, बोलो 2000। अगर उसको 2 फोल्ड कर दे और जेब में रखे तो इसकी वैल्यू कितनी है, 2000। अगर 4 फोल्ड करके रखे तो इसकी वैल्यू कितनी है, 2000। फिर खोलेंगे, 8 फोल्ड कर दे तो मतलब नोट को ऐसा भी मोड़ा, फिर 2 मोड़ा और फिर उसको भी ऐसा मोड़ दिया, इतनी छोटी, तो भी वैल्यू कितनी है उसकी, 2000। अगर उस नोट को बच्चे ने ले लिया और गलती से हाथ में यूं दबा दिया, पूरा नोट फटी नहीं, लेकिन पूरा दबा दिया, मसल दिया, बिल्कुल ऐसा गुच्छा बना दिया, तो भी खुलने का वैल्यू कितनी है, 2000। यही नोट अगर गलती से पानी में गिर जाए और निकले सुखा के दी जाए तो वैल्यू कितनी है, 2000। अगर यही नोट नाली में गिर जाए, मुड़ भी जाए, गलती से नाली में गिर जाए, निकालने के बाद यूज होंगी तो वैल्यू कितनी है। इंसान की वैल्यू उसकी हालत से मत लगाइए। 2000 की वैल्यू 2000 ही थी हर कंडीशन में। इंसानों की कंडीशन बदल सकते हैं, मालदार हो सकते हैं, गरीब हो सकते हैं, अमेरिकन हो सकते हैं, अफ्रीकन हो सकते, गोरे हो सकते हैं, काले हो सकते हैं, लेकिन उनकी वैल्यू अल्लाह के नजदीक वही वाला खद करम ना बनी आदम, हमने आदम की औलाद को इकराम अता फरमाया। वो मुस्लिम हो सकता है, गैर मुस्लिम, इज्जत उसके लिए है, वैल्यू चेंज नहीं होती। ह्यूमन को वैल्यू नोट की ऐसी है ना वैसा है, उसकी हालात बदल सकते हैं, उसकी वैल्यू चेंज होती है एज ए ह्यूमन बींग। इज्जत दो लोगों को, दीन पर चलो तो इज्जत दो लोगों को, और दीन पर अमल करो, इज्जत आपको खुद हासिल। आप ये भी ना हो कि दीन पर अमल करें इज्जत मिल रही है, कुछ गड़बड़ तो नहीं है, ये पैमाने नहीं है। आरजी इज्जतें मत तलाशी, टेम्पररी, वो रियल रिस्पेक्ट होती है जो दिल में होती है। आप बोलेंगे अरे लेकिन दीनी शख्सियत उतने मशहूर नहीं होते जितने दूसरे दुनिया के शख्सियत और तारे मशहूर होते हैं, ठीक है? वो मशहूर होते हैं, याद रखें, वो शोहरत याफ्ता होते हैं। हाँ, दीनी शख्सियत मकबूल होती है, लोग उनके मुताबिक जिंदगियां गुजारते, समझे आप? होता है लोग ये फलां स्टार के तो इतने बिलियन फॉलोअर्स, से कुछ नहीं होता, वो मशहूर है, शोहरत याफ्ता है, मकबूल नहीं है, कोई उनको देख के अपनी जिंदगी नहीं गुजारता है,
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाके 1450 साल हो गए, आज भी लोग उनकी जिंदगी हर दिन खंगालते हैं और उनके साथ अमल करना है, वो मकबूल है, मशहूर भी है, मकबूल है, समझे, लोग उनके मुताबिक, लोग पूछते हैं ऐसा है तो फिर सबसे ज्यादा ईमान वाले सबसे ज्यादा मशहूर होना, मशहूर होना जरूरी नहीं है, ये तो मैं कह रहा हूँ ये इज्जत नहीं है, वो मकबूल है, लोग अपनी जिंदगियां उनके साथ चला जाते हैं। सहाबा को आप देखो, उनके जैसा आप होना चाहते हैं, कोई उनका आपको फेसबुक पेज नहीं मिलेगा जिससे 1 बिलियन क्लिक्स या लाइक मिलेंगे, नहीं मिलेगा, लेकिन वो जिंदगियां हैं जिनके वाकया जब आप पढ़ते हैं आप अमल करना चाहिए, इससे बड़ी क्या बात है, समझ रहे हैं बात। तो लिहाजा हमारे घर, हमारे मदरसे, हमारे मस्जिद और माशरे में हकीकी इज्जत के लिए हम वो करें, उसी चीज़ को प्रमोट करें, और ये दुनिया की इज्जत जो लोगों ने आर्जी बना लिए इस सब को तर्क करके रियल इज्जत तलाश करें, वो अल्लाह की तरफ से आती है, जब अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है वो दीन पर चलने से, सही अकीदा पे अमल करने से और अच्छे अमाल करने से, नबी की इताअत करने से, फरमानबरदारी करने से और सलफ सालेहीन के तरीक़े और मनहज पर चलने से मिलती, याद रखे वो इज्जत याद रखे हकीकी है और उसी पैमाने पे अपना पे। और सही सादी बात, तो हर इंसान को आप और मैं इज्जत वाला समझे, वो कहाँ शादी करता है, कहाँ रहता है, क्या ब्रांड्स पहनता है, किन गाड़ियों में घूमता है, वो इज्जत की वजह ना हो, एज अ ह्यूमन बींग एक अच्छा इंसान है, माशाल्लाह दीनदार है, मैं उसको मोहब्बत करता हूँ अल्लाह और उस मोहब्बत का तकाजा होंगे मैं उसकी इज्जत करता हूँ, एहतराम करता हूँ, समझे। लिहाजा आप दुनिया के चक्करों में मत जाइए, दुनिया में इज्जत तलाश करने की कोशिश मत कीजिए, ये दुनिया की आर्जी इज्जतों को तर्क कीजिए, हकीकी इज्जत को तलाश कीजिए, आम एतवार हर इंसान को इज्जत दीजिए अपनी तरफ से और खूब दीन पर अमल कीजिए, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको इज्जत देगा। टेम्पररी या दुनिया की जिंदगी हो सकता है लोगों के मुताबिक आपने बेइज्जती की गुजारी हो, लेकिन एक बात याद रखो, ईमान वालों के लिए आखिरत की जिंदगी बहुत इज्जत वाली, बहुत इकराम वाली, बहुत रिस्पेक्टफुल है, मरने से लेकर मैंने कहा ना जन्नत में दाखिल होने तक फरिश्ते सलाम करेंगे, सलाम होना नहीं, तुम पर सलामती हो जन्नत में, क्या बात, फरिश्ते सलाम करेंगे, वेलकम करेंगे, कोई एक दरवाजे जा रहा है, किसी को आंटों खोल दिए जा रहे हैं, किसी को इजाजत जहां से जाए चले जाए, ये इज्जत याद रखें, जन्नत सजाई जा रही है हमारे लिए, ये इज्जत, ठीक है। लिहाजा अभी हम तय कर लें, मैंने लेक्चर क्यों रखा, ये मादी दुनिया को देख कर मेरे ध्यान में बात है, ये लेक्चर ऐसा कुछ होना चाहिए, मादा परस्त हालत ये, इतने हम लोग मादे को देख कर इज्जत देते हैं इंसान को देखकर, इसलिए बहुत सारे वाक्य भी सुनाता, मैं कभी ट्रेन वगैरह में चला जाता हूँ या सफर करता हूँ, अभी तो नहीं होता लेकिन जब होते थे बहरहाल, तब ये होता था कि मेरे से पहले मेरे ब्रांड्स को जगह मिल जाती थी, अगर जगह लेना है तो अपने किसी बैग को जो अच्छा ब्रांडेड है ऊपर रखो, लेबल सामने रखो, तो कोई बैग अरे बुलाओ बुलाओ ऐसे आदमी को, आइए ना सर तो बैठे ना जगह, क्योंकि मेरा ब्रांड डिफाइन कर रहा था, तो जगह मुझे नहीं मिलती थी लेकिन मेरे बैग को जरूर मिल जाया करती थी, समझे, होता है लोग ये करते हैं, चार लोग खड़े हैं, चार लोग बैठे हैं, अभी एक की जगह लेकिन को बैठने हैं, नहीं नहीं हम बैठे बहुत तकलीफ है इधर, ये फलाएं, एक आदमी ने जेब में से मोबाइल बजा, एक पर्टिकुलर म्यूजिक और पर्टिकुलर ब्रांड निकला, क्या हुआ, मोबाइल देख मोबाइल आईडिया, आइए ना अभी तो जगह थोड़ी मिल रही है, एडजस्ट हो रही है, जगह उसको नहीं मिली, किसको मिली, उसके ब्रांड को मिली, गाड़ी से उतर गए आप ट्रेन से, उसको लेने एक कार आई थी, भाई जब तक तो आपने जगह नहीं दी उसको, अब वो कार आप बाहर निकले और उसको लेने एक बड़ी कार आई, क्या बड़ी गलती कर दी आपने, उसको इज्जत नहीं दी, क्यों, कार आई उसको लेने के लिए, क्योंकि इंसान होने के नाते उसकी इज्जत नहीं थी, उसकी कार की वजह से अब आपको पता चल रहा कि इज्जत वाला आदमी है, सुभान अल्लाह, क्या सोच हो गई, और ये मैं सोच गैर मुस्लिमों की नहीं कह रहा हूं, मैं मुसलमानों की सोच बता रहा हूं आपको, ये हो गई सोच, ये सोच हो गई हमारी, अल्लाह ये सोच हो गई हमारी। एक मरतबा मेरे पास लूना थी, लूना TFR 2002-03 में, और मैं उस पर घूमता था, मेरे पास कावासाकी बजाज भी थी, मैं क्या क्या था नहीं बताना चाह रहा हूँ, लेकिन मैं ऐसी गाड़ियां भी थी, लेकिन मैं लूना पे घूमता था, लूना सिंगल सीट, पीछे कोई सीट नहीं और उस पर सामने और उसकी अपनी आवाज़, उसका अपना एवरेज 2003-04-05 तक थी, मैं बस लूना, बहुत सारे लोग पूछते थे क्या बात है, अब्बा ने घर से निकाल दिया, क्योंकि जब तक तो अर्निंग नहीं करता था एजुकेशन के टाइम में, अब्बा ने निकाल दिया घर से, परेशान हाल दिख रहे आप, मुसीबत ज़्यादा दिख रहे, ठीक, तब ये परेशानी और मुसीबत ज़िंदगी क्या थी मेरी, क्या थी मालूम आपको, मेरी लूना, समझ रहा, आज भी को अगर साइकिल चलाया तो साइकिल चलाने वाले को फिर भी एक्सरसाइज कर रहा हूँ मैंने, इज्जत दे दो, क्योंकि आजकल साइकिल एक्सरसाइज के भी लोग इस्तेमाल करते, लेकिन आज अगर किसी मालदार को साइकिल चलाओ तो इट डज नॉट सूट माई पर्सनैलिटी, मेरे मुकाम को सूट नहीं होती वो चीज़, मैं जो दर्जे का आदमी साइकिल चला, ठीक, पैदल चले जाता हूँ उसके बदले में, समझ रहा, हाल ये तो लूना स्टेटस है, आपकी गाड़ियाँ स्टेटस बना दी आपने, मैं कह रहा हूँ ये जहन से जब तक निकलेगा नहीं ना आप रियल ह्यूमन बींग नहीं बनेंगे, जो इंसान होना चाहिए अल्लाह के सामने आजीज इंसान,
वो ब्रांड कॉन्शियस थे तो अब मेरी लूना प्रॉब्लम थी उनके लिए, पहले लूना भी क्यों बनी, समझे आप बात, समझे मैं जो बताना चाह रहा हूँ आपको। ये हाल है लोगों का, ब्रांड कॉन्शियस हर चीज के लिए, अच्छी चीजें इस्तेमाल करो, इस्लाम मना नहीं करता। अगर वो जरूरत है, टिकाऊ है, अच्छी है, अगर दीवार को पेंट मारोगे पेंट चलेगा 4 साल, लेकिन दीवार को आप टाइल्स लगा दोगे अच्छी क्वालिटी के जो चलेंगे 50 साल, एक अच्छा सौदा है ना, लॉन्ग टर्म प्लानिंग है, लेट इट बी, चला दो दीवारों पर टाइल्स, वो मसला नहीं है महंगे और सस्ते का। मसला ये है कि हमने जो उसके मुताबिक लोगों को इज्जतें देना शुरू की और उनको इज्जत वाला समझा और उसी के मुताबिक इज्जतें तलब करते हैं। अब एक आदमी आ गया मजलिस के अंदर, अब क्या चल रहा है कैसे, तो हाथ कह के उसका बार बार ऊपर आ रहा है, क्या चल रहा है कैसे, इधर ओहो, तो फिर जब समझ में आ रहा, एक औरत मजलिस में चले गई, क्या गर्मी है आज, नए गोट, नए कड़े, नया फुला, नहीं मैं तो नहीं बोल रही थी, बस दुकान से जा रहे थे सोने की, हमारे शोहर बोले चलो चलो 10 तोले का, ऐसी दिला दिया ना, ऐसी दिला देते रहो कभी भी कभी 10 तोले की चीज, बताना तो कभी भी अपना मकसद नहीं है, अल्लाह माफ करे। अरे ये भी ले ली उन्होंने गलती से, जब भी बताना तो अल्लाह माफ करे, भर्ती रात है, जीता दिन है, सही बात नहीं, दिखाओ वगैरह, लेकिन सुनते ही नहीं हमारे शोहर, बस ये ले लो वो ले लो दिला दी। अब अगली मजलिस में क्यों बताया गया मालूम आपको, पहली सफ में बिठाया जाए, बोटियां ज्यादा डाली जाए, रिस्पेक्टफुल है, बाइज्जत औरत है, इसका माना ये है। देखिए मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, आप लोगों को कपड़ों से मत मापिए, आप लोगों को उनके घड़ियों से, उनके ब्रांड से, उनके चश्मों से, उनके बुरखों से, उनके क्या बोलेंगे जो उन्होंने जेवरात पहन रखे हैं, जो गाड़ियों पर, नहीं, इंसान को इंसान होने के नाते मैं कह रहा हूँ इज्जत दीजिए आप अपने, और किसी से उम्मीद मत कीजिए इज्जत अल्लाह देने। और जो लोग ये समझते हैं इन चीजों से इज्जत मिलती है इन ब्रांड से, वो निकाल दे इस चीज को, ये फलसफा आप मुसलमानों अपने जहनों से निकाल दो, इस लेवल तक तुम जा चुके हो कि तुम अपने शादी खाने जिन गाड़ियों में सफर करते हो तय करते हो कि मेरी शख्सियत के मुताबिक भला है या नहीं, मत करो। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सहाबा अल्लाह के रसूल ऊंट पर सवारी की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घोड़े पर सवारी की, अल्लाह के रसूल अच्छे अरबी घोड़ों पर सवारी की, अल्लाह के रसूल ने सादे घोड़ों पर सवारी की जो सहाबा के पास थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे की सवारी की। तो सबका मकसद था सफर करना, और आपने पसंद के अतबार से कहा तेज रफ्तार सवारी, ये खुशबख्ती की अलामत है, अच्छाई की अलामत है। अगर आपके तेज सवारी हो तो क्या होता है, आप जल्दी पहुंचते हैं, आपकी खुद की लाइकनेस तेज घोड़े थे, बट आपने सफर ऊंट पे भी किया, तेज घोड़ों पे भी किया, अरबी सादे घोड़ों पर भी किया, गधे पर भी किया, और पैदल तो किया ही आपने, बोलने की जरूरत नहीं। इज्जत ये ब्रांड से नहीं आती, गधे और घोड़े पे कौन आया सवार होकर, ये मैं बोलना चाह रहा हूँ, निकालो अपने जहनों से, ठीक है। और जब आप किसी को पहचानते हो तो इज्जत दो, आप पहचानता नहीं था बल्कि इज्जत नहीं दिया, ऐसा नहीं, इज्जत सबको दो, आप हर इंसान को, आप पास है, आप आमे मत करो ये, आप ये निकाल दो, ये बड़ा मसला है, याद रखिए दुनिया में इतना मसला हो चुका है कि दावतों में किसी को आप खाने में अगर कुछ स्पेशल जाके दो बार नहीं पूछे तो समझता बेइज्जती हुई मेरी, निकाल दो इन पैमानों को बेइज्जती और इज्जत के जो तुमने और हमने अपने आप घड़ लिए। कितने रिश्ते टूटे इस मसले से, गवाही देंगे आप मेरी इस बात पर, कितने रिश्ते टूटे सिर्फ इस वजह से कि खाने के अंदर फला चीज हमको नहीं भरती की लाकर, कि तो वो इज्जत है, वो चीज क्यों इज्जत का पैमाना बनाया उस खाने को। यहाँ एक सहाबी रसूल है, वो जाते हैं जो है खुसरो के पास, और खुसरो उनको जलील करने के लिए क्या करते हैं मालूम, एक टोकरा उठाता है मिट्टी का और सर पर रख देता है, क्या बोलता वापस, ये बद्दू अरब से निकल कर आए, शायद पैसों की जरूरत है क्या, कितना होना तो काम इसके लिए थोड़ी आए, तो जलील करने के लिए उसने क्या किया मालूम, एक टोकरा मिट्टी का उठाया सर पर रख के भेज दिया। साहबा ऐसे लोग नहीं थे कि इस चीज को जलील होने की अलामत समझे और बार डिप्रेस हो रहे मेरे साथ तो ये हो गया, ऐसा होता ना बस किसी की डाढ़ी, कोई डिप्रेशन नहीं कुछ नहीं, वो टोकरे को लेकर पूरा बाहर तक आए, लोगों ने कहा क्या है तुमको तो जलील कर दिया गया, जो लोग जानते थे फारसियों का ट्रेडिशन, तुमको तो जलील कर दिया गया कि मिट्टी का टोकरा तुम्हारे सर पर रख दिया गया। तो साहबी खुश होते होते कहने लगे उसने मिट्टी का टोकरा मेरे सर पर रखा, उसने अपनी जमीन मेरे हवाले कर दी, और फिर क्या हुआ जलील हुए, ऐसे जलील हुआ कि फारसियों का नामो निशान दुनिया से मिट गया उसका, मानो वो एम्पायर खत्म हो गया हमेशा, बाकी एम्पायर से सामान के मुहिदे हुए, रोमन एम्पायर से मुहिदा हुआ, और रोमन एम्पायर भी तकरीबन 1825 तक चलता रहा, बाद में ऑटोमन्स ने उस पर भी कैप्चर कर लिया, फिर वो भी जो है होली रोमन एम्पायर बन गए, वो भी कोई मुसलमानों के कब्जे में आ गए, लेकिन तब तक मुहिदों पर चलते रहे, ये खत्म ही हो गया। उन्होंने क्या कहा, उसने अपनी जमीन हमारे हवाले कर दी, तो खुशबख्ती की अलामत, अच्छा शगुन है ये। तो साहबा ने उसको इज्जत नहीं समझे ना, मिट्टी का टोकरा रख दिया तो मैं जलील हो गया, मेरे को बाजू बिठा लिया तो मैं इज्जत वाला हो गया, नहीं उनकी सोच ही नहीं थी ना ये, मैं ये बताना चाह रहा हूँ हमारी यही सोच हो गई, मैंने आपको बुलाया बिठाया नहीं, आप ऐसे भी बुलाया बिठाया नहीं, हो सकता मेरी सारी कुर्सियां टूटी हुई इसलिए मैं भी खड़ा था आपको खड़ा नहीं, अब मैं थोड़ी डिफाइन कर सकता क्यों नहीं बिठा, आप उसको इज्जत क्यों समझ रहे, बिठाए तो इज्जत और खड़े रखे तो बेइज्जती है,
ऐसा कोई पैमाना है क्या? अच्छा, कहीं आप मजलिस में आए तो आपके लिए लोग खड़े नहीं हुए, देखो आप खड़े होना इज्जत है वहां, आप खुद को खड़े करे तो बोले हमारी बेइज्जती हुई। ऐसे अजीब गरीब घटिया पैमाने इंसानों के, दो तरफ आए देखे, चीत मैं जूता पट तू हारा, हेड आई विंस टेल यू लूज, दोनों तरफ अपनी जीत। के मजलिस में मैं आया, मेरे को खड़े करे तो बोले बेइज्जती हुई, और मैं मजलिस में और मेरे लिए खड़े हो तो मेरी बेइज्जती हुई। क्या पैमाने है? एक जगह तुम खड़े हो तो बेइज्जती हो, और एक जगह खड़े नहीं हो तुम्हारे लिए तो तुम बेइज्जती हो, दूसरों को खड़े करके बेइज्जत करके तुम इज्जत ले रहे हो। कुछ ये वर्ल्डली स्टैंडर्ड है, ये कहां क्या माने रखते हैं, किसके लिए क्या है, सब छोड़ दो, सब छोड़ दो। कोई बुला के चाय नहीं पिलाया घर में, कभी बुरा मत मानो। क्या सोचो, मेरे भाई को शायद वक्त नहीं मिला, हो सकता घर में कोई और लेडी ना हो, इनको बनाना ना आता हो, दुआएं दो उसको, या हो सकता माली एतबार से इतना गरीब हो बोल नहीं पा रहा हो, और मान ला हूँ अल्लाह बरकत दे आपके लिए वो करे और मिलके निकल जाओ, मेरी इज्जत नहीं हुई वहां आ गया तो कैसे नहीं हुई चाय नहीं पिला। अरे इतनी सस्ती है तेरी इज्जत, सिर्फ चाय और इज्जत होगी तेरी, और चाय नहीं पिला तो तू बेइज्जत होगा, कितना हल्का है तू। बहुत से लोग बोलते अरे मोबाइल फ्री, एक एक घंटा बात करा, मेरे को ये तो समझ में आ गया कंपनी इतनी हल्की है कि फ्री दे रही है आपको टॉक टाइम। सवाल ये, तेरा वक्त क्या इतना सस्ता है कि तू फ्री लगा हुआ है इस पे? तेरा वक्त क्या इतना सस्ता है कि तू फ्री लगा हुआ है इस पर कि खामोखा नहीं डाल कर बोले आज खत्म हुआ फाल, तो कितना सस्ता तू है वो कंपनी नहीं, तू इतना सस्ता है कि तेरा टाइम इतना फ्री? क्या मेरा टाइम आखिर में इतना फ्री है कि मेरे को फ्री आया तो दिन भर बात करते रहो मोबाइल पे किसको? अरे समझो कुछ, क्या इज्जत क्या बेइज्जती, क्या पैमाने तुमने घर लिए है, ये दुनियावी समझे ना। मैं जो बताना चाह रहा था 10 का असल मकसद ये, सब छोड़कर देखिए मैंने बताया इज्जत और जिल्लत क्या है। अल्लाह रसूल की बात मानो, अमल करो, इज्जत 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 इज्जत, चाहे दुनिया के पैमानों पे जलील माने जा रहे हो तुम कोई बात, और अल्लाह रसूल की बात मत मानो दुनिया के पैमानों, पता नहीं तुम यहाँ हो माली एतबार से वहां हो, फैशन के एतबार तुमसे आगे कोई नहीं है, फलां के एतबार तुमसे कोई नहीं है, ताकत के एतबार कोई नहीं है, लड़कों की लाइन लगा दी तुमने माशाल्लाह इतनी औलाद दी अल्लाह फलां होंगे, तुम इज्जत वाले नहीं हो अल्लाह। चाय इज्जत मत बनाओ, दो बोटियां सालन में कम डाले तो इज्जत मत बनाओ, दावत में कि मेरी इज्जत नहीं हुई, दस्तर बराबर नहीं था इज्जत मत बनाओ, हमको बुलाए तो बिठा दिए एक घंटा इज्जत मत बनाओ। इज्जत अल्लाह के रसूल की उसमें है, मैं गया था मेरे भाई ने 1 आवर वेस्ट किया, मैं अगली बार नहीं जाता उनके, क्योंकि वो टाइम वेस्ट करते, क्योंकि मेरे काम हुए एक अलग मसला है कि मेरी बेइज्जत ही नहीं हुई उससे, वो सहाबी के सर पर टोकर रखे तो बेइज्जत नहीं हुए थे वो मिट्टी से। उन्होंने अच्छा शगुन लिया और कहा उसने तो अपनी हुकूमत अपनी जमीन हमारे हवाले ऐसे ही कर दी, समझ रहे आप? तो ये इज्जत और बेइज्जती की माननी, दावत उनकी घर हमको नहीं बुलाया मैं बेइज्जत महसूस कर रहा हूँ, हल्की तेरी इज्जत और बेइज्जत, खाली दावत में नहीं बुलाया तो बेइज्जत होगा, सुभान अल्लाह। क्या पैमाने हैं, ये पैमानों को बदलो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत ये इज्जत का जरिया है। जब आप नहीं जानते हो आदमी कितना अल्लाह रसूल की इताअत करता तो इज्जत करो उसकी, तो इंसान है, नॉन मुस्लिम भी तो इज्जत करो, कि तो अल्लाह ने आदम की औलाद को इकराम नवाजा, इज्जत नवाजा, ठीक है। और उसके अलावा अपने भाइयों की इज्जत करो, लोगों से इज्जत एक्सपेक्ट मत करो, ठीक है, इज्जत मिलती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत अता फरमाता है, वो जब जब वो खुश होता है अपने बंदों से नेक बंदों से तो वो देता है। और दुनिया के पैमानों पे ये इज्जत आप माप नहीं सकते, दिस इज समथिंग जिसको बोलेंगे नॉन टेंजेबल, इसको आप माप नहीं सकते कि भाई इज्जत का पैमाना क्या है, इतना हुआ तो इज्जत है, इतनी इज्जत, ऐसा नहीं होता है। एक आदमी हो सकता है एकदम गरीब हो और गुरबत का ये आला हो कि खुद खाने को ना हो और वो लाकर आपको खिला, इससे बड़ी इज्जत क्या उसने दिया? सहाबा ने किया ना, मेहमान रसूलों को खिलाया, इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिलाने की कोशिश की खुद भूखे रहे, इसी तरह अपने दोस्तों को और अपने रिश्तेदारों को खिलाने की कोशिश, खुद को जरूरत होने के बावजूद ये मुकाम और इज्जत था उनका दूसरे इंसान के बारे में कि हर चीज अपनी लुटा रहे थे दूसरों को। तो ये इज्जत के पैमाने बनाओ, जिल्लत के और इज्जत के पैमाने सेल्फ डिफाइन मत करो, छोटी छोटी बातों को बेइज्जत हुआ बोल के मत अपने आप को खुद बेइज्जत कर लो, ठीक है। लोगों से इज्जत तलब करने के चक्कर में जलील मत हो जाओ, वरना होता है कि एक आदमी तो बोलते हैं इनको इज्जत देना पड़ती, दो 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 उठ के देते और बाद में मिलना रे अकेले में, लाइट जाना था रात में बताता था इसको मैं कितनी इज्जत करता है इसके, ना लाइट गई तो 2-4 पंचेस टिका दिया, हाँ किसने मारा आपको, अरे क्या, क्योंकि बोले ये कई सालों से मेरे को ऐसी इज्जत लेता, बोले छोड़ो ये सर भैया, एकदम जिसको बोलते एक नॉर्मल इंसान था, हमारे नबी को देखो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितना बड़ा मुकाम था लेकिन कितने आजीज इंसान, कितना बड़ा मुकाम था लेकिन लोगों को रिस्पेक्ट किया आपने, मालूम लोगों को रिस्पेक्ट की। अदी बिन हातिम आते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, जब आकर बैठते तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बिछाने को कुछ नहीं है, एक तकिया था जिसपे आप सोते भी थे सर रखते थे और बैठते भी थे जरूरत पड़ने पर नरम के लिए, आपने अपना तकिया निकाल कर अदी को दिया, कहा अदी बैठो, अदी ने कहा नहीं नहीं मैं नहीं बैठ सकता हूँ, आप बैठे, तो कहा नहीं बैठो, और अदी उस पर बैठे, नबी का मुकाम आप देखो और उसके बाद आपकी इज्जत देखो, अदी को इज्जत दे रहे और अदी अभी काफिर है,
अदी अभी अहले किताब ही मुसलमान है, अदी बिन हातिम बाद में ही मान लो अपना तकिया। इसलिए मैंने कह रहा सबको रिस्पेक्ट करो, सबको इज्जत दो आपकी नफ्स से, और किसी से भी इज्जत तलब मत करो किसी से, वो अल्लाह आपको देंगे। नबी ने सबसे ज्यादा इज्जत वाली शख्सियत दुनिया में आपसे ना पहले कोई भी ना आपके बाद होंगी, इतने इज्जत माँ होने के बाद भी लोगों ने तकलीफ दी, लेकिन आपने अपने आप को जलील और इज्जत बेइज्जत नहीं समझा कि मैं बड़ी बेइज्जत थी, आपने दुआएं की खामों की और दूसरों को इतनी रिस्पेक्ट दी कि यदि जैसे गैर मुस्लिम आते और आपने तकिया देते, नबी का तकिया दिया, नबी जिस पर बैठते जिस पर दिया जाए मजाक नहीं है ना, नबी का एक आसार कि आप यहाँ से गुजरे थे, आप यहाँ बैठे होंगे, आप फुला थे, तो लोग जान देने को तैयार होना आसार था। इन नबी का अमल देखो, अपना तकिया दे दे रहे लाइव अपने हाथों से, नबी के कोई गुजरे थे तो लोग कितनी मोहब्बत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी गुजरे होंगे तो वो चलना चाहते हैं, मेरा पैर भी अगर उसे पड़े तो मोहब्बत होती किसी शख्सियत, तो आसार जिसको बोलते हैं उस पर हम इतनी मोहब्बत करते हैं, नबी यहाँ गए थे तो हम भी सोचते हैं वहां जाए, नबी ने ये खाया तो हम भी एक बार कुछ ना कुछ खा ले यार, कि तो ये नबी ने खाया था, वो सुन्नत हो जाती है। ठीक है, कितना करते हैं ना, एक बार खजूर खाया था, तीन बार खाया तो एक बार खा ले तो चल, दो बार खाए तो चल, तीसरी बार भी खिला दे यार, कितना करते हैं आसार पर इतना कर रहे हैं। कोई चीज आपकी जिंदगी की मिल जाए तो हम कितनी मोहब्बत करेंगे उससे, यकीनन करेंगे। तो नबी अपना तकिया दे रहे हैं, कितनी इज्जत दे रहे हैं लोगों को, तो क्या अदी को मुकाम नहीं दिया आपने कि फुला है तो अदी को ये मुकाम है, आपने सभी के साथ ये सुलूक किया है, आपकी आदत थी, तो इज्जत सबको दो, इज्जत किसी से तलब मत करो, और इज्जत के दुनिया में पैमाने पूरे हटा दो, और इज्जत सिर्फ अल्लाह ताला देता है, सोच लो इंशाल्लाह दुनिया की जिंदगी भी अच्छी गुजरेंगी, और आखिरत तो फिर ऐसे लोगों के लिए जो दुनिया में अल्लाह की तरफ से इज्जत दिए गए, आखिर में अल्लाह इनका इकराम करेगा और इनको इज्जत देगा। अपनी बात को मैं यहीं खत्म करता हूँ, अल्लाह रब्बुल इज्जत दुआएं, अल्लाह सुब्हान तआला हकीकी मानों में हमें दुनिया और आखिरत में इज्जत वाला बनाए, अल्लाह सुब्हान तआला हमें दूसरों को इज्जत देने वाला बनाए, अल्लाह सुब्हान तआला हमको जो आखिरत में जो कामयाब करें, अपनी किताबों सुन्नत को पढ़ना समझना उसके अमल करना हमारे लिए आसान करें, जब तक जिंदा रखे इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खात्मा ईमान पर हो। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कोई बात इस दर से ना समझो या आपका कोई सवाल हो तो पूछ ले। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबियीन वल मुरसलीन, रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। फैज़ भी, एक मोमिन या मुसलमान को उसके तक़वे के बिना पर इज्जत देना समझ में आता है, लेकिन काफिर को किस बिना पर हम इज्जत देंगे? इसी तरह कुरान की आयत है कि एक मोमिन गुलाम एक मुशरिक से बेहतर है, तो मुशरिक को हम फिर क्यों इज्जत दें एक मुसलमान के मुकाबले में? भाई ने सवाल किया कि किसी इंसान को इज्जत देना उसके तक़वे और दीनदारी के मैार पर तो समझ में आता है, लेकिन एक मुशरिक को हम क्यों इज्जत दें, जबकि कुरान ने खुद कहा कि एक आज़ाद इंसान के मुकाबले में एक मुस्लिम गुलाम जो है वो बेहतर है। सबसे पहली चीज़ तो याद रखिए, वो जो दूसरा आपने हवाला दिया कि आज़ाद इंसान के मुकाबले में एक मुसलमान जो गुलाम है बेहतर है, वो मसला जो है निकाह के मामले में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में बयान किया। जब निकाह करने का मामला है तो निकाह में एक मुसलमान गैर मुस्लिम से निकाह नहीं कर सकता, वहाँ कंपेयर करने के लिए कहीं ऐसा ना हो कि किसी के ख़ानदान, उसका फुलां बड़े ख़ानदान से होना, ये होना वो होना, आपको ये मजबूर कर दे कि आप किसी नॉन मुस्लिम से भी शादी कर दें। तो अल्लाह जब कंपेयर करके बता रहा है कि एक मुसलमान जो गुलाम है वो कई दर्जे बेहतर है एक आज़ाद नॉन मुस्लिम के मुकाबले में, इसलिए कि ये ईमान वाला है और वो ईमान वाला नहीं है। रहा सवाल का पहला हिस्सा कि तकवे की बुनियाद पर तो इज्जत देना ठीक है, लेकिन मुशरिक को क्यों इज्जत दी जाए, तो देखिए सबसे पहली चीज़, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये आदत मुबारक थी, आपने हर इंसान को इज्जत दी और मुकाम दिया, हर इंसान को इज्जत दी मुकाम दिया, उसके लिए कोशिश की, उसके लिए तड़प रखी, उसके ईमान कबूल करने के बाद उसको खूब चाहा, उसके ईमान नहीं कबूल करने के बावजूद भी चाहकर उसके लिए दुआ आखिर तक करते रहे कि वो ईमान में दाखिल हो जाए। और आपकी आदत मुबारक में से एक आदत हमको मिलती है कि आपके पास जब नॉन मुस्लिम लोग आए आपने उनको रिस्पेक्ट दी, जैसा कि फारस के दो सफीर आए, उनके एम्बेसिडर्स आए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको वेलकम किया, उनको बिठाया, उनसे बातचीत की, अल्लाह इब्न कसीर रहमतुल्लाह ने उस वाकये को नकल किया, बातचीत करने के बाद देखा उनकी मूछें बहुत बड़ी बड़ी है और दाढ़ियाँ साफ हैं, उनसे पूछा ये ऐसा क्यों, तो उन्होंने कहा हमारे रब का में हुक्म है मूछों को बढ़ाओ दाढ़ियों को छोटा करो या दाढ़ियों को साफ करो। फिर उन्होंने कहा कि आपने ऐसा क्यों रखा, तो मूछें पस्त है और दाढ़ी बढ़ी है, तो आपने फरमाया मेरे रब का मुझे हुक्म है दाढ़ी को बढ़ाओ और मूछों को पस्त रखो। उसके बाद आपने कहा कि कोई ने खाना खिलाया, चूंकि आपने अपनी सारी बीवियों के पास लोगों को भेज दिया, किसी के घर में खाना नहीं था, कहा क्या कोई है जो मेरे इस मेहमान को अपना मेहमान बनाएगा, और एक सहाबी रसूल उनको मेहमान बना के ले गए, तो आपने इज्जत की बिठाया। एक रिवायत में आता कि आपने फारसी लोग आए आपने उनकी खिदमत की, मतलब उनको बिठाया उनको रखा उनके लिए चीज़ों का इंतजाम किया खाने के लिए लोगों के पास भेजा।
इससे पता चला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नॉन मुस्लिम की इज्जत की, इसलिए कि वो इंसान है। खुद कुरान ने कहा वलकद करमना बनी आदम, अल्लाह ताला ने आदम की औलाद को इकराम बख्शा। और इस्लाम की फितरत और सिफत है कि वो सबकी इज्जत करता है, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम है। जिसकी सबसे बड़ी अलामत यह है कि मुसलमान जब पूरा मुल्क होता है, हाकिम मुसलमान होता है, उसके बाद भी गैर मुस्लिमों को जीने की, अपने तौर तरीके पर अमल करने की, अपनी इबादत गाहों को बनाने की, उनके अंदर इबादतें करने की खुली छूट होती है। ये भी तो इज्जत है ना। एक मुसलमान जब हाकिम हो जाता है किस जमीन का, जो जिमी होते हैं नॉन मुस्लिम, उनको सब चीज करने की इजाजत। हाल में एक मसला हुआ था, एक गल्फ कंट्री ने मंदिर बनाने की इजाजत दे दी। बहुत सारे मुसलमान बोले देखो शिर्क वापस से आम हो रहा है। नहीं, याद रखें ये सोच गलत है। इसलिए कि जब किसी मुल्क में नॉन मुस्लिम मौजूद हो तो उन नॉन मुस्लिम की इबादत गाहों की तामीर करना, उसका मेंटेनेंस रिपेयर करना, उसको रेगुलेट करना, वो भी वहां की हुकूमत का काम है। लिहाजा उस हुकूमत ने मंदिर बना के दिया। तो इसमें इस्लाम की देखिए कितनी, जिसको हम कहेंगे वुसत है, खुलापन है इसमें, और कितना रिस्पेक्ट करता है सबको कि उसने दिया। हाल में हुआ ओमान के अंदर मंदिर बनाने की खुली इजाजत दी गई, इसलिए कि ओमान गल्फ का वो मुल्क है जिसके अंदर नॉन मुस्लिम खासतौर से हिंदू रेसिडेंस है वहां के। मान लो ये आज से 150 साल पहले गए हुए हिंदू हैं गुजरात वगैरह से, जो वहां के नेशनल है, ओमानी शेख है, लेकिन आज भी हिंदू है। तो अब जाहिर सी बात है नेशनल है तो उनकी इबादत गाहें कौन बना के देंगे? वो खुद बनाएंगे तो ठीक नहीं है, इसलिए कि फिर वो ज्यादा ही कर सकते हैं। तो कंट्री का काम रहेगा कि उनको उनकी इबादत गाहें भी बना के दे, उसको रेगुलेट करे, सिस्टम बनाए, उसके अखराजात बैर करे। ये तो वसत है इस्लाम। इस्लाम याद रखिए हर इंसान को इज्जत देता है, यहाँ तक कि इस्लाम जब गालिब भी हो जाता है ना तब भी लोगों को इज्जत देता है, मुकाम देता है, छूट देता है अपनी मजहब पे चलने का, और खुली इजाजत देता है। हाँ, वो इस्लाम के खिलाफ अगर बोलेंगे तो उसकी इजाजत नहीं होगी, क्योंकि जाहिर सी बात है कंट्री में क्या होगा, फिर मेजोरिटी लोग प्रॉब्लम में आ जाएंगे माइनॉरिटी की वजह से, और फसादात होंगे तो गवर्नमेंट को कंट्रोल करना है, तो उनको इजाजत नहीं की मत करो आप, ठीक है। बहरहाल, और वैसे भी इस्लाम किसी मजहब को बुरा कहने के खिलाफ है। कुरान में खुद अल्लाह ने कहा कि किसी के माबूद को जो अल्लाह के अलावा इबादत करते बुरा मत कहो, वरना वो अनजाने में अल्लाह ताला को बुरा कहें। तो लिहाजा ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, इस्लामी तालीमात है कि एक इंसान को रिस्पेक्ट किया जाए, इज्जत किया जाए। हाँ, कोई इंसान इस्लाम के खिलाफ है, कुफ्र करता है, अलग ऐलान करता है, मुसलमानों को तकलीफ देता है, अजियत देता है, मारता है, उसके बावजूद भी उसको अगर मौका मिले हमको तो उससे अच्छा सलूक करने से पीछे नहीं हटना चाहिए। ये भी हमने नमूना देखा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कचरा डाला, आपने वापस बैठा कभी कचरा डाला? खाली आप ये कहते थे क्या ये अमल दुरुस्त है कि कोई पड़ोसियों के साथ ये सलूक करता है? देखिए आपने काफिरों के साथ जो मक्का में थे, आप फतेह मक्का के बाद किसी के साथ भी आपने जुल्म किया? किसी के साथ भी आपने जुल्म तो छोड़ो, इंसाफ किया, मतलब ये माने में कि उन्होंने जो किया था उसका बदला लिया। इंसाफ क्या होता है? जो किया गया वो दिया गया, आपने वो भी नहीं किया, माफ किया सबको, माफ किया, समझ रहा, माफ किया। एहसान इसी को बोलते हैं। एहसान का माना ये होता है कि इंसान ने आपको तकलीफ दी, आपने उसको तकलीफ दी, तो बराबरी हुआ, ये इंसाफ है। एहसान ये होता है कि उसने आपको तकलीफ दी, आपने माफ किया, ये एहसान था, तो ये तक किया। तो एहसान करना इज्जत देने में ही है ना, कि उनको छोड़ दिया। तो बहरहाल इस्लाम की खसूसियत है, वो इज्जत देता है। हाँ, जहां मामला ईमानियत का है, जहां मामला मुसलमान और नॉन मुस्लिम में कंपैरिजन का है, जहां मामला मदद करने का है, तो वहां कुछ तमीज रखी, ज़कात सिर्फ मुस्लिम को दी जाएंगी, तमीज रखी कुछ जगह, बाकी जगह आपको कहा ओवरऑल उसको इज्जत दो, हो सकता है ये आपकी इज्जत और ये खैर ख्वाही के नतीजे में इंशाल्लाह वो भी हक को समझे और हक की तरफ मायल हो या फिर हक को कबूल करे। अस्सलाम वालेकुम फैज़ भाई, हमारा क्वेश्चन ये है कि जैसा कि आपने मतलब काफ़ी इस्लामिक वाक़यात बताए कि जिसमें सहाबा का और मतलब लीडर होने के बाद भी, के खलीफा होने के बावजूद भी सहाबा का रवैया कैसा था, इतना कितने डाउन टू अर्थ थे, लेकिन अगर आज हम आज के ज़माने आज के दौर के कंटेक्स्ट में देखें इस वाक़यात को, तो आज जो कॉरपोरेट कल्चर है और जो मतलब समाजी मामला है, तो उसमें अगर एक लीडर, एक जो जिसकी पोजिशन थोड़ी हाई है, अगर वो अपने मातहत के तहत ज़रा सा भी मतलब नरम रवैया अख्तियार करता है या फिर उनके साथ अच्छाई का सलूक करता है या रहम का मामला करता है, तो ऐसा हो जाता है सर चढ़ जाते हैं, मतलब लीडर्स की वैल्यू नहीं रखते हैं, उनकी कोई औकात मतलब ईजी गोइंग में लेना चालू कर देते हैं। तो ऐसे मामलात में लीडर्स का रवैया क्या होना चाहिए, उसको किस तरह की प्रिकॉशन मेजर्स लेना चाहिए और उसको मतलब उसका अप्रोच क्या होना चाहिए ऐसे वाक़ या तो उसको मतलब शिद्दत से मतलब यानी उसको मतलब जालिम हो जाना चाहिए या फिर जालिम तो नहीं कह रहा हूँ मैं, मतलब इन क्या अप्रोच होना चाहिए। जज़ाकअल्लाह भाई ने एक अच्छा सवाल किया कि आज के कॉर्पोरेट कल्चर के अंदर ये होता है कि जब कोई बॉस होता है, टीम लीडर होता है, तो और उसके सबॉर्डिनेट होते हैं, उनसे उनको काम लेना होता है, लेकिन अगर वो जो मैंने कहा लीडर जो इस्लामिक हिस्ट्री में कितने आजिज थे, हज़रत उमर को देखिए, हज़रत बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर को देखिए, हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान, हज़रत अली बिन अबी तालिब और दीगर, उसके बाद सहाबा, माफ करना, ताबईन, तबे ताबईन, सलफ़ सालेहीन, कितने लोग हैं याद रखिए।
जो इतने आजिज थे इस तरह से करते थे, तो आज के कॉर्पोरेट कल्चर में अगर इतने आजिजी एक लीडर इख्तियार करे तो उसके सबॉर्डिनेट को चिल्लर समझने लगते हैं, आम जबान में ईजी लेने लगते, और फिर उसको मुश्किल होता है काम लेना, फिर उसके टारगेट अचीव नहीं होते, तो फिर वो क्या करता है सख्त रख लेता रवैया। तो ये मामला कहाँ तक, ये चीज बहुत सारी बार होती है, मैंने महसूस की, जैसे कि अब्दुलरहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह अन्हु मालदार थे, इतने मालदार थे, लेकिन उसके बाद भी रिवायत में आता अगर वो उनके गुलामों के साथ बैठे होते तो पहचानना मुश्किल होता कि अब्दुलरहमान कहाँ है, ठीक, अब्दुलरहमान कहाँ है। तो अभी आपका सवाल बड़ा प्रैक्टिकल है, अगर हम इस रवैये को इख्तियार करें तो लोग आज हमको गिनती में निकाल लेते हैं, ईजी लेते हैं, फिर काम नहीं हो पाता तो क्या करें। देखिए यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि अब्दुलरहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह अन्हु जिनके साथ बैठे हैं माली एतबार से वो कम है लेकिन मुकामी एतबार से वो भी सहाबा है, उनका मुकाम सहाबी का है, माली एतबार से कमजोर है। तो अब्दुलरहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह अन्हु की इस आजीजी को पहचानते हैं कि अब्दुलरहमान इतने मालदार होने के बाद भी आजीज इख्तियार कर रहे हैं। तो अब्दुलरहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह अन्हु को ये नहीं बोल रहे हो कि आज काम नहीं करेंगे, 10 बजे का टाइम है तो 10:30 बजे आएंगे, दोस्त है ना तो हमारे साथ बैठते खाते पीते, हाँ तो फिर गिनती मतलब समझे ना उनको ईजी लेना शुरू कर दिए। ये सबसे बड़ा मसला आज हमारे पास कि अगर हम किसी के साथ आजीजी इख्तियार करते तो हमको बेखौफ समझने लगता है, समझा। तो यहाँ फिर आपको क्या करना होगा, जो आपके साथ वाले काम वाले आजीज है उनके साथ आजीजी इख्तियार कीजिए और काम लीजिए, और जो लोग आजीज नहीं है तो आयरन फिस्ट से काम लीजिए उनसे, ठीक है, ये डिपेंड है, ये डिपेंड है, समझ रहा। ये बड़ी अहम चीज है याद रखें, क्योंकि अक्सर चीजें जगह होता सबॉर्डिनेट्स क्या करते हैं जब दीनी इदारा है, देखो हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलामों के साथ बैठते खाते, देखो हदीस में आता है कि एक लौंडी आती है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहां चाहती वहां ले जाती, उसका अगर कोई मसला होता तो अपने बॉस देखो कैसे बैठे बड़े दीनी बातें करते। तो ये बात जान लो कि वो सारे सहाबा थे और नबी के मुकाम को पहचानते थे, जब नबी उनसे आजीजी इख्तियार करते तो समझते थे कि नबी का बड़ापन है कि वो ऐसा हमसे बात करते। लेकिन आज अगर कोई बॉस बात करा तो बड़े अच्छा ये इसका मुकाम ही चाहिए, निकालो उस गिनती में चिल्लर गिनो, बॉस कोई काम दे रहा है बॉस करेंगे ना खाने के टाइम पर डिस्कस करता मैं तुमसे, ये परेशानी आ रही है तुम्हें को क्या कर रहा प्रॉब्लम दे रहा, तब क्या होता है यहाँ मैनेज करना मुश्किल है। सबसे पहले अगर ऐसे कोई बॉस है आपके जो आपके साथ आजीजी इख्तियार करते हैं, सबॉर्डिनेट का काम है, समझे कि बॉस आपके लिए आजीजी इख्तियार करा दी नहीं है बात, लेकिन अगर वो इतने समझ के हामिल नहीं है तो उनको दर्स वगैरह दिया जाए, अगर वो भी ना हो तो फिर आप चूंकि काम लेना असल मकसद है, आप उन पर जुल्म ना करें, लेकिन जुल्म तो गलत होगा, जितना हक है उतना उनसे काम ले, बाकी चीज़ों में काम के टाइम पे काम बाकी बात देखेंगे, बात समझ रहा। तो बहरहाल फिर ये मजबूरी होंगी कि आप उनके साथ वैसा सलूक करें, वरना होना तो ये चाहिए कि एक बॉस को क्या, एक खलीफा को हम देखते हैं आम लोगों के साथ उठता बैठता खाता पीता था, लेकिन लोग समझते थे उसकी आजीजी को, आज मामला बहुत अजीब है। लोग बहुत सारे बोलते हैं आज कब ऐसा दौर आएगा कि हमारे हाकिम जो है लोगों में घूमेंगे, उमर घूमते थे रजी अल्लाह, तो मैं कहता हूँ काश वो वक्त फिर कब आएगा कि उमर के अतराफ में जैसे सहाबा मौजूद थे तुम वैसे बन जाओ, तो फिर हमारे हाकिम भी उमर के ऐसा घूमना शुरू हो जाएंगे। हाकिम के साथ उसके मातहत लोग भी तो इतने आजीज थे ना, तो उमर भी लोगों में घूमते थे, अब तुम कहाँ रहे वैसे, तुम तो कत्ल करने में तुले, तो बेचारा हाकिम भागता फिर तुमसे हुक्मरान, समझ रहे हो। बहरहाल तो इस चीज को भी हम समझे, तो यहाँ फिर आप मजबूर हो जाएंगे, पहले तो आप उनको नसीहत करेंगे कि मैं आजीजी इख्तियार करता हूँ ताकि हम लोग सब दीनी माहौल में काम करें, नहीं समझते हैं इजी ले रहे हैं और काम हर्ट हो रहा है, तो चूंकि आप असल मकसद काम के लिए लीडर बनाए गए, आप उन पर जुल्म बिल्कुल ना करें, लेकिन जो आपका काम है वो काम ले ले, फिर उसके लिए जो भी हिकमत है और जो अच्छा तरीका इख्तियार कर सकते हैं सबसे एहसन ढंग से भरा वो करने की आप कोशिश करें। इसी को थोड़ा स्ट्रेच करना चाहूंगा मैं, ये है कि मतलब नॉर्मल लाइफ में भी देखा जाएगा कि हम लोग ऐसा कुरान मतलब हदीस में है कि सलाम किया अगर उससे मोहब्बत बढ़ती है, लेकिन हम लोग कई बार ऐसा होता है कई लोगों को सलाम करते हैं लेकिन सुन के हाँ मतलब एटीट्यूड में हाँ, या फिर ऐसा रहता है कि नॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो वालेकुम सलाम के लिए पैदा हुए रहते, तो ऐसा मामला भी लोगों का होता है। और या फिर जरा सी भी दौलत आ जाए या जरा सी भी एजुकेशन में आगे बढ़ जाए तो किसी को अपनी गिनती में नहीं लेते, तो ऐसे लोगों के साथ हमारा रवैया क्या रहना चाहिए, कि हमें खामोशी क्या कर लेना चाहिए या फिर कहीं मौका महल देख समझाना चाहिए। भाई ने एक अच्छा सवाल किया कि किसी को जो है हम सलाम करते हैं लेकिन वो मतलब उम्मीद करते हैं कि सिर्फ वही सलाम करे, मतलब उनको सलाम किया जाए और वो ऐसा लगता है कि ऐसा इसीलिए पैदा हुआ कि वालेकुम सलाम बोले, खाली सलाम उनको करना नहीं, या फिर अल्लाह माल दे दे दौलत दे दे एजुकेशन दे दे थोड़ा सा, तो फिर वो एटीट्यूड में आ जाते हैं और उम्मीद करते हैं कि वो करें, तो अब सामने वाला क्या उनको सलाम करता रहे इज्जत देता रहे या फिर वो सलाम करना छोड़ दे और खामोश बैठ जाए और उनके एटीट्यूड की वजह से दूर हो जाए। देखिए मैं आपको ये कहना चाहूँगा ऐसे मामले में आप लोगों की इसलाह करते रहे, ऐसे लोगों की आप उनको सलाम करते रहें, बावजूद इसके कि कहीं जगह उन्होंने उनका काम था आपको सलाम करें, जब आप वो मजलिस में आते उनका काम है सलाम करना, फिर भी उम्मीद करते आप करें, आप करते रहें, इसलिए कि उसकी इज्जत उसी चीज़ में है और आपकी इज्जत इसी चीज़ में,
तो जो जैसा है वो डिजर्व कर रहा है। कोई बोल रहा है कि मैं दावत में आया था और मेरी खाने को आपने पूछा नहीं, मेरे को दो बोटियां नहीं डाले, हालांकि खाना था फिर भी पूछना ना, लीजिए लीजिए लीजिए, तो आपने लीजिए नहीं किया, तो आप समझ जाइए वो उतनी इज्जत वाला है बेचारा, लीजिए वाला है, समझ रहा, उतनी इज्जत वाला दे दो, उतनी इज्जत है बेचारे, समझ रहे ना आप, मतलब उसने अपने आप को उस लायक बना लिया। ये सहाबी को जब मिट्टी रखी जा रही है टोकरे में, वाक है ना, शाह ईरान ने रख दिया जलील करने, तो वो कह रहे तूने जमीन दे दिया, वो उससे अच्छा शगुन ले रहे हैं, और यहाँ आ लिया कि बस तेरे को दो बोटी जाए तो उसको दे दीजिए उतनी इज्जत, क्या कर। तो आप पहले तो इसलाह कीजिए, समझाइए, ना भी माने तो सलाम करना मत छोड़िए। रहा अगर उनको एटीट्यूड है उनके एजुकेशन का, माल दौलत का, ये सब भूल जाना चाहिए, छोड़ देना चाहिए, इसलिए कि ये माल दौलत आम जवाने बोलते हाथ का मैल है, वाकई में दुनिया ने देखा ये ऐसा निकलता है एक तरफ से दूसरी तरफ चला जाता है, कभी जिनके पास है उनके लिए आजमाइश बन जाता है, कभी जिनके पास है निकल जाता है उनके लिए आजमाइश बन जाता है। हम अल्लाह ताला से हमेशा इस्तेहामत की दुआ करें, चाहे हालात हमारे जैसे भी रहे, तकब्बुर की चीज़ ही नहीं मेरे भाई, इतने बड़े दौलतमंद लोग थे कहाँ हैं आज, आज क्या चीज़ है जो उनको फ़ायदा दे रही है उन दौलतमंद, कारून को क्या चीज़ फ़ायदा दे सकती थी उसके आमाल, लेकिन उसने कुफ्र इख्तियार किया, तकब्बुर किया, धसा दिया है ना। वहीं आप देखिए मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कितने आजिज़ थे, गरीब थे, अल्लाह ताला के नज़दीक इंशाल्लाह ईमान पे अगर उनकी मौत, मतलब चूंकि उसने बहुत से लोगों ने गलत काम भी किए, तो बहरहाल वो कामयाब लोग, असल चीज़ ये है यार, कोई शख्स अगर उसको माल का तकब्बुर है तो आप उस पर पिटी फील कीजिए, उसके ऊपर रहम कीजिए कि अरे क्या चीज़ के पीछे पड़ गया, अल्लाह इस पर रहम करे, हिदायत दे, रिश्ता मत तोड़िए, दूर मत होइए, और खुद डिप्रेस मत होइए। सबसे पहला चीज़ तो ये, हम डिप्रेस हो जाते हैं जब वो तकब्बुर में आते हैं, अरे यार वाकई में बहुत एजुकेटेड हो गया यार, अपन नहीं हो सके, कहेंगे आपने अपनी कोशिश की, आप उतने एजुकेटेड हैं, उन्होंने उनकी कोशिश की, उन्होंने उतने एजुकेटेड, अगर मैं किसी से ज़्यादा एजुकेटेड हूँ, मैं ये नहीं सोचूं मैं उससे आला हूँ, मैं ये सोचूं अल्लाह ने मुझे एक मौका ज़्यादा दिया उससे, मेरे भाई से, मेरे उससे आपको क्या फ़ायदा होता पहुँचाऊँ, अल्लाह ने मुझे माल दौलत में आपसे ऊँचा रखा, मैं इस माल दौलत का कैसे सही फ़ायदा उठा सकता हूँ, मुझे वो प्लानिंग अभी से करना है, ये चीज़ आपको सोचना है और ये सोच के साथ चलना है, ठीक है। तो आप बिल्कुल वो मत कीजिए, सलाम जारी रखिए, उनके एजुकेशन पे उनको तकब्बुर है, उनको करने दीजिए, आप अपने आजीजी का मुजाहरा करते रहिए, और हमने देखा, दुनिया ने देखा, आजीज लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत ऊपर ले गया है दुनिया और आखिरत, और मुतकब्बिरीन दुनिया में भी जलील हुए और आखिरत में तो अगर उसी पे मर जाए तौबा ना की तो चूटियां बना दिए जाएंगे, जहन्नुम का अज़ाब उनको छोटा छोटा करके दिया, जलील करेंगे, समझा, क्योंकि तकब्बुर और किबरियाई ये अल्लाह ताला की चादर है, हदीस में आता है। जो तकब्बुर करता है, अपने आप को बड़ा समझता है, वो क्या करता है मालूम, दरहकीकत नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह की इज्जत पे हाथ डालता है, उसकी चादर पे हाथ डालता है, और जब अल्लाह ताला की चादर पे कोई हाथ डालता है फिर अल्लाह ताला क्या हाल करता है, समझते ना, एक आदमी चादर ओढ़ के जा रहा है और आपकी चादर खींचे तो दे देता हूँ इज्जत के साथ, वो आदमी आपको रिटेलिएट करता है, चूंकि चादर उसकी इज्जत है, तो अल्लाह ताला की इज्जत पे हाथ डालता है जो तकब्बुर करता है, अपने आप को बड़ा समझता है, वो तो खतरनाक जुर्म कर रहा है, आप तो उसको बहुत अदब से उसकी इस्लाह कीजिए, मेरे भाई छोड़ दे बोले, ठीक है। और कभी होता है हम लोग गलत फहमी में रहते, वो वैसा नहीं होता, वो माइंडसेट को चेंज करके पूछ लेना कभी, ठीक है। तो बहरहाल अपनी भी इसलाह जरूर बना, पता चला वो तो तकब्बुर नहीं करा, आपको लग रहा है वो तकब्बुर कर रहा कि इंग्लिश में बात कर रहा है, देखो उसको एजुकेशन में कितना तकब्बुर, इंग्लिश में बात कर रहा है, मे भी इंग्लिश में बात करना उसकी नीड हो, जरूरत, ठीक है। तो आप भी अपनी इसलाह करें कि आप गलत ना समझें, लग रहा है वाकई में तो फिर आप उसकी इसलाह करें, और अगर उसके बाद भी वो नहीं बदलता तो उससे अपना ताल्लुकात जोड़े रखिए, सलाम करते रहे, आते जाते रहे, मुलाकात करते रहे, उसका तकब्बुर उसके साथ, उसकी बुराई उसके साथ, आपकी नेकी और आपकी अच्छाई आपके साथ होनी चाहिए। असल में आपने जो बताया तो सलाम के बारे में भी ये मामला है, मस्जिद में खड़े रहने के बारे में भी ये मामला है कि लोग दूर होना चाहते और ना हक बात करके वो हक बात साबित करना चाहते और हक बात का इनकार करते, ये लोगों को सलाम भी करे तो ये दूर होना चाहते, मिलना नहीं चाहते, इनके बारे में क्या मामला? भाई ने सवाल किया कि लोगों को सलाम करना चाहते, दूर होना चाहते, मस्जिद में खड़े रहना चाहते, वो उनसे दूर भागना चाहते हैं, ठीक है, और ना हक हक बात बोली जाए तो नहीं मानते, इनका क्या किया जाए? देखिए उनका मामला उनके और उनके रब के बीच में है, आपका मामला आपके और रब के बीच में होना चाहिए, हम सलाम करते रहे, अगर वो ये कह दे कि सलाम मत करो, आइंदा नहीं दिखना, तो ठीक है, फिर तो आप उसने मना कर दिया, फिर क्या करें, लेकिन अलग से उसके लिए दुआ सलामती की करते रहना चाहिए कि मेरे भाई ने बहुत गलत काम किया, अल्लाह उसको अच्छा रखे, उसके साथ सही मामला करे, दुआ मोमिन का मामला होना चाहिए, मुझे नमाज में खड़े होना है, मिलके खड़े होना चाहिए, नज़दीक खड़े होना चाहिए, लेकिन लोगों को यहाँ भी मसला है, सोसाइटी वाइज आजकल मसला चल रहा है, मैंने तो यहाँ तक देखा कि मस्जिद के अंदर हदीस में है कि खड़े के नमाज पढ़ो, खड़े के नमाज नहीं पढ़ सकते तो सेकेंड पोजिशन क्या है, बैठना है जमीन पर, तीसरी पोजिशन लेटना है,
हमारे पास स्टेटस का मामला है, खड़े रह के नमाज पढ़ते, उसका सेकंड पोजीशन बैठना नहीं, नीचे बैठते तो फकीर लोग बैठते ना, तो ना कुर्सी बैठे हुए, कुर्सी पे सिर्फ वही आदमी बैठ सकता है जिसके पैर नहीं मुड़ते हैं, इसके अलावा कोई कुर्सी पे नहीं बैठ सकता है, वरना उसको नमाज, बहुत सारे उलमा का फतवा की नमाज ही नहीं होती कुर्सी पे। पहला तरीका क्या, खड़े रहकर, खड़े रहने के बाद सेकंड पोजीशन बैठना है, हाँ बैठ ही नहीं सकता, घुटना ही नहीं मुड़ता ना, तो अलग बात है, तब फिर वो बैठेगा कुर्सी पर। तो यहाँ तो स्टेटस, यहाँ भी स्टेटस, साथ खड़े रहने का प्रॉब्लम, कुर्सी पर बैठने का प्रॉब्लम, नीचे बैठने में भी उनको बड़ा बुरा लगता है। अच्छा, बहुत से लोग तो मैंने देखा नीचे बैठते हैं नमाज पढ़ते, चूंकि कुर्सी बैठना नहीं करता, उनका प्रॉब्लम घुटना मुड़ने का नहीं, उनका रहता क्या नीचे बैठना, चूंकि घुटना मुड़ गया तो अच्छा है, ऐसा नहीं बैठ सकते, वो मस्जिद को भी नमाज के लिए मस्जिद में नहीं आते, क्यों नहीं आते, नीचे बैठना अच्छा नहीं लगता। सुभान अल्लाह, कितनी खतरनाक बात है ना, ये सब सोसाइटी मेंटेन करने का क्या है पता नहीं, इज्जत के अपने बनाए पैमाने हैं। बहरहाल, तो साथ नहीं खड़े होते हैं, कुछ लोग ऊंट के जैसा जगह बना लेते हैं, फिक्स यहाँ मैं खड़े रहूंगा, आगे कोई खड़ा तो चलो मेरी जगह। अभी से मना है कि ऊंट के ऐसा कोई जगह ना बना ले, ऊंट एक ही जगह बैठता वहीं उठता है, तो मस्जिद में ऐसी जगह नहीं बनाना चाहिए, एक ही पर्टिकुलर जगह जाके बैठो। हाँ, ये अलग बात है, मस्जिद में कुर्सियां रखने की पर्टिकुलर जगह है, तो उन कुर्सियों में से आप जाके, चूंकि आपको नीचे नहीं बैठना आता, एक अलग बात है, लेकिन उसमें भी आप तय कर ले, मैं बीच वाली में बैठूंगा, चाहे पहले कोई आके बैठ, उठो चलो बैठो मेरी जगह, नहीं कर सकते आप, ये गलत है। वो कर लेते हैं, उसके हक बात बोलने के बाद भी नहीं सुनते, तो देखिए आप हक बात बोलते रहे, वो अपना काम कर रहे, आप अपना काम करें, मायूस मत हो, परेशान मत हो। अंबियाओं के वाकयात देखिए, कितना कौमों को दावा दी, नूह अलैहि सलाम 950 साल, कौम ईमान नहीं, मायूस बिल्कुल मत हो, अपना काम आप कीजिए, उनको उनका काम करने दीजिए, अल्लाह ताला आपको अपने अमल का अजर देगा और उनके उनको उनके अमल का अजर देगा। हालांकि हक बात की बात भी ठुकरा रहे, उनके लिए गलत है, बट आप अपना काम करें, वो अपना काम करने दीजिए, आप इससे मायूस होकर छोड़िए मत जितना। हाँ, वो ये कह दे अब ये मशवरा नहीं चाहिए, चाहे सही हो गलत, अब बाजू नहीं खड़े होना, चाहे सही हो गलत, हदीस में होगा होगा, हमको नहीं खड़े रखना है तुमको, तो फिर आप कह दीजिए, फिर ठीक आप जैसे, कोई अलग बात है, वरना जब तक नहीं, आप धीरे धीरे अखलाक के साथ अच्छे अंदाज से इसलाह करें, वो उसके अखलाक है जो वो आपके साथ कर रहा है, या आपके अखलाक है जो आपके साथ कर रहा है, ठीक है। तो हर कोई जो अंदर होता है वो छलकाता है, तो आपकी खूबी आप छलकाइए, उसकी बुराई वो छलका है, उसके पास वो है, आपके पास ये है, लेकिन हरगिज उसके अमल से आप बुरे मत हो जाए। उसने गाल कुछ किया तो ईंट का जवाब पत्थर से मत दीजिए, आप ईंट का जवाब पत्थर से मत दीजिए, उसकी ईंटों को जमा करके अपना घर बनाते जाइए, ठीक है, लेकिन उसकी जवाबी कार्रवाई मत कीजिए, ठीक है। ये इंशाल्लाह एक मोमिन की खूबी है, तो आप मायूस मत होइए, अपना काम आप करते। अस्सलाम वालेकुम। और लेडीज़ को अगर दवाखाने में दिखाना है तो कई बार होता है कि बीमारी मतलब बहुत स्पेशल होती है और उस किस्म के डॉक्टर भी अवेलेबल नहीं होते हैं, लेडीज़ डॉक्टर्स, और जेंट्स डॉक्टर्स के पास जाना पड़ता है और उनकी शर्मगाह की वगैरह टेस्ट होती है, तो इस बारे में आप क्या बोलेंगे? भाई ने सवाल किया कि ऐसा कोई मसला होता है कि लेडीज़ वगैरह का कि उनको इलाज करवाना होता है, बीमारी पर्टिकुलर है, स्पेसिफिक है, कभी कभार ऐसी होती है जो शर्मगाह से या और चीज़ें इशू से रिलेटेड है, प्रेगनेंसी वगैरह बोल सकते हैं, बताना भी ज़रूरी है, डॉक्टर भी अवेलेबल नहीं है, ख़ासतौर से फीमेल डॉक्टर अवेलेबल नहीं है, तो इस मामले में क्या करें? देखिए, अब इस मामले में जो उलमा के फतावे वो ये है कि अगर एक औरत मजबूर कर दी जाए और इसके पास कोई दूसरा चारा ना हो और उस पर्टिकुलर बीमारी के लिए सिर्फ और सिर्फ मर्द ही हो और इसमें कोई दूसरा चांस नहीं है कि उसके बगैर वो कराया जा सकता हो, मर्द ऐसा है कि अगर इलाज ना कराए तो उसकी जान जा सकती हो, दूसरे शहर जाने की उसकी ताकत ना हो, अवेलेबिलिटी ऑफ लेडी ना हो, हाँ ये हो सकता है कि एक स्पेशलाइज्ड हो, एक नॉन स्पेशलाइज्ड हो, तो पहले कोशिश करें नॉन स्पेशलाइज्ड लेडी के पास जाए, ना हो तो फिर जेंट्स के पास भी सेकंड फेज है, तो ये सब चीज़ें नहीं हैं, उसके हालात नहीं हैं और कुछ भी नहीं है, होता है ऐसा कभी कभी इंसान मजबूर होता है, तो ये मजबूरी की शक्ल में वो लिखते हैं, फिर इंसान चूंकि मजबूर हो जाता है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी नफ्स को उसकी ताकत से ज़्यादा नहीं आजमाता है, तो फिर वो मजबूरी की शक्ल में जाए। अब कौन सी हालात में कितनी चीज़ मजबूरी होंगी मैं बता नहीं सकता हूँ, वो पर्टिकुलर हालात को वो अपने वक्त के उलमा के पास रखे और वहाँ के मुफ्तियान के पास रखे, वो उस पर फतवा दे सकते हैं कि हाँ ये मजबूरी है या नहीं, वरना हमारे पास धक्के धक्के पर होता है कि एक स्पेशलाइज्ड है, एक कम है, जो कम है वो लेडी है, जो स्पेशल डॉक्टर नहीं, नहीं मैं मेल के पास ही जाऊँगी, अब ये तो इसकी चॉइस थी सब होने के बावजूद भी, तो मैं ये कह रहा हूँ ये ज़मीन ज़माना वक्त के हिसाब से फिर लोकल उलमा से आप बात करें कि क्या मेरा मर्ज इसमें है कि मैं करूँ, फिर वो इंशाल्लाह आपको जवाब देंगे, वो जवाब के अतबार से आपको। लेकिन जहाँ हंगामी हालत है, इमरजेंसी केसेस है, तो वहाँ तो कोई मसला नहीं किया, एक्सीडेंट हो गया, अब मार जाए जहाँ भी लगाओ आप बिल्कुल वो कर, एक्सीडेंट हो गया ऐसा, तो बहुत सी बार एक्सीडेंट होता है वहाँ पर, इतना मसला हो जाता, अगर लेडीज़ का एक्सीडेंट हो तो खाली पूरे मर्द जमा होकर देखते रहते, फिर भी बेचारे अब क्या होगा इसका, कौन उठाएंगे इसको, अब आपको उठाना है, सिर्फ इतना आप कर सकते हैं कि लेडी की खरीब जाए तो उसको ये पूछ सकते हैं क्या मैं आपको उठाऊँ या आप उठ जाएंगे, अगर वो इसके बावजूद भी कहती मैं उठ जाऊंगी तो लेटेड तो उठ जाए, वरना वो कहती नहीं मुझे हेल्प की ज़रूरत है, तो आप बिल्कुल उसको उठा सकते हैं, पकड़ सकते हैं, दवाखाने तक ले जा सकते हैं, उसको डाल सकते हैं, सब करना पड़ेगा।
वहां पता चले बोले पर्दे का मसला, हाथी लगा रहा, बेहोश पड़ी पड़े रहने दो, ये तो लेडी है ना, गजार लगाएंगे अपना, बेहोशी से उठेंगे तो याद लेंगे, फिर उसे उठाओ के खाला मैं तुमको फिर ले जाऊंगा, ये तो पागलपन है, ये तो किसी भी ह्यूमन सेंस के अगेंस्ट है, इंसानी अकल के खिलाफ और उसकी समझ और थोड़े से हिस हो ना उसके खिलाफ, तो आप फौरन आगे बढ़ेंगे, उठाएंगे, हाँ ये कर सकते होश में तो पूछे मैं हाथ लगाऊं क्या, उठाऊं क्या, अगर उस पर भी वो करे नहीं तो ठीक है, नहीं तो अच्छी बात है, वो खुद उठ सकती है, उठने तो ठीक है, लेकिन पूछना चाहिए या फिर मदद, और जब जो हंगामी हालत में तो कोई मसला नहीं, कहीं भी जाए किसी के पास, सेम मर्दों के लिए भी हो सकता है, मर्द ही मजबूर है, लेडी डॉक्टर के पास जाना पड़ा, स्पेशलाइज वही है, उसके अलावा कुछ नहीं, सेम मसला उनके लिए भी लागू होता है, लेकिन किस लेवल पर जाकर ये मैं नहीं कह सकता हूँ, ये आप किसी लोकल उलमा से पूछे तो वो आपको बताएंगे कि हाँ अब ये तुम्हारी मजबूरी है, तुम जा सकते हो, हाँ ये मजबूरी नहीं है, अभी इंतजार करो या कहीं और बताओ, अल्लाह वालम, तो बहरहाल वो वहां देख ले, वो इंशाल्लाह ज्यादा इंशाल्लाह, इन जनरल मैंने आपको बता दिया, कर सकती है मजबूरी की हालत में, मजबूरी क्या है वो मैं डिफाइन नहीं कर रहा हूँ, वो वक्त जमाना जमीन हालत के अतबार से उलमा से बात करें, वो बताएंगे हाँ मजबूरी, तो वो जाके इंशाल्लाह बता सकती है, सेम लेडीज के लिए भी कि जेंट्स को बताने का, और सेम जेंट्स के लिए लेडीज को बताने का। फैज भाई मैं एक हॉस्पिटल लाइन में हूँ, तो मेरा सवाल है क्या अगर समझो कोई मुसलमान बहन का ट्रीटमेंट चल रहा है हमारे का, तो अगर वो ठीक होने को उसको टाइम लग रहा है, तो अगर उसको रिश्ता आता है तो अगर बोलते अगर इंक्वायरी के लिए आते हैं तो वो बोलते इनका कैसा है क्या, तो उस मामले में अपन झूठ बोल सकते हैं क्या भाई, हो जाएंगे अच्छा उनका ट्रीटमेंट। भाई ने एक सवाल किया कि वो डॉक्टर मेडिकल लाइन में है, तो कभी कभार कोई पेशेंट आता है, लेडी पेशेंट होती है और कुछ लोगों के रिश्ते होते हैं, तो वो लोग पूछने आ जाते हैं वहाँ कि भाई बीमारी क्या है इनकी, क्या है रिश्ता करना नहीं करना, भाई का सवाल है कि हम झूठ बोलते हैं वहाँ, तो देखिए सबसे पहले चीज़ झूठ बोलना तो दुरुस्त नहीं होगा, आप हिकमत के साथ बात करें, मतलब ये कि कोई पेशेंट आया, पेशेंट आपके पास है और उसका ट्रीटमेंट चालू है, उसके रिश्ता जिसने भेजा वो लोग आके पूछ रहे हैं भाई लड़की क्या मसला है, तो आप हिकमत के साथ बताएं, मिसाल के तौर पर लड़की को जो टीबी की बीमारी है, लेकिन आज के जमाने में टीबी को बीमारी भी है क्या, ये भी इलाज हो जाता, और बीमारी तो अल्लाह की तरफ से, अल्लाह किसको भी दे सकता, लेकिन इससे रिश्ता तोड़ने के लिए आओ नहीं, लेकिन कुछ चीज़ें स्पेसिफिक हो सकती है, जैसा मिसाल के तौर पर ट्रीटमेंट चालू है एक लेडी का, और ट्रीटमेंट ये था कि उसको पेट का कोई मसला था, इसकी वजह से उसको यूट्रस निकाल देना पड़ा, समझ रहा, बच्चेदानी, अब जाहिर से तो निकाह के मकासद में से मकसद है औलाद की पैदाइश होना, अब एक इंसान इसी नीयत से करता, अब जाहिर सी बात है आप झूठ नहीं बोल सकते, झूठ नहीं बोलेंगे शादी भी नहीं होगी, ऐसा झूठ नहीं बोल सकता, क्योंकि इसमें जो नुकसान होगा क्या होगा, बाद में बड़ा नुकसान होगा, इतना बड़ा झूठ बोल के, तो आप ये बोल सकते हैं कि इसको ये मसला है लेडी को, ये इलाज किया गया, और जाहिर सी बात है जब ये चीज़ नहीं रहेंगी तो औलाद तो नहीं होगी, लेकिन आप इसके बारे में सोच भी सकते हैं, आप तो अगर औलाद के लिए ये बात कर सकते हैं, या फिर उनके घर वालों से ऐसी बात कीजिए कि इनसे निकाह करता हूँ, किसी और से भी निकाह कर लूंगा, दूसरा निकाह भी करूंगा, ठीक है, ताकि इस बच्ची का भी घर बच जाएगा, और उसमें अगर इतनी ताकत है लग सकता है तो रखे, उसको औलाद का जो मसला है वो किसी और लड़की से औलाद भी हो सकती है, हो सकता है ना, ऐसा तो नहीं प्रैक्टिकली हमारी ये बहनें बैठी रहेंगी जिंदगी भर, तो आदमी सेकंड मैरिज में ले सकता है उनको, या फिर फर्स्ट है तो आप कर लें, सेकंड मैरिज भी आप करें, उनसे औलाद हो सकती है, इनसे नहीं होगी, और ये बात को आप ना बताएं, लेकिन आप छुपा लेंगे तो बाद में क्या होगा, कितना खतरनाक मसला है ना, उसको औलाद नहीं होगी तो आपकी जिंदगी भर कोसता रहेगा कि आपने धोखा दिया उसको, तो आप क्लियर कर दें, कुछ चीज़ों में हिकमतन जवाब दे अच्छे, जैसे मैंने टीबी का कहा कि तो कुछ छोटी बीमारी आजकल हो जाती है, हाँ ऑपरेशन हुआ बट नॉर्मल है, ये ऑपरेशन तो होते रहते हैं, 2-4-15 दिन के बाद इंशाल्लाह अच्छा हो जाएगा, और इससे शादी का कोई मसला नहीं, आप वो करें इतना कोई मसला नहीं, तो इस तरह से आप उनकी इसलाह करें, तो हिकमत के साथ जवाब दें, अब यहीं अब बगैर हिकमत से आप बोल रहे उसको तो टीबी है, तुम कहाँ जा रहे हो चक्कर में आ जाओ, तो कुछ भी हो सकता है, कभी भी उछल के आ जाएंगी, बाद में फुलाऊंगी, ये होंगी होंगी, वो फौरन बड़े खतरनाक चीज़ दिख रही है, मैं इनकार कर रहा हूँ, हिकमत के साथ आप वो करें, ऐसा सोच के करें कि अगर मेरी घर की कोई औरत या मेरी बहन होती तो मैं कैसा हिकमत के साथ जवाब देता, टीबी है इलाज हो जाता और बीमारियां तो अल्लाह देने वाला है, लेकिन आप देखिए कोशिश कीजिए, कैंसर रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं, किसी लेडी को ब्रेस्ट कैंसर हो, ठीक है सीने का, और जाहिर सी बात है उसका सीना निकाल दिया जाए, और ये भी खूबसूरती की अलामत है, तो क्या हमारी बहनें जिंदगी में बैठी थोड़ी रहेंगी, इनकी भी शादी होना, बट शो ऑफ करके बता करके बच्ची को जो है ये मसला है और ये और ऐसा होता है, और ये प्रैक्टिकल चीज़ें कोई इम्प्रैक्टिकल नहीं है, डिस्क्लोज करके किसी मर्द को ऐसा पसंद है ऐसी खातून जिसको कोई मसला नहीं, सीना ना भी तो कोई मसला नहीं, लेकिन नहीं है तो सो क्लियर हो जाए, लेकिन ये खातून सेकंड मैरिज में आ सकती है किसी हमारे भाई की, ताकि वो मैरिज कर ले, ताकि इसकी जिंदगी भी हो, क्योंकि उसको औलाद तो हो सकती है, ठीक है वो भी बेचारी जिंदगी गुजारेंगे, बट ये डिस्क्लोज करो, मतलब ये छुपा कर नहीं करना चाहिए, इसमें धोखा होता है, लोग धोखा देते हैं इस मामले में, देखा बहुत खतरनाक बात है, क्योंकि आदमी जो चीज़ को पसंद किया और वो चीज़ धोखे की थी तो बहुत डेंजरस होता है ना, ये सब नहीं करना चाहिए, तो बट शुड बी डिस्क्लोज, बता दिया जाए, आप क्या करें अच्छी हिकमत से, हिकमत भरे अंदाज से उससे बात करें, उनको समझाएं, रियल इश्यूज को बताएं, और कभी कर मशवरे भी दे अपने तरफ से, क्योंकि आप जुड़ भी नहीं बोल सकते ना, या कभी अगर आपको ऐसा लग रहा है कि इसकी मालूमात ही ना लिया जाए तो अच्छा, ये आके पूछेंगे उससे, अच्छा मालूमात ही ना ले, सीधा बोल दे
मैंने उनकी मालूमात ले लिया, आपको नहीं। या फिर अगर डॉक्टर ही बोलता कि इसकी बीमारी आप डिस्क्लोज नहीं कर सकते, तो आप ये बोले बीमार तो है लेकिन क्या है मैं नहीं बता सकता क्योंकि हमको इजाजत नहीं है, तो आपका जिम्मा खत्म हो गया। ये भी एक बात हो सकती है कि आपको अगर इजाजत है ये चीज बोलने की कि डॉक्टर ये नहीं बोल रहा है कि मत बोलो, कॉमन है, दिख रहा है, बोला जा रहा है, ये लाओ दवा लाओ इसको, ये समझ में आ रहा है, लेकिन डॉक्टर आप ये बोल सकते कि डॉक्टर साहब नहीं बोलते बोले तो मैं नहीं बोल रहा, तो मामला खत्म हो जाता, फिर आपका जिम्मा ही नहीं रहा। अब वो किसी से भी इंक्वायरी कर, लगता है बहुत आसानी से मालूम हो जाएगा, आप नहीं बताएंगे तो लोग गलत बताएंगे, चूंकि माहौल में टीवी वगैरह के बारे में बहुत बुराई है, तो बेटर है आप हिम्मत सर बता दो। तो ये डिपेंड है सिचुएशन सिनेरियो पर, लेकिन झूठ मत बोलिए, अच्छे अंदाज से अहसन तरीके से बताइए, रियल चीजों को बताइए और सोल्यूशन भी देने की कोशिश कीजिए। हो सकता है इस बहाने किसी का घर बस जाए, तो अल्लाह ताला आपको इंशाल्लाह इसका जबरदस्त अजर अता करेगा। ये जो रिश्ते में इज्जत देना है, तो अक्सरियत में ये है कि जहाँ हम लड़की देते वो लोगों की इज्जत ज्यादा दी जाती, उनके खानदान में अगर शादियां हुई तो वहाँ तोहफे ताज ज्यादा दिए जाते, और भाऊ जा रही थी वहाँ उनके वालिद को भी नहीं पूछा जाता, उनके वालदा को भी नहीं, उनके तरफ के पूरा मामला एकदम, तो ऐसा क्यों? भाई ने एक बहुत प्रैक्टिकल सवाल पूछा है। सवाल ये है कि हमारे पास इज्जत के पैमाने लड़की की ससुराल और बहू का मायका उस एतबार से बदलते हैं, मतलब जहाँ बेटी दी गई अगर उनको दावत दे रहे तो बहुत रिस्पेक्ट और आजीज़ देते हैं, और जहाँ की लड़की आपने लाए हैं, ठीक है, मतलब आपकी बहू है, वहाँ वो इज्जत मुकाम नहीं मिलता, कभी कभार तो गिनती में भी नहीं लाते। ये तमाम भी ये दुनिया की इज्जत वाला जो मसला है कि लड़की की शादी जल्दी नहीं होती, उसने करके एहसान किया लिहाजा उनको इज्जत दो, हाथ के छाला बना के रखो, और बहू क्या है उस पर आपने एहसान किया, उसको लाया ना, क्योंकि यहाँ पर सिस्टम ही ऐसा, तो लिहाजा उनको बेइज्जत रखो। ये बहुत ही घटिया पैमाना मैंने लोगों को देखा है कि अगर साले साहब कुछ कर दे तो यहाँ समझो मेरी माँ, लड़के की माँ पूरा फितना खड़े कर देती कि तुम्हारा साला आके कुछ भी करता, तुम्हारे भाई को नहीं समझाएगा उन्हें ऐसा करता, और अगर यही काम देवर या जेठ कर दे तो आपने तो कर्म कर दिया हमारे पे ये काम करके, समझ रहे आप, मिजाज का फर्क। समझो गाड़ी चला रहा था साला, एक्सीडेंट हो गया, तो इस पे तौर अलग रहेंगे घर वालों का, और अगर देवर और जेठ ने अरे कुछ मत बोलो गाड़ी पूरी लग गई रास्ते, लगने दो बेटी दी भी अपनी, समझ रहे आप, ये बहुत घटिया मैार है। हम लोगों को उनके रिश्तों की वजह से इज्जत दे, वो चाहे बहू के घर वाले हो या बेटी के ससुराल वाले हो, दोनों को बराबर इज्जत दे, क्योंकि ये भी समधी समधन है, ये भी समधी समधन है, क्योंकि लड़की के ससुर और सास है तो इज्जत ज्यादा, और बहू के माँ बाप है तो इज्जत कम, लड़की के घर से लड़का मतलब लड़के का भाई या बड़ा भाई छोटा भाई तो इज्जत अलग, लड़की का भाई है मतलब साला वगैरह तो इसकी इज्जत अलग, इसे लड़की के भाई के बच्चे या बहन के बच्चों के बच्चे उनकी इज्जत अलग, अपनी बहू के भाई के बहन इज्जत, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। यही मसला है हमारे पास जो खानदानी रिश्तों को हमारे खराब करता है, रिश्तों को कमजोर बनाता है, सास बहू के झगड़ों को शुरू कराता है, चूंकि वो महसूस करती है इज्जत कि दावत है घर में, तो लड़की वालों को मतलब अपने लड़की के रिश्तेदारों को समधन समधियों को अलग बुलाया जा रहा है, इनके बुलाया नहीं जा रहा, कभी कभार सीधे से कट लिस्ट में नहीं, उन्होंने एक बार बहुत आवाज से बात कर रहे थे ना, इन्होंने तो रोज आके करते नहीं, इनको बर्दाश्त करना पड़ता, तो मुंह करेंगे तो क्या पैमाना है ये जबरदस्त। ये सब छोड़कर इंसानों को इंसान होने के नाते और इज्जत दे आप, रिश्तों को कायम रखें। हम लोग बहुत छोटी छोटी बातों पर रिश्तों को तोड़ते हैं, रिश्तों को तो ऐसा हम कर ले तो जमूत बोलते हैं ना, जमा दे उसको, ऐसा मजबूत कर दे, स्ट्रांग होना चाहिए हमारे, चाहे हम मिलते हो या ना मिलते हो, रिश्ते बड़े मजबूत होना चाहिए हमारे यादर की, लेकिन हमारे पास बड़ा अजीब मिजाज है। तो ये जो फर्क है ना इज्जत ज्यादा देना उसको, बस इसलिए कि लड़की उसने हमारी रिहाया एहसान किया और हमने बहू लाया मतलब लड़की लाया तो एहसान की, चौबत लड़की की शादियां जल्दी नहीं होती ना, तो लिहाजा ये सिस्टम चालू हो गया, लेकिन अल्लाह के लिए डिफ्रेंशिएट मत कीजिए, ये भी रिश्ता है, ये भी रिश्ता है, कितनी अहम बात है, वो जो बहू है उससे आपकी अगली नस्लें चलती हैं। अगर रिश्तों में अगर कंपेयर ही करना है ना, उससे नस्लें चलती हैं आने वाली, ये तो उसकी नस्लों को चला रही है। अगर मतलब जाहिर सी बात है चाचा और मामू है, प्रायोरिटी किसको है? चाचा। खाला है फूफी है, प्रायोरिटी किसको है? खाला। खाला माँ के बराबर है, चाचा बाप दाखिल है, देख रहे आप प्रायोरिटी कैसी है? तो प्रायोरिटी है ना, दोनों बहनें, एक भाई की बहन है मतलब दूल्हे की बहन है और एक दुल्हन की बहन है, लेकिन शरीयत ने बच्चे को माँ की बहन अहम है, इसलिए कि वो माँ के जो है खाला जिसको बोलते हैं माँ के बराबर। अब देखिए ननियाली रिश्ता हो गया, ददियाली रिश्तों में मामू और चचा का करे तो अब चचा का बाप दाखिल होता है, ताया या चचा जिसको बोलते, तो है ना। तो अगर वैसा आप मुआजना करें दोनों बच्चों में तो फिर ये तो नस्ल लेके चलती है आपके।
लेकिन हमारे पास ये मसला है, चूंकि लड़कियों की शादी जल्दी नहीं होती, जो करता है एहसान समझता है, एहसान समझने के नतीजे में उनकी इज्जत ज्यादा दो बोलते हैं। मेरा मानना यह है कि सबको बराबर रिस्पेक्ट दी जाए, हाँ कुछ लोगों को उनके हालात के साथ हिकमतन टैकल किया जाए, वो आप समझ लीजिए अब कैसा हिकमतन कुछ लोगों को टैकल करना पड़ता है। और ये भी एक एक मोमिन की विरासत है कि चीज़ों को हालात को भाप कर वो काम कर देता है अपना, ठीक है, गैर जरूरी और गैर जरूरी और गैर शरई नहीं, बल्कि जरूरत के तहत हिकमत के साथ आप लोगों को इज्जत देके अपना काम। जैसा एक आदमी है वो बस उनका आदत है कि इज्जत लेना, तब थोड़ा हिकमतन कुछ करके आप कर ले, लेकिन इसका ये नहीं कि दूसरों को जलील करें, दूसरे मांगते सादे सीधे तो किधर ही बिठा दे, कुछ भी खिला दे, कहीं भी करे। ये अगर समझिए तो ये समझी को उनसे मिलाइए, आइए आप दोनों साथ खाने को बैठिए, ताकि दोनों को फिर रिस्पेक्ट, अलग अलग टाइम पे है तो अलग अलग टाइम पे उनके रिस्पेक्ट कीजिए। लेकिन ये ना हो कि लड़की का मेरे बहू का बाप है तो उसकी इतनी इज्जत नहीं है, उनकी माँ है तो इतनी है, फुलां की इतनी इज्जत है, वो लोग हमारे घर पे आए तो इज्जत समझा जा रहा, हम लोग उनपे घर पे जाए बुलाए तो इज्जत समझी जा रही, यहाँ ना कभी बुलाया जा रहा ना कभी इनको इनके पास जाया जा रहा, ऐसा उसूल है। अच्छा बेटी के घर वाले जालिम भी है तो बराबर जा रहे, नहीं बेटी के घर ना बर्दाश्त करना पड़ता, बहू के घर वाले जरा बोल दिया आप कभी जिंदगी भर तुम्हारे घर नहीं आएंगे, ये कौन सी बात। बेटी के घर बुलाए नहीं भी तो घुस घुस के जा रहे, बहू के पास से कभी बुलाए नहीं तो हम कहीं जाएंगे, तुर्रा ही ये रिश्ते आपने खुद खत्म किए। बहर याल हमें अल्लाह का आजीज बंदा बनना है, रिश्ते अल्लाह के लिए निभाना है, वो बुलाए ना बुलाए, अगर मेरा काम है जाना तो मैं जाता रहूँगा, समझे। तो बहर याल ये तमाम चीज़ें, लेकिन ये तमाम चीज़ें समझने को बहुत वक्त लगता है, अल्लाह करे कि हम लोगों को बहुत जल्दी इसके समझ दें, ताकि हकीकत में जो जिनका जो हक है वो हक देने की कोशिश करें, चूँकि रिश्तेदारों का हक देना बड़ा अहम है। ये अल्लाह उसके रसूल के बाद दुनिया में जो हकूक़ है, अल्लाह उसके रसूल के बाद वालदैन, वालदैन माँ और फिर बाप और उसके बाद रिश्तेदार, वाला अक़रबीन, ये वो है याद रखिए। तो इनका हक देखिए अल्लाह रसूल वालदैन और अक़रबीन कितना नज़दीक है ना, चौथे डिग्री पे आते हैं लोग, बहरहाल इनका हक हम देने की कोशिश करना चाहिए, अल्लाह ताला हम लोगों को तमाम लोगों का हक देने की तौफीक अता करे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी कुछ ऐसे स्टेटमेंट बने थे जिसमें ये बताया जा रहा था कि मुस्लिम वुमन को अभी अभी डिग्निटी हासिल हुई, और उसके अलावा मुस्लिम माशरे के सोशो इकोनॉमिक जो बैकवर्डनेस है तो उसको कैसा रिस्पॉन्ड करें। भाई ने एक सवाल किया कि कुछ मीडिया में ऐसा बताया कि मुस्लिम वुमेन को अभी लिबरेट किया गया, उसको डिग्निटी और इज्जत दी गई, अभी जो भी इश्यूज के ऐसे चाहे ट्रिपल तलाक हो या फिर पर्दे के ताल्लुक से जो भी इश्यूज चल रहे हैं, तो हम इज्जत दे रहे हैं मुस्लिम औरत को। देखिए मुस्लिम औरत को कितनी इज्जत देना चाहिए थी और औरत को कितनी इज्जत मिलना चाहिए थी, इस्लाम पहले ही दे चुका, इतनी इज्जत दे चुका, इतना मुकाम दे चुका, इतना मर्तबा दे चुका कि मैं दावे से कह सकता हूँ दुनिया में किसी ने उनको इतना मुकाम मर्तबा आज तक नहीं दिया और क़यामत तक नहीं दे सकता। मैं चैलेंज के समझ वेस्टर्न कंट्रीज को 1400 साल लग गए वो दर्जा देने में जो इस्लाम ने 1400 साल पहले दे दिया था उनको ऑलरेडी, 1400 साल पहले, जब 1450 साल हो गए, 1400 साल पहले दे चुका था जो वेस्टर्न ने अब दिया। 1975 में औरत को पहली बार हक मिला मिलिट्री में पार्टिसिपेशन लेने, 1400 साल पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में औरत मिलिट्री में पार्टिसिपेट करती थी, सहाबी आता आकर नाम लिखाती थी अपने, तुम क्या बात कर रहे हो हम तो पहले दे चुके, तुमने राइट टू प्रॉपर्टी राइट टू ओनरशिप औरत को अब दिया, हमारे पास राइट टू प्रॉपर्टी एंड ओनरशिप औरत को इस्लाम आया उस दिन से मिल गई कि महर उसका हक है, जायदाद में हिस्सा मिलेगा और उसके नाम पे होगा, ना शोहर के नाम पे, ना उसके बाप के नाम पे, ना उसके भाई के नाम, इंडिविजुअल वो होल्ड कर सकती है, परचेस कर सकती है, सेल कर सकती है, बिजनेस ट्रांजेक्शन कर सकती है, बगैर बाप से पूछे, बगैर भाई से पूछे, बगैर शोहर से पूछे, अगर उसकी मिलकियत है। सुभान अल्लाह, ऑलरेडी दे चुका है, राइट टू वोट दे चुका है, राइट टू लिव दे चुका है, राइट टू हर चीज का राइट याद है, राइट टू लिव आप बोलेंगे सर, इस्लाम ने लड़की के मारने को हराम करार दिया, लोग अबॉर्शन कराते हैं लड़की डिटेक्ट कर, राइट टू लिव, राइट टू लिव एट द टाइम ऑफ बर्थ और आफ्टर बर्थ, उसको जिंदा रहने का हक, उसकी पैदाइश पर या पैदाइश के बाद पूरा हक दिया, अल्हम्दुलिल्लाह। इसके लिए किसी को आकर इंटरवेंशन करके रोकना नहीं पड़ा, रोको ये सिस्टम गलत है बोलकर, अल्हम्दुलिल्लाह दे चुका है। बस ये बात है कि मुसलमान ये हक क्या है जानते नहीं, उनको सिखाने की जरूरत है। सेकेंड, मीडिया ये हक को समझ नहीं रहा है या उसको पता नहीं, उनको एजुकेट करने की जरूरत, एक बार एजुकेट हो जाएंगे इंशाल्लाह वो नहीं बोलेंगे। रहा मुसलमान सोशियो इकोनॉमिकली क्यों बैकवर्ड है या एजुकेशनली क्यों बैकवर्ड है, ये मुसलमानों का अपने ऊपर लादावा मसला है, वरना मुसलमान किसी ज़माने में सन 900 समझिए क्रिश्चियन एरा से लेकर 1700 या 1600 के एंड तक, 17 सेंचुरी के समझो स्टार्ट होने तक मुसलमान वो कौम थी, वो लोग थे, या 16 सेंचुरी पूरी ले लीजिए, जिन्होंने दुनिया को इल्म दिया और इकोनॉमी दी। अभी 400 साल में ज़रा गड़बड़ हो गई, बट नॉलेज भी दिया और इकोनॉमी, तो मुसलमान इकोनॉमिकली
एंड एजुकेशनली सबसे फॉरवर्ड कौम हुआ करती थी। अगर नहीं मालूम तो आप हिस्ट्री पढ़े, इंशाल्लाह अजीज आपको ये बात समझ में आ जाएंगी। जो कौम पहले ऐसी थी, अब क्यों ऐसी हुई, इसलिए कि हम लोगों ने वो चीज़ को छोड़ दिया। हमारा काम है कि हम सोशली, इकोनॉमिकली और इसी तरह एजुकेशनली आगे बढ़ने की कोशिश करें और वही मुकाम हासिल करें जो मुकाम हमसे पहले लोगों ने हासिल किया। तब ये हमारी गफलत का नतीजा, इस्लाम का इसमें कोई मसला नहीं। वुमेन्स राइट पर जो मुसलमान नहीं दे रहे, ये मुसलमानों का अपना मसला है, इसमें इस्लाम का दखल नहीं। इस्लाम तो ऑलरेडी बहुत सारे राइट दे चुका, मुस्लिम कम्युनिटी नहीं दे रही, तो उनको एजुकेट करने की जरूरत है। और एक्चुअली इस्लाम में वुमेन्स राइट क्या है, मीडिया को बताने की जरूरत, ताकि वो भी पता करें। तो इंशाल्लाह फिर गलत बातें और गलत न्यूज़ इंशाल्लाह चल, इसी में हम अपनी बात खत्म करेंगे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अल मुरसलीन, व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।